Hi students, so the RTPs for November 2022 are out. Like always, not the first one to be putting them, but I always try to be making most detailed lectures whatever are possible, so therefore if you have a slightest of a doubt also that can be getting answered. Now in this attempt of November 2022, what ICA had done, most of the questions of the RTP, most of the questions were taken from the module or from the past RTPs. So question number one was one question that was put twice in the RTPs before. It's also there in the modules. Apart from that, many questions like transfer pricing, this is there in our regular book. Cost of quality, this is there in our regular book. Your relevant costing, it's there in our the regular course. Apart from that, the CVP analysis, this question has been solved ample number of times in the past RTPs also and in the regular book. This is also there in the modules. Apart from that, this was a very simple question. Lastly, to even your question number three is there from the module. So therefore, there were hardly like, you know, three questions as such which were completely new. Okay, new matlab there was nothing great new in them. Okay, just like, you know, the case studies are a bit different. Now all the RTPs always have 11 questions. So these notes you can download from our Telegram channel. The link of that will be appearing at this time in your video. We have a channel, we have a group. So all the notes that come, they come on the group. All the updates, they come on the channels. Okay. So you can join the channel, you can join the group also. And whatever doubts that you might be having, you can always try to send it in a personal way if you all want on the Telegram ID @AGNX. That is our official so Telegram ID. That doubt might be regarding to anything in your entire modules, whichever questions are there, you can ask us those questions and you'll be getting the reply. Okay. Now, this time the RTPs, as I was saying, were nothing new. They were quite easy. Lekin whichever new questions were there, that was basically question number 2, question number 4, and question number 5. Okay, which like, you know, which are not bit different or something, but just like, you know, the same things, but asked in a different way. These questions become slightly more important. Okay, so prepare well. And I'll start away with all the questions now. Detail thing, wherever I need to write something, I will tell in advance. So therefore, you pick up your pen and paper. And these notes, please download and print. It is far, far, far better if you can. Even if you cannot, just keep the soft copy. But whenever I tell you all to write something, ensure that you write. Okay, if it is a simple calculation, then even I might not be doing. We'll just try to show the things that is like, you know, how the calculations have come. Okay, so I'll start with the RTPs now. It's going to be taking good time, around 3.5 hours, because I try to do all the things in depth. So be patient. If there are some questions that you have seen before, please skip it off. Okay, you have the page numbers over here, and you're going to be having hours and minutes also whenever you're going to be downloading the notes. So exactly you will be knowing at which time I've started away with which question. Okay, you can spread it to your friends also, so therefore they also get the detailed lectures, not just like, you know, trying to do the things in 1 hour or something. Okay, just detail. Let's start question one. We'll start away with this question. Now this question is the third time that this question is getting asked in the RTPs. If you have seen this question before in my lectures, then you all can as well as skip this video, go to the next one for question number 2. But then in any case, I'm starting away with this one. Okay, read please. Nutty Bites produces many edible snacks that are very popular, especially among the children. Peanuts, then peanut oil are essential ingredients in many of its products. They are currently facing this ethical issue. So this question is all about the ethical issues. Medical studies have indicated peanut allergic reactions are on rise. So because we use this, we are facing this kind of issue. The prevalence is more among the children. Reactions can range from hives around the mouth to potential life-threatening reactions when exposed even to the slighter traces of peanuts. There is a growing media campaign to force the companies like Nutty Bites to make disclosures about the presence of peanut on its packaging, on its package labeling. So we are using this ingredient, that is the peanuts and the peanut oil.
Now, due to that, there are allergic reactions from to our customers, especially in the kids. So the allergic reactions can range from some dani dani around the mouth to even a life-threatening disease. There is a strong media campaign which is there that tells that companies like this should disclose the presence of peanuts. क्योंकि प्रोडक्ट्स के अंदर ये पीनट वगैरह होता है. Nutty Bites is a mid-sized company that has a growing market. Risk to the peanut exposure can come not just from the presence of peanuts in its products. Some of its bought-in ingredients, raw material, input are cooked in peanut oil. Okay. There are risk of cross-contamination among the products. Cross-contamination ka matlab those guys are saying. Let us say that an equipment has been used to produce cookies that has peanuts. Next, the equipment is used without being cleaned to produce the chips that does not have peanuts as an ingredient. Okay. Some portion of the peanuts or peanut oil could contaminate the specific batch of the chips produced. So, this is one example those guys are saying ki cross-contamination ka matlab kya hota hai. Example, you produce something that has peanuts in some vessels or some equipment. Okay. And after that, you are supposed to be producing chips that does not have peanuts. But you have not cleaned the equipment. You have not cleaned the equipment. You have not cleaned the vessels. So whenever chips will be getting made, they might have some small traces of the peanut or peanut oil that was left from the previous production. Okay. Since the label of the chips would not mention the peanuts as an ingredient also, it poses a potential risk of causing the allergic reaction to a consumer unaware of this contamination. Okay. Management of Nutty Bites has called for a meeting to discuss this issue. The issue need not be addressed at all. After all, Nutty Bites is not doing anything against the law. Is opinion of many members of the board of the company. Okay. So some members are saying we are not doing anything in an illegal manner. Yeah. So let's not try to address this issue. Okay. Required. Explain why Nutty Bites should attempt to address this issue. See, all such questions, so whenever they are being asked, you know, some people start to be thinking, kya likhne ka exams ke andar? Kya likhne ka, whatever comes to your mind, okay, first, second, try to address the issues, try to address the question, but in a super detailed manner, okay. So, required, first, explain why Nutty Bites should address this issue. See, even if suppose this kind of a issue has not come till now, still company should try to address such issues. You are trying to make a product which could cause harm to the consumers of it. So it is your moral duty to be warning, the cigarettes you all mentioned, the tobacco products you all mentioned, that it could it is a life threatening thing that you are consuming. Same thing should happen now also. This company should disclose all the things. Why? There is a moral responsibility towards your consumers. You call that as something like balance scorecard, the customer perspective. Okay, if you want to do justice to your customers, make them aware of your products in a proper manner. In the ingredient section, mention that. Triple bottom line concept, the people wala part, jo people wala part hai, that is the consumer part. In any case, you forget about these two in case you all don't recall. Then in case of your normal corporate social responsibility also, you should mention that your products will have some traces of peanuts. In fact, mention that even for the products that do not have peanuts as an ingredient, because there might be some amount of cross-contamination. Okay. Now, this is one thing that you all should mention. Okay. So, we owe a responsibility towards the consumers, and that is why we should be doing that. State the potential benefits that the business can garner by addressing this issue. Now, what are the benefits of us to be doing that? First of all, any kind of the legal things that you all might face in future, the lawsuits from the consumers, all those things can get avoided. Apart from that, your employees are working. Let your employees not ever try to be thinking that they are working for a company which is making those products that are not good for the consumers. The moment employees start to be thinking like this, at that time they do not work well. So let them let them have a sense whereby those guys always think ki hamara company jo products banata hai, those are good. And in case some consumers might get impacted by it, there's a strong warning that is given on all our products
that, like, you know, there could be some traces of peanuts or peanut oil. That will make, like, you know, the employee also bit calm, like, you know, that we are not doing anything wrong as such. So these are the points that you all can mention. And one other thing that in any case you could get from the question also, there is a growing social awareness which is there that peanut oil is not good. So in case you want to be avoiding any bad publicity, then you should try to address this issue as soon as possible. Aapke ingredients ke andar wo likha hona chahiye, fir uske baad alag se ek risk factor wo hona chahiye. Like I'll give you a small example. A company like Hamleys, which manufactures toys, aap logon ke toys ke andar ek warning wagera wo dekhoge that consuming such toys is not good for the health. In case a kid ever will consume, take him directly to the hospital. Why they have to be doing it? First, they owe a responsibility towards the consumer. Second, in this case, there might be a legal suit that a consumer can file. Ki agar chote chote parts se aapko bolna chahiye that these parts cannot be consumed. It helps to safeguard the interest of the company. Theek hai? Third, recommend with reasons. The avenues available to Nutty Bites to address this ethical issue. Now, address अपने को ना ये इशू जो है एड्रेस करने का है. सो व्हाट आर द एवेन्यूज दैट आर अवेलेबल? फर्स्ट, क्लियरली मेंशनिंग ऑन द प्रोडक्ट्स दैट दिस प्रोडक्ट हैज द पीनट्स और पीनट ऑयल, कंज्यूम इट एट योर ओन रिस्क. इवन प्रोडक्ट्स लाइक चिप्स, दे शुड हैव दिस पर्टिकुलर वार्निंग दैट इट माइट हैव सम ट्रेसेस ऑफ पीनट और पीनट ऑयल. दिस इज सेकेंड. थर्ड, दे कैन ऑल्सो बी मैंशनिंग कि हमारे जो सप्लायर्स हैं दे माइट यूज सम रॉ मटीरियल विच हैज पीनट और पीनट ऑयल एंड वी विल नॉट बी रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, कंज्यूम इट एट योर ओन रिस्क. दिस इज वन थिंग. सेकेंड, वी शुड ट्राई टू सेग्रीगेट लाइक यू नो द मेकिंग प्रोसेस ऑफ दोज प्रोडक्ट्स जिधर पीनट लगता है और जिधर जो पीनट वगैरह है वो नहीं लगता. वेर एवर द पीनट्स आर रिक्वायर्ड, लेट्स कॉल देम से एज द पीनट प्रोडक्ट्स एंड नॉन पीनट प्रोडक्ट्स. ओके, सो ट्राई टू सेग्रीगेट द एरिया. सो दिस इज लाइक यू नो दिस एरिया, दिस इज से दिस एरिया. लेट देयर बी अ डिफरेंट स्टाफ ऑफ इट, लेट देयर बी अ डिफरेंट एरिया फॉर इट. एग्जाम्पल, देर इज अ कंपनी कॉल्ड एज टिब्स, दे ऑल मेक फ्रैंकीज, यू माइट हैव सीन दैट इन द मॉल्स ऑल्सो. दोज गाइज ऑल्सो लाइक यू नो हैव अ सेग्रीगेटेड एरिया फॉर वेज एंड नॉन वेज, ऑल दो देयर एरियाज आर क्वाइट क्लोज. सो वन माइट ऑलवेज क्वेश्चन, सर क्रॉस कंटेमिनेशन हो सकता है ना, सम ऑफ द थिंग्स माइट फ्लाई फ्रॉम हियर टू लेट. येस, सो therefore, try to segregate the areas कि जहां पर वो पीनट वाले प्रोडक्ट्स बनेंगे और जहां पे जो पीनट वाले प्रोडक्ट्स हैं वो नहीं बनेंगे. दैट इज वन. अगर उतना पैसा नहीं है टू हैव टू एरियाज, देन इन दैट केस यू एजुकेट योर स्टाफ नो फ्रॉम द रिस्क ऑफ क्रॉस कंटेमिनेशन. ट्राई टू टेल देम व्हाट व्हाट दोज गाइस कैन बी डूइंग. एग्जाम्पल, से चेंजिंग द ग्लव्स after each and every production, like that is whatever happens in McDonald's also. In McDonald's you might have seen anybody who prepares a burgers once, after that they throw those gloves and they have the new gloves, because some of the things could be veg, some of the things could be non-veg, and in India it is a huge issue, so let's face that. That is one thing. Third, in this case, try to have lesser production cycles whereby that change is there. Example, you're using the same equipment for making the products which have peanuts, which do not have peanuts. So try to manufacture in bulk, taki such kind of changeover cycles are going to be very less. You should be doing that. Okay. Now, one more thing, in case you all have money, try to do research and development whereby try to find out an answer to such kind of allergies. Might be, it might happen that through R&D you will be able to do this and you will require some pharma companies to collaborate with you, whereby how can the allergic reactions from the peanuts be avoided? Can something be mixed with the peanuts or peanut oil so therefore the allergies will not happen? Or is there an alternate to peanut or peanut oil jiski wajah se taste wagera kharab na ho? So all those things will help you in the long run. Agar ye last wala part kar sakte ho, in long run this will give you another growth avenue whereby in this case you will be able to sell this kind of a patent to other companies also who use the patent and get huge financial gains from there. Okay, this is your third part. Fourth, evaluate the recommended solutions. Now I didn't understand the meaning of the term evaluate, so then I read the answer. It was nothing like, you know, the evaluation part. Okay, it is just that those guys have mentioned
whatever solutions we give, there should be a constant review to those kind of systems. Example, your raw material supplier, they might change their production process to include the peanuts or peanut soil. You should have a good reviewing system, because suppose, like, you know, you implement all these suggestions, but after some time, you know, employees and even the supplier might become quite careless about all these kind of things. Suppose I told to my suppliers, I want the list of the ingredients that you all use, because I would like to put that thing as a list of the ingredients in the products that I also make, because I'm using your ingredients. Now, they might give for some time. After some time, those guys might start to be thinking, we will give the same ingredient. So tomorrow, even if they change, they might not give you the new list. So try to have a good system whereby you can try, like, you know, to find out, has any changes happened? This is one. Second, suppose, like, you know, I told my staff, this area is separate, this area is separate, this staff is separate, this staff is separate. The storage areas are also separate. Okay, like, you know, once a product is made, the peanut products will be over here, non-peanut products will be over here. Whenever you make the system, no, in beginning everybody will be quite okay, but then after some time problems might start to be coming, they might start to ignore the system. So there has to be a good reviewing system in all such cases. Try that. The employees do not bypass such kind of things. Okay, so overall, to conclude, your system should be such which basically tries to find out, is peanut and peanut oil getting used? Second, are all these things getting disclosed to the customers? It is your duty to warn your customers that our products can, like, you know, destroy your health. So it is very essential that we address all such issues as fast as possible. Okay, that's it. Your question number one. Now, this question, no, as per me, should be important. Okay, something of supply chain management is long due in exams, so mark this question as important. There'll be one or two more that I'll be saying in future also, but this question is important. Okay, supply chain management, that is all about how the goods travel from the supplier to the manufacturer, we are the manufacturer, and finally to the consumer. All the things are put into that. In that also, we say there are two types of supply chain. One is upstream supply chain, whereby we manufacturer deal with the suppliers. One is a downstream supply chain, whereby we manufacturers try to deal in this particular case with the customers. Okay, so this is whatever we are trying to be talking of. This question is all about managing supply chain, trying to restructure it, trying to make it far better. But there are no numbers over here. In this entire question, there are no numbers. Okay, so we are not trying to do any kind of a evaluation or something. Okay, we are just trying to be giving our views. What could be the restructuring plans? Let's start point number one. NationSmart is a supplier of packed grocery items to local kirana shops and departmental stores under a franchise model. Okay, such local kirana shops and departmental stores are not exclusive franchisees of NationSmart, because certain other items such as veggies, cosmetics, eggs and breads, which are not offered by NationSmart, these kirana shops and departmental stores are free to buy from the other suppliers. So we are a company called as NationSmart. We supply the grocery items to the local kirana shops, but the kirana shops can buy other things that we all do not supply from the other suppliers. Okay, they are not our exclusive franchise. It's not that those guys have to be only, like, you know, selling our goods. It's not like that. Okay, further, NationSmart offers some items under its own brand. Okay, they purchase these grocery items either directly from manufacturers or from their established suppliers at significant discount, part of which passes over to the franchisee local kirana shops and departmental stores. It is estimated that such local kirana shops and departmental stores save around 8 to 12% of purchase price on items supplied by NationSmart. Okay. So what these guys are saying, like, you know, that we sell the goods in our brand name. Now, these goods we must be purchasing, no, from somewhere. We purchase from the manufacturers, okay, or from the suppliers at good amount of discount. Part of this discount, we give it to those shops also to whom we supply. Okay, and it is estimated that these shops or these departmental stores make around 8 to 12%. Okay, when they buy from us, no, so they save around 8 to 12%. This is your second point. Third point, for inbound logistics, since its establishment, inbound logistics means goods coming in, that is your inbound logistics. NationSmart
relies on manufacturer or their established suppliers, and in some cases use haulage contractors. Now haulage contractors, I've written the meaning, like, you know, something like, say, the porter app wagera jo apna hota hai. So those people who transport the goods from one place to another, you give them a contract, they'll transfer. Okay, I'll read this line once more. For inbound logistics, since its operation nation mark relies upon the manufacturer, this is first, or their established suppliers. Okay, so this is first only, like, you know, that we tell the manufacturer to supply the things to us, or we tell the suppliers to supply, and in some cases we use the services of haulage contractor, those guys who try to transport the goods from one place to another, working on behalf of these manufacturers or suppliers. Okay, so either we tell the suppliers or the manufacturers to supply the material to us, they will be doing the transportation, or in this case we have some apps like you know, the porter up and so on, so those guys will be transporting the goods. Nations mart purchases items into their large and multi-purpose regional warehouses. Okay, warehouses have facilities for repackage of items in smaller units. Now, once these goods are purchased from the suppliers or from the manufacturers or something, they are put into the warehouses. Okay, warehouses have facilities for repackage of the items in smaller units. Okay, so therefore, like, you know, we'll be buying in bulk, but we have to supply it to the shops in smaller units. So therefore, they will be doing the repacking. Each regional warehouse has designated geographical areas to serve. Okay. Nation Mart sales representatives, this paragraph is important, right? Important over here. Conducts meetings with each franchisees, local kirana shops and departmental stores after every 8 weeks, approximately 2 months, to decide weekly standing order quantity for the upcoming 8 weeks. So every 2 months we hold a meeting with all the local kirana shops and ask them what is their requirement. So we try to take the orders from them. Such weekly standing orders delivered to these kirana shops and departmental store through a special haulage contractors local to the regional warehouse. So therefore, now we have to supply to the shops. No, whenever we supply, we have the haulage contractors who supply in this case, and for each warehouse in each area you have some designated people, like, you know, some designated haulage contractors who will be transporting. For a small example, suppose say in Mumbai, in Andheri, you have a warehouse. So jo bhi aas paas ki shops wagera hain, we have a particular person jo yahan pe Andheri wagera ke na goods transport karega, theek hai. Such local kirana shops and departmental store can increase the weekly order through the phone or email, okay, but can't reduce their standing order until the next meeting with the sales representatives of the Nation Mart. Wo log kya bolta hai, ek baar jo local kirana shops hai, they give the order note to us, then they cannot reduce it, okay. So the only way that anything can happen is after 2 months only. So after 2 months, whenever you have to give the new order, if you already have some stock with you, with yourself, try to order lesser amount of stock next time. There's a best that you can be doing, there's nothing else. You can't reduce it once you have given, but you can be increasing it for sure. Required, the board of directors recognize the need to review the supply chain to enhance, this is super important, brand recognition of Nation Mart, and also address the issue raised by the franchisees regarding, underline again, inflexible ordering and delivering system. Advise the board how Nation Mart can restructure its supply chain, presuming it keep on supplying the repackage item. Now those guys are saying ki hum log na khud ba khud nahi banane wale kabhi bhi, theek hai. To supply chain ke andar ye mat socho that we will start to make the goods ourselves. No, we will still be buying from the manufacturers or suppliers wagera, and in this case we will be selling to the kirana shop. So that core business, like, you know, jo manufacturing wala part hai, wo hum log nahi karne wale. To wo suggestions wo dena mat, theek hai. अच्छा देखो, नाउ दिस आंसर्स, नो आई विल ट्राई टू डू इट बाय रीडिंग एंड एक्सप्लेनिंग, दैट विल बी फार बेटर. सो देयरफॉर नो पॉइंट्स आर आल्सो स्किप्ड एंड आई ट्राई टू एक्सप्लेन ऑल द थिंग्स. लिसन, द सप्लाई चेन, फर्स्ट ऑफ ऑल ट्राई टू बी डिफाइनिंग कि सप्लाई चेन क्या होता है. अ सप्लाई चेन इज अ नेटवर्क दैट कंसिस्ट ऑफ फ्लो ऑफ मटीरियल्स, गुड्स एंड द रिलेटेड इंफॉर्मेशन अमंग द मैन्युफैक्चरर्स, सप्लायर्स, रिटेलर्स एंड कंज्यूमर्स. सो फ्रॉम द टाइम यू स्टार्ट to purchase the material till the time you supply that to the consumers. Supply chain is divided into two parts based upon flow and direction, or source and destination. Towards the supplier side it is called as upstream supply chain, towards the consumer side it is called as downstream supply chain. Okay,
Nation Mart can enhance its brand recognition through upstream supply chain in the following method. Upstream matlab we are going to be dealing with the manufacturer, okay, or to the suppliers. Theek hai, abhi zara socho, manufacturer supplier wagera jo the na, in this case they supply us the material. Theek hai, that is one thing. For inbound logistics, उन लोगों ने क्या बोला था, either we depend upon the transportation of the suppliers or manufacturers, or we try to have those haulage contractors. Okay, now there is one thing. Now ये वाला चीज ना आप लोग के चैप्टर नंबर 2 के अंदर था, use of information technology in supply chain. So whenever you are going to be placing the orders, no, if you want to cut down your cost in the long run, in short run it might increase for sure, but then in long run it is always better, try to be using electronic methods. Place the order in a electronic way, do e-invoicing, e-purchasing, e-payments, it is far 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 better. तो आप लोग का जो cost वगैरह है वो overall in the long run वो कम हो जाएगा, शायद इन द शॉर्ट रन इट माइट इंक्रीज ड्यू टू द टेक्नोलॉजी कॉस्ट. ठीक है, नेशन मार्ट शुड रिव्यू द प्रोसेस ऑफ प्लेसिंग द ऑर्डर. ई प्रोक्योरमेंट शैल बी इंट्रोड्यूस. ई प्रोक्योरमेंट का मतलब क्या होता है, ऑन द ईमेल वगैरह यू ट्राई टू टेक द कोटेशंस फ्रॉम द सप्लायर्स ताकि देयर इज नो कॉस्ट एज सच. ओके, एंड इंफॉर्मेशन शैल बी शेयर्ड विद द मैन्युफैक्चरर्स एंड सप्लायर्स अलाउइंग द सप्लायर्स टू एक्सेस टू द फोरकास्ट डिमांड. तो वो लोग क्या बोलते हैं कि ना ये पॉइंट इन केस यू वांट टू बी राइटिंग यू कैन, दोस गाइस सेइंग कि हम लोगों को जितना जरूरी पड़ता है ना वो वाला इंफॉर्मेशन आप लोग सप्लायर लोगों को भी दो, ताकि इन दिस केस सप्लायर्स कैन आल्सो ट्राई टू मेक एन एस्टिमेट दैट हाउ मेनी गुड्स वी रिक्वायर. ओके, सो दैट इज एक्चुअली ट्राइंग टू हैव ट्रस्ट ऑन द सप्लायर दैट ही विल नॉट ट्राई टू मिस यूज द इन्फॉर्मेशन. नॉट मेनी कंपनीज विल बी इंटरेस्टेड इन दैट, लेकिन इनकेस यू विश टू बी राइटिंग यू कैन, विच इन टर्न रिड्यूसिस द कॉस्ट एंड इम्प्रूव्स द एफिशियंसी ऑफ द सप्लाई चेन एंड सप्लाई चेन एंड सेम विल बेनिफिट द नेशन स्मार्ट फॉर श्योर. नोट, दिस विल लीड टू एक्सटेंडेड वैल्यू चेन दैट will be capable to generate enhanced value. Now, ये वाला point आपको लिखने का है तो लिख सकते हो, but overall the thing is that if you will be shifting to the electronic methods of purchasing, of ordering and of the payment, it will help you to reduce your cost. ठीक है, अभी इसके बाद जो बाकी चीजें हैं, inbound logistics, देखो in inbound logistics ये दोनों points तो आने चाहिए. First, आप लोग ना खुद का एक logistics का एक system वगैरह तो वो develop करो, whereby you purchase the materials from the suppliers or from the manufacturers. ठीक है, उससे एक तो क्या है, the reliability will always be better, like you know you will be able to get the goods on time and you are not dependent upon something. Or try to use professional third party वाले जो logistics होते हैं, मतलब like you know somebody like say Blue Dart हो गया, या फिर in this case say वो DTDC हो गया, these are professional companies who handle your goods in a proper way. Okay, अगर इन लोग के पास warehouses हैं, so then you can try to use their warehouses also for storing. उसके बारे में थोड़ी देर में बोलेगा in outbound logistics. ठीक है, लेकिन with these people you can try to do long term contracts. फिर आप लोग manufacturers वगैरह को भी बोल सकते हो that please supply us FOB, free on board, and not CIF, because I will take care of my transportation and insurance myself only. So therefore your cost might get reduced. लेकिन ये सब चीजें हम लोग directly नहीं बोल सकते, the cost might get reduced. So you can try to do a cost benefit analysis to try to think कि ये वाला काम करना चाहिए कि नहीं. मैं ये वाले दो points पढ़ रहा हूँ, develop a in-house logistics capability. Nation Mart can look forward to owning the trucks and the tempos to develop in-house logistics capability. It can apply its logo on the entire fleet that will enhance the brand visibility. ये वाला point मेरे को थोड़ी देर के बाद तो वो बोलने का था, लेकिन चलो, तो it has come over here. देखो, if you'll be buying खुद के trucks ना, that you might have seen also बहुत सारी companies like say Vijay Sales हो गया, like say Croma वगैरह वो हो गया, उनके खुद के trucks होते हैं. Whenever they transport the things, no, तो उन trucks के ऊपर तो Croma वगैरह तो वो लिखा भी होता है, उससे एक brand visibility भी होता है. So in long run that might be better. एक जो दूसरा ऑप्शन है, यूज थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक्स रादर देन द मैन्युफैक्चरर्स एंड देयर एस्टैब्लिश सप्लायर्स, एंड दैट टू इन कंजंक्शन विद द रिव्यू ऑफ आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स. मैंने वही बोला, फ्यू थिंग्स आई विल बी सीइंग आफ्टर सम टाइम. ओके,
The cost of inbound logistics can be offset by reduced prices, FOB rather than your CIF, by such manufacturers and their established suppliers. So cost might be bit less if you try to use these kind of third party logistics. Okay. Matlab temporary hire vagera mat karte raho. Don't use the services like Porter or something. All those things are of no use. Usse na life ke andar kabhi bhi automation nahi hoega. You will keep on doing the work yourself. Book karo, ye karo, wo karo. So try to join hands with a third party kind of a person who is specialist in all these things. ठीक है, यहाँ पे वही लिखा हुआ है, एक डिटेल कॉस्ट बेनिफिट जो एनालिसिस है आपने को कर लेना चाहिए. सेकेंड, outsourcing of warehousing and repackaging. अभी ना currently once we purchase the goods we put them in the warehouse. अभी हमारे जो warehouses वगैरह हैं कई areas के लिए शायद उनका occupancy कम भी होएगा. Okay, कई areas के लिए तो वो ज़्यादा होगा. So one option in this particular case is that जो आपका logistics partner है, say Blue Dart या फिर say वो DTDC, they might be having the warehousing solutions. Okay, you can try to be doing with them a inclusive contract, like you know, you only store, you try to do the repacking, and we will only concentrate on the brand awareness and nothing else. Now, this in long run might start to give great amount of value to you because तुम्हारा शायद अभी एक नीड है कि ब्रांड अवेयरनेस कम है. दैट्स व्हाई द क्वेश्चन हैज कम फॉरवर्ड टू अस. ओके, द नेशन मार्ट में लुक फॉरवर्ड फॉर अ इंटीग्रेटेड लॉजिस्टिक्स पार्टनर हु कैन ऑल्सो ऑफर द स्टोरेज एंड वेयर हाउसिंग सोल्यूशन सिंस इट विल बी अ लार्ज कॉन्ट्रैक्ट एस्पेशली कंसोलिडेटेड फॉर द वेयर हाउसिंग नीड्स ऑफ द नेशन मार्ट. सो यू कैन आउटसोर्स द लॉजिस्टिक्स एज वेल एज अ वेयर हाउस फॉर एनी इंटीग्रेटेड लॉजिस्टिक्स पार्टनर हेंस एबल टू नेगोशिएट अ गुड प्राइस. ठीक है, इट इज स्ट्रैटेजिक डिसीजन बिकॉज इफ द वेयर हाउसिंग एंड रीपैकेजिंग आर आउटसोर्स देन नेशन मार्ट कैन स्ट्रैटेजिकली रीपोजिशन इटसेल्फ एंड फोकस ऑन ब्रांड अवेयरनेस हेंस फर्दर क्रिटिकल इवैल्यूएशन ऑफ कोर केपेबिलिटीज एंड कॉम्पिटेंसीज आर रिक्वायर्ड. इफ यू ऑल रिमेंबर योर फर्स्ट चैप्टर ऑल्सो ऑर्गेनाइजेशन हैज टू बी यूजिंग इट्स केपेबिलिटीज इन अ प्रॉपर वे. ओके, द केपेबिलिटीज कम फ्रॉम द रिसोर्सेज दैट यू ऑल हैव एंड द टैलेंट्स ऑल्सो. ओके, नाउ ये हो गया कि हम लोग इनबाउंड लॉजिस्टिक्स के अंदर क्या क्या कर सकते हैं. ठीक है, यहां पर भी वी हैव ट्राई टू कॉन्सेंट्रेट ऑन वॉट एवर वी वॉन्ट टू बी डूइंग टू रिड्यूस अवर कॉस्ट टुवर्ड्स द अपस्ट्रीम सप्लाई चेन, दैट इज टुवर्ड्स द मैन्युफैक्चरर. बट देन देयर इज अ डाउनस्ट्रीम थिंग ऑल्सो. डाउनस्ट्रीम हमारे कस्टमर्स कौन है? आर कस्टमर्स आर द शॉप्स, आर कस्टमर्स आर द डिपार्टमेंटल स्टोर्स, वो जो किराना शॉप्स वगैरह. नाउ वी सप्लाई टू देम. सो फर्स्ट ऑफ ऑल अपना एक डिसएडवांटेज है, वी टेल ऑल दीज पर्टिकुलर पीपल दैट यू प्लेस अस द ऑर्डर फॉर द नेक्स्ट टू मंथ्स. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल टू मंथ्स माइट बी अ वेरी बिग पीरियड. ओके, ऐसे नहीं वाला चीज वो नहीं लिखा है, बट इन दिस केस टू मंथ्स माइट बी अ वेरी बिग पीरियड. यू कैन शिफ्ट टू स्मॉलर पीरियड से अ मंथ और समथिंग. क्योंकि क्या है, अगर टू मंथ्स के लिए मैंने एक्सेस ऑर्डर वगैरह वो कर दिया, ये ग्रोसरी चीजें हैं यार, शायद खराब भी हो जाए. So therefore shift to the smaller periods, and in fact the best thing, try to shift to a GIT system. So whereby like you know a person has a kind of the power, जो ये किराना shops वगैरह हैं, to order the quantity whenever they want, how much over they want. इससे एक चीज जरा याद रखना, your demand might overall fall, लेकिन अगर शायद ये वाला काम नहीं करोगे, these grocery shops no might stop to buy goods from you, क्योंकि उनके currently stock losses बहुत ज्यादा हो रहे होंगे due to the obsolescence part. Okay, so this is one thing. The inflexibility of the ordering and delivery system can be eliminated if nation smart shift to the pull model of the supply chain. This enables the franchisees to have the flexibility while ordering to match their needs as per the actual demand. ठीक है, तो जितना उनका डिमांड है उतना ही करो. देखो यहां पे नोट भी लिखा है, दिस मे रिजल्ट इन लो ओवरऑल डिमांड विच मे रिजल्ट इन नेशन मार्ट नॉट बीइंग एबल टू गेट द सब्सटेंशियल डिस्काउंट विच अर्लियर इट इज गेटिंग फ्रॉम द मैन्युफैक्चरर्स और फ्रॉम देयर एस्टैब्लिश सप्लायर्स. बट इफ दिस एग्जिस्टिंग प्रैक्टिस इज कंटिन्यूड देन दिस कंपनी माइट लूज सम ऑफ दीज फ्रेंचाइजीज. ओके, ये जो अपना लोकल किराना शॉप्स एंड डिपार्टमेंटल स्टोर, हेंस कॉस्ट बेनिफिट का वो एनालिसिस इज यूजफुल. हर एक चीज पर ना देखो, अपने पास ना कोई नंबर्स नहीं है टू बी प्रूविंग कि जो भी हम लोग वो बोल रहे हैं उसे बेनिफिट होएगा ही होएगा. सो इन एंड यू कैन मेंशन दैट पर्टिकुलर सेंटेंस. ठीक है, यूज ऑफ द आईटी सॉल्यूशन इन ऑर्डर टू, देखो हम लोग ना डाउनस्ट्रीम सप्लाई चेन का बात कर रहे हैं, सो देयरफॉर हाउ कैन
information technology help us in this particular case? One way that it can be helping, you supply to various shops, no? So your softwares can integrate all the orders, okay? And we all can try to be thinking, yaar ek hi delivery ke andar na, we will try to supply to all these particular people. Alag alag delivery wagera nahi karna padega. Our cost might become less. Ek aur cheez kar sakte, you can try to install the software, jo bahut jagah par wo hote hain. Apna jo sales ka software hai of the kirana shops can be integrated with our software, taki apne ko pata chale, hamara kitna units are sold through the kirana shops. Now this will help us that whenever their stock levels are less now, we can try to replenish the things ourselves only, taki like you know ye wala jo business hai wo automation ke upar aa jaye, varna that particular wo jo kirana shops wagera hai, they have to place us the order wagera. So let the human interaction be as less as possible, try to have the systems to whereby you can track like you know ki unka kitna units jo hai wo bik raha hai. To give you a small example, this is one thing that Croma also does. Now Croma ke andar Samsung wagera ye sab log wo supply wo karte hain, unke har store par कितना यूनिट्स वगैरह है तो सैमसंग को पता चलता है. तो सैमसंग का कितना कितना जो स्टॉक वगैरह है, सपोज वो एक अपना जो क्रोमा का स्टोर है वो वहां पर है. नाउ व्हेनेवर वन यूनिट इज सोल्ड बाय दैट क्रोमा स्टोर, ऑटोमेटिकली सैमसंग के सॉफ्टवेयर के अंदर एक यूनिट कम हो जाता है. सो व्हेनेवर स्टॉक फॉल्स रीचेज अ सर्टेन लेवल, नो, ऑटोमेटिकली जो सैमसंग है इट विल बी सेंडिंग द न्यू स्टॉक. सो ऑटोमेटिकली लाइक यू नो द इंटरेक्शंस बिकम लेस एंड द सिस्टम इज लाइक यू नो इट्स सेल्फ रनिंग. वी ऑलवेज से कि बिजनेस अगर ऑटोमेशन पे जाता है देयर इज नथिंग बेटर देन दैट. To collect and consolidate the orders from the local kirana shops and departmental store. For each item individually and further place the order accordingly. ठीक है, so try to consolidate use of electronic point of sale at local kirana shops and departmental store to have the overview of the sales information, stock and customers buying habits and trends. This will auto streamline the ordering and the distribution system. Okay, this will result in extended value chain, hence it may be able to generate the greater value for the customer. So customer means those local shops. Okay, if IT is extensively used, then nation marts can directly reach the customer through the e-commerce platform. Now this, in case you wish to be writing, you can be that instead of like you know trying to have the middleman in form of the departmental stores, okay, you can directly try to reach out to the customers also through your website or something. The terms of the franchisee agreement need to be judged, need to be analyzed to judge the viability of the direct sales by the nation smart. So therefore at that time you will have to try to do cost benefit analysis. Note, if local kirana shops and departmental stores are allowed to place the order online, then sales representatives which earlier were responsible to meet these kirana shops can be deployed for marketing and branding activities. This is a very good point. तो वो लोग क्या बोलता है, अगर सब कुछ यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक हो ही जाता है, जो हमारे बंदे लोग जो इन लोग के पास वो जाते थे टू टेक द ऑर्डर्स वगैरह, नाउ इट इज नॉट रिक्वायर्ड. सो दीज गाइज कैन बी यूज फॉर द ब्रांड अवेयरनेस, फॉर द मार्केटिंग अप एंड सो ऑन, बिकॉज वो वाला जो पैसा है अपना वो बच जाएगा. Lastly, outbound logistics and distribution arrangements. Now, this is one point जो मैंने तब वो बोला भी था कि बाद में भी आएगा. Now, आप लोग का जो वेयरहाउस है, you purchase the goods and you put it over there, and then अगर सपोज उसके स्मॉलर पैकेट्स वगैरह वो बनाने होंगे, then in that case, like you know, वो स्मॉलर पैकेट्स वो बना के we try to redistribute the things. ठीक है, now try to have a logistics partner who will supply you the transportation inbound and outbound. जो outbound वाला काम है ना, जरा याद करो, वो local haulage contractors ही करते थे. Instead of that, have a logistics company who can take care of the warehousing needs as well as in this particular case who can try to take care of the logistics part also. अगर खुद का भी एक logistics system वो setup करने का है, try to do the cost benefit analysis. But if you will be doing that in long run, that will be far, far, far better. Your dependence upon the haulage customers up and so on will become far less. It is something like this. You can always say like, you know, travel from one place to another through Ola, through Uber, through Meru cab up and so on.
बट देन वी ऑलवेज से वो वाला चीज तुम हर बार वो करोगे ना तो कभी कभी बुकिंग वगैरह वो नहीं मिलता एट दैट टाइम लाइक कभी कभी द फेयर्स आर टू हाई सो दिस कैन नॉट बी अ परमानेंट इफ यू ट्रैवल टू मच देन इट इज बेटर टू बी हैविंग योर ओन ट्रांसपोर्ट नो As mentioned earlier, the Nation Smart can club the contract regarding the inbound and outbound logistics requirement to negotiate with the logistics contractor. In regard to the outbound logistics especially, rather than relying upon the local haulage contractors for the regional warehouse. So, वो लोग क्या बोलते हैं कि एक ही logistics partner के साथ वो tie up करो. जो सप्लायर वगैरह से मटेरियल ले भी आएगा और ये शॉप्स वगैरह को डिलीवर वो कर भी देगा सो इकोनॉमीज ऑफ लार्ज स्केल यू विल बी एबल टू डील बेटर ओके बिकॉज द कॉन्ट्रैक्ट्स विल बी बिग तो नेशन स्मार्ट कैन गो फॉर वन सिंगल कंपनी द दिस सिंगल कॉन्ट्रैक्ट विल अफोर्ड द इकोनॉमीज ऑफ स्केल एज मेंशनड earlier too, own logistics abilities can be developed by own fleet of vehicles which can be used for greater brand visibility. तो अपने logos वगैरह वो उसके ऊपर वो आ सकते हैं अगर आप लोग खुद का vans वगैरह वो खरीदोगे तो by putting the logos and ads material on such vehicles. Scheduling of the routes shall be done scientifically using some operational research methods. अभी ये वाला चीज ना old CA course के अंदर था एक transportation करके एक chapter था that always told you इतना यूनिट्स यू वांट टू ट्रांसपोर्ट ओवर हियर व्हाट इज द बेस्ट रूट ताकि इन दिस पर्टिकुलर केस द कॉस्ट इज लीस्ट ठीक है तो ट्रांसपोर्टेशन करके एक चैप्टर था और एलपीपी तो वो अभी भी है बट वॉट एवर यू ऑल हैव इन योर सिलेबस दैट इज क्वाइट इजी एक्चुअली ओके सो दोज टेक्निक्स दे हेल्प अस टू फाइंड आउट द बेस्ट काइंड ऑफ द कॉम्बिनेशन द कॉस्ट एंड बेनिफिट एनालिसिस शैल बी परफॉर्म टू बिफोर अ डिसीजन कैन बी टेकन Now, such kind of questions, no. One small thing. आप लोग ना अपने points लिखा करो अच्छे तरीके से Try to number the points as much as possible. I say भी वो वाला काम बहुत बार वो नहीं करता है लेकिन आप लोगों को ये वाला point, मतलब you know, try to number the things in a proper order. और अलग से downstream के बारे में बात करो अलग से वो upstream के बारे में बात करो ठीक है चलिए This question is all over. Now, this question is again about the ethical considerations like your question number one. It's also there as part of your modules. This question hasn't been asked in exam, so slightly more important basically. Okay, read please. Sprinter Sportswear is a multinational company that has market presence in 23 countries. Yet, the company does not own a single factory. So, everything must be outsourced then. Okay. Production has been entirely outsourced to 175 factories located in places where cost of operations is low. Factories cater to Sprinter's procurement demands. These factories operate independently. Okay. So, we have outsourced the manufacture of the products that we all make. So, we are a sportswear company. Okay, to other factories. So, we just purchase from the factories. They produce the things in our brand name. Sprinter plays no role in their operations. Procurement from this supplier network is stored in distribution centers where the dispatches are made to the wholesalers of sportswear and apparel. So all these particular factories, they supply to us. We store that in the warehouse and then we all send it to our wholesalers. Recent news about some of the third world foreign countries have indicated high child labor employment. Okay. Child labor. Although against the law in these countries is resorted in order to keep the cost of operations low. Factories in these countries do not directly employ children. Instead, they subcontract the work to the contractors. These contractors in turn hire the children illegally without the knowledge of the local law enforcement authorities. Okay. In addition, working conditions in these factories are very unhygienic and oppressive. Now, this is whatever happens in India also, like, you know, for the cracker industry, jo patakhe wagera hote hain. These guys are saying that we buy from the factories. Actually, jo factories wagera hain, वो लोग डायरेक्टली चाइल्ड लेबर नहीं करते बट दे गिव द वर्क टू द कॉन्ट्रैक्टर्स एंड दोज कॉन्ट्रैक्टर्स नो हायर द चिल्ड्रन टू कीप द कॉस्ट लो एज सच एंड इवन द कंडीशंस इन दोज फैक्ट्रीज आर नॉट गुड फर्दर Sprinter initially turned a blind eye to this problem since it only acts as a customer of these factories. Sprinter as a company has done nothing illegal as part of the company's operations. However, increased focus is given to CSR.
has forced the board members to consider taking action against such factories. Okay, so almost the same thing that was there in question number one also. So due to the CSR, the board members are forced to take an action against such factories required. Discuss why Sprinter Sportswear should attempt to address this issue. That is one thing. Second, suggest some of the actions that the companies can be taking in order to be addressing this issue. Now, this is too simple a question. I'll try to just mention whatever all these things are there. I can read it also. It's not a very big problem. So, नाउ ऑब्वियसली हम लोगों ने अपना जो काम वगैरह है, वी ऑल डोंट मैन्युफैक्चर ओनली, हमारा जो काम है वी ऑल हैव आउटसोर्स टू आर फैक्ट्रीज. इवन दोज पर्टिकुलर फैक्ट्रीज एज सच वो लोग चाइल्ड लेबर नहीं करते, बट देन दे गिव द वर्क टू द कॉन्ट्रैक्टर्स हु हायर द चिल्ड्रन इन ऑर्डर टू बी कीपिंग द कॉस्ट लो. नाउ वन ऑफ द मॉरल ड्यूटीज इज दैट वी शुड नॉट हैव चाइल्ड लेबर. चाइल्ड लेबर इज बैंड इन सो मेनी कंट्रीज. Obviously, one of the reasons for that is that the children should study and not be working. So, due to this, there are laws that are there. But then there are some people like, you know, who do all these things. So, we always say that a company has a moral duty towards its employees. And in this case, the employees cannot be children. So, agar aisa ho raha hai, then in that case, this company should attempt this issue as soon as possible. Theek hai? What are the suggestions? वो आप लोग part 2 के अंदर दो. That is all okay. But all these particular things that I spoke right now have to be told. Now, if these things are not told, to be very honest, then the market also such kind of things start to be spreading, and these things don't go very good with the investors. Example, it had happened with Apple also a few years ago, whereby it was told like, you know, that the market conditions at the factories of Apple in China are not very good. Okay, there is too much pressure on the employees. They are made to be working beyond the normal hours to cater to the demand. Okay, but somewhere or the other, like, you know, then they all address such issues. Okay, they came out with a statement that we adhere to all the rules which are there. We don't make them work overtime. So it has to be told, because else even the brand image of the company is known. They go for a toss. Okay, that is all about part one. Suggest some of the actions that the companies can be taking to address this issue. Now, first of all, I think one thing jo companies kar sakta hai, जो उनके फैक्ट्रीज वगैरह है, फैक्ट्रीज के साथ एक क्लियर कट कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए दैट वट एवर एम्प्लॉयज यू आर कीपिंग दोज गाइज आर ऑल मेजर, दैट इज अबव 18 ईयर्स. दैट इज वन थिंग. सेकेंड, यू आर ट्राइंग टू हैव द कंडीशंस विच आर गुड फॉर द एम्प्लॉयज. द वर्किंग कंडीशंस आर गुड फॉर द एम्प्लॉयज, दे आर नॉट बैड फॉर द एम्प्लॉयज. They should also be made accountable that in case you are employing any contractors, even those contractors should not employ any more children as such. Okay. Now, further, apni company ki jo website hai, we should try to list down ki hum log kin kin factories logo se we try to be purchasing the things. ताकि लाइक यू नो इफ एनीबडी हैज अ क्वेश्चन लाइक आप इस फैक्ट्री से खरीदते हो, वहां पे चाइल्ड लेबर वगैरह वो हो रहा है, दोज गाइज कैन रिपोर्ट टू अस ऑल्सो. देर कुड बी अ हेल्पलाइन नंबर और देर कुड बी अ कस्टमर केयर सेंटर वेयर बाय वी शुड बी एबल टू टेक सम काइंड ऑफ द फीडबैक्स दैट एनी कस्टमर माइट बी गिविंग. शायद अपने को नहीं पता चल रहा, बट देन सम फैक्ट्री माइट बी एम्प्लॉइंग टू might be resorting to child labor. In such cases, it should be a very clear-cut kind of a feedback that a customer should be able to give to us. Okay, hamare helpline par kuch ek email, kuch ek phone number vagera wo hona chahiye, whereby those guys, matlab the customers, will be able to present this fact to us. कि लाइक यू नो यहाँ पर ऐसा वो हो रहा है. एंड देन इन फ्यूचर ऑन योर वेबसाइट यू शुड ऑल्सो बी एबल टू डिस्क्लोज दिस पर्टिकुलर थिंग दैट वी नोटिस सम ऑफ आर सप्लायर्स वर वायलेटिंग आर टर्म्स एंड हेंस वी आर ब्रेकिंग द कॉन्ट्रैक्ट्स विद देम. ऑल दीज थिंग्स शुड ऑल्सो बी मैंशन. ओके, जब भी सप्लायर्स के साथ भी कॉन्ट्रैक्ट वगैरह करते हो, वहाँ पे तो क्लियर कट इंस्ट्रक्शन शुड बी देयर. इन केस यू ऑल रिजॉर्ट टू चाइल्ड लेबर, देन वट आर द थिंग्स दैट यू ऑल कैन बी डूइंग, क्या पेनल्टीज होंगी, वी कैन बी कैंसलिंग द कॉन्ट्रैक्ट्स टू यू, ऑल दोज थिंग्स शुड बी मैंशन ओवर हियर. बस पार्ट टू के अंदर एग्जैक्टली दैट पर्टिकुलर थिंग विल ओनली बी देयर. आई एम जस्ट ट्राइंग टू रीड आउट द पॉइंट्स जो आईसी ने वो मैंशन किया. Sprinter can develop a code of conduct
that details the acceptable standards of conducting the business. These standards could relate to the hiring practices, which can specify the workers only above a certain age could be employed for manufacturing a product. Others could relate to the workplace environment, the safety and environment sustainability. So that's what I told. Sprinter should insist that the suppliers implement these code of conducts with the other complying with laws. I'll give you a small example. Like, you know, if suppose you want to sell any food products in America, okay, those guys always, like, you know, try to ask for some reports ki aapki jo factory hai wo safe hai ki nahi, factory ke andar, like, you know, jo labor wagera hai un wo log kitna ghanta kaam karta hai, so on so, all these particular things are required. It should insist that the supplier be open to periodic inspection. Yeah, this is one point that I forgot. There should be a periodic inspection by this company to the suppliers, like, you know, to ensure that all the compliances are being met. Okay, so there should be some kind of audits that should be there to ensure, like, you know, ki ye log wo wala kaam nahi kar rahe. Again, Sprinter can set up an audit team that regularly audits the factories. During the pre-sourcing and follow-up stages, Sprinter should do the business only with those factories that are complying with the standards. Any offenders to the code of the conduct in the follow-up stages should be appropriately liable for penalty or termination of the contract for serious offenses. So, few things, jab unke saath contract karte ho, ensure that all these things are done, uske baad periodic audits wagera wo karwane ka. And lastly, Sprinter can list on its website location by suppliers from whom it procures. It can give the information about the products made by each of the suppliers, average age of the workers, then worker diversity and so on. This will help enable watch groups to know who the suppliers are and warn the company if there are any labor issues within these factories. So basically apna ek system hona chahiye which addresses such kind of things. So system matlab whenever you deal with the suppliers, to suppliers ke sath wo clear cut wo contracts wagera rakho that such things will not be happening. Uske baad periodic audits wagera to hona hi chahiye, whereby, like, you know, there could be some kind of surprise visits which are there, which will try to be ensuring that, like, you know, the suppliers are not playing with us. Like, you know, wo aisa na ho, hum logo ne contract wagera kiya, wo logo ne sign wagera bhi kiya. We will not be employing any child labor. Aur 2 mahine ke baad they all started. Abhi wo wala cheez tabhi pata chal sakta hai. When in that case, there will be audits. Okay. Lastly, apni website ke upar try to mention all these things. Kind of try to have a helpline number also. You can mention those things. Okay. That's it about question number 3. Again, question number 1 as well as your question number 3 are basically, like, you know, about the ethical part. Okay, this is done. Okay guys, we'll start away with our question number 4 now. Now this is quite an easy question as far as the calculation also goes, comments also goes, nothing very difficult. Okay, just aap logo ko ye pata hona chahiye, what is market size and what is market share variance. Market size variance ko vaise we also call as uncontrollable variance, because that variance happens due to change in market size. And the other variance is market share variance, that is also called as controllable or operating variance. Okay, so let's start. Padhi please. Established in the year 1999, Fast Food Company is a pioneer of fast foods in Southampton. It delivers truly fresh, affordable, made-to-order sandwiches and burgers and other meal in a friendly and relaxed environment. The popularity of the sandwiches, burgers, etc. continued to grow over the decades. But one thing that remained, and that was the core values and principles. Okay. And those principles were always provide exceptional services to the valued guests, provide the highest quality menu items at a price everybody can afford and enjoy. Keep operating costs low and ensure to have great systems in place and never stop improving. Okay. It provides comfortable place for people to unwind over interesting conversations. From the beginning, as it continues to grow, it is guided by passion for delighting customers by serving fresh food, delicious food right in front of the customer. Okay, the performance report for financial year 2021-22 was presented at the management committee meeting as follows. Budget hai, actual hai, variance hai. Sales and production, number of burgers. Okay. Wahan pe sales hai, 10,50,846,450. Less variable cost, less fixed cost, then profit. Abhi un logon ne variable cost ka koi breakup nahi diya, fixed cost ka koi breakup wagera wo nahi diya. Aur variance ke naam pe un logon ne sirf ye dono cheezo ko na subtract kar diya. Variances we would like to be computing based upon our principles here.
अच्छा नाउ दिस इज अ परफॉर्मेंस रिपोर्ट ओनली फॉर विच सेगमेंट बर्गर सेगमेंट एंड नॉट लाइक यू नो दे सर्व द सैंडविचेस एंड ऑल्सो तो वो सब कुछ इसके ने इंक्लूड नहीं किया गया. द मैनेजमेंट अकाउंटेंट ऑफ फास्ट फूड बिलीव दैट द साइज ऑफ द फास्ट फूड मार्केट डिराइविंग द बजट नंबर ऑफ बर्गर्स टू बी सोल्ड इज ओवर एस्टिमेटेड. ठीक है, ही हैज कंप्यूटेड द वैल्यू ऑफ सेल्स वॉल्यूम कॉन्ट्रीब्यूशन प्लानिंग वराइंस टू बी 26062.5 एडवर्स. ठीक है, सेल्स वॉल्यूम कॉन्ट्रीब्यूशन प्लानिंग वराइंस. एक मिनट, सेल्स वॉल्यूम इफ आई ट्राई टू रिकॉल वट एवर यू ऑल हैव डन तो कुछ ऐसा टोटल नेट प्रॉफिट वराइंस आता है, उसका दो पार्ट्स आता है बेटा, दो पार्ट्स इन दिस केस नेट प्रॉफिट वराइंस ड्यू टू चेंज इन सेल्स, नेट प्रॉफिट वराइंस ड्यू टू चेंज इन कॉस्ट. चेंज इन कॉस्ट जाने दो, इसका दो पार्ट आता है, वन इज सेलिंग प्राइस वराइंस. अदर थिंग यहाँ पे ना कॉन्ट्रीब्यूशन वर्ड इज यूज सो दैट आई थिंक कंपनी मस्ट बी फॉलोइंग मार्जिनल कॉस्टिंग. तो कॉन्ट्रीब्यूशन वॉल्यूम वराइंस, कॉन्ट्रीब्यूशन वॉल्यूम का दो पार्ट होता है, मिक्स एंड क्वांटिटी. लेकिन हम लोग से बर्गर मार्केट का ही बात करते हैं सो दिस मस्ट बी योर क्वांटिटी वराइंस. क्वांटिटी वराइंस का दो पार्ट होता है बेटा, वन इज मार्केट साइज एंड द अदर पार्ट इज नथिंग बट मार्केट शेयर. ओके, सो दैट्स व्हाट वी आर ट्राइंग टू बी डूइंग, मार्केट साइज एंड मार्केट शेयर. ओके, तो उन लोगों ने क्या बोला, ये वाला जो मार्केट साइज वराइंस होता है ना, जरा याद करो, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज प्लानिंग वराइंस यार, क्योंकि ये अपने हाथ में नहीं होता, दीज हैपन्स ड्यू टू चेंज इन मार्केट साइज. ओके, और ये जो है दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज ऑपरेटिंग वराइंस. ऑपरेटिंग वराइंस आर ऑल्सो कंट्रोलेबल वराइंसेस. ठीक है, तो मेनी पीपल दे कैलकुलेट इस वराइंस का ब्रेकअप इंटू दिस एंड दिस बिकॉज दिस इज अनकंट्रोलेबल वेयर बाय दिस पर्टिकुलर थिंग इज कंट्रोलेबल. अच्छा, जस्ट अ स्मॉल से मार्केट साइज वराइंस कैसे कंप्यूट होता है, मार्केट का साइज कितना होना चाहिए था माइनस मार्केट का साइज कितना हो गया, डिफरेंस विल टेल यू मार्केट साइज कितने से चेंज हुआ, इनटू अपना स्टैंडर्ड शेयर उसके ना कितना वो होना चाहिए था, दिस विल टेल यू कि मार्केट साइज चेंज करने की वजह से अपने को कितना फर्क पड़ा. दिस यू कैन मल्टीप्लाई बाय स्टैंडर्ड कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट. कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट मैं इसलिए बोला बिकॉज दिस इज मार्जिनल कॉस्टिंग, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग होता तो स्टैंडर्ड प्रॉफिट पर यूनिट. ठीक है, मार्केट शेयर वराइंस हमारा कैसे कंप्यूट होता है, चल मार्केट का साइज ये हो गया मतलब एक्चुअल मार्केट साइज, उसके ना अपना शेयर इतना होना चाहिए था, सो दिस विल टेल यू अपने को कितना यूनिट्स बेचना चाहिए था एक्चुअल मार्केट साइज के अंदर माइनस हम लोगों ने कितना यूनिट्स बेचा, दिस विल गिव यू चेंज इन मार्केट साइज. ओके, वंस यू गेट दिस पर्टिकुलर थिंग देन इन दैट केस यू मल्टीप्लाई बाय स्टैंडर्ड कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट, दिस विल गिव यू योर मार्केट शेयर वाला वराइंस. ठीक है, वो अपने को थोड़ी देर में शायद काम में आएगा. आगे, फर्दर द रिपोर्ट ऑल्सो इंक्लूडेड कस्टमर्स फीडबैक एंड द मेजोरिटी ऑफ द कमेंट्स वर रिगार्डिंग द डिले इन द सर्विस टाइम. वन ऑफ द फीडबैक्स वॉज एज फॉलोज, आई ऑर्डर टू बर्गर्स एट 2:10 आफ्टर हाफ एन आवर दैट इज 30 मिनट्स ऑफ वेटिंग आई कॉल द वेटर एंड आस्क्ड हिम व्हाट हैपेंड, ही टोल्ड मी ही विल चेक विद द किचन. आई गॉट द ऑर्डर आफ्टर 45 मिनट्स ऑफ वेटिंग, दिस कैफे इज नॉट गुड इन डिलीवरी टाइम. ओके, सो देयरफॉर देयर वाज अ कंप्लेंट एंड देयर वर मेनी कंप्लेंट्स लाइक दिस रिगार्डिंग द डिलीवरी टाइम दैट द डिलेज एंड ऑल हैड हैपेंड. द बजटेड डेटा shown in the table based on the assumption that total market size would be 4 lakh units. So this is your budgeted market size. अच्छा, एक काम जरा करना, that will be better. ये वाला जो चीज है ना, सेल्स वॉल्यूम कॉन्ट्रीब्यूशन प्लानिंग वराइंस, यहाँ पे लिख सकते हो दिस वॉज योर मार्केट साइज वराइंस. ठीक है, तो मार्केट साइज वराइंस आप लोगों को दे के रखा हुआ है. ठीक है, अच्छा अपने को करने का क्या है, प्रिपेयर अ स्टेटमेंट ऑफ बजटेड प्रॉफिट टू एक्चुअल प्रॉफिट थ्रू मार्जिनल कॉस्टिंग अप्रोच इन एज मच डिटेल एज पॉसिबल. चलो ठीक है, तो रिको स्टेटमेंट बनाने का ट्राई करेंगे. तो सुनो, रिको स्टेटमेंट इनफैक्ट मैंने ना ऑलमोस्ट स्क्रीन पर बना दिया है. रिको स्टेटमेंट के ना बस एक छोटा सा चीज, यहाँ पे चेंज इन कॉस्ट का दो पार्ट होगा बेटा, वन इज वेरिएबल कॉस्ट, वन इज फिक्स्ड कॉस्ट. इसी चीज को विल ट्राई टू कन्वर्ट इन टू अ स्टेटमेंट, नो दैट बी बेटर. सो कुछ ऐसा, ये वाला जो स्टेटमेंट है ये कुछ ऐसा बन जाएगा. तो विल स्टार्ट अवे विद बजटेड प्रॉफिट, बजटेड प्रॉफिट वी विल बी एंडिंग अवे विद एक्चुअल प्रॉफिट. ठीक है, तो बजटेड प्रॉफिट तो अपने पास है मेरे ख्याल से. बजटेड प्रॉफिट कितना प्रॉफिट कमाना चाहिए था, 259,500. उसके बाद एक्चुअल प्रॉफिट जो है तुम लोगों ने कितना कमाया, 144,375, दिस इज योर एक्चुअल प्रॉफिट. अच्छा, ये वाले प्रॉफिट के ना फर्क क्यों होएगा, सो डिफरेंस इज टोटल नेट प्रॉफिट वराइंस. टोटल नेट प्रॉफिट वराइंस का दो पार्ट होता है, नेट प्रॉफिट वराइंस ड्यू टू चेंज इन सेल्स, नेट प्रॉफिट वराइंस ड्यू टू चेंज इन कॉस्ट. नेट प्रॉफिट वराइंस ड्यू टू चेंज इन सेल्स का दो पार्ट होता है, फर्स्ट पार्ट इज सेलिंग प्राइस वराइंस,
एंड अदर थिंग इन दिस पर्टिकुलर केस इज प्रॉफिट वॉल्यूम वराइंस. लेकिन प्रॉफिट वर्ड के बदले में कॉन्ट्रीब्यूशन वॉल्यूम वराइंस लिख देता हूं. कॉन्ट्रीब्यूशन वॉल्यूम वराइंस का दो पार्ट होता है, मिक्स एंड क्वान्टिटी. लेकिन मिक्स तो नहीं आएगा बिकॉज वी आर ओनली टॉकिंग ऑफ द बर्गर रेंज. तो वॉल्यूम विल बिकम क्वान्टिटी वराइंस ऑल्सो. क्वान्टिटी इज इन टू पार्ट, वन ऑफ देम इज मार्केट साइज वराइंस एंड द अदर ऑफ देम इन दिस केस इज मार्केट शेयर वराइंस. ठीक है, तो ये हो गया चेंज इन सेल्स वाली कहानी. अभी चेंज इन कॉस्ट वाली कहानी. तो एक आ जाएगा द वराइंस ड्यू टू द वेरिएबल कॉस्ट, और एक आ जाएगा द वराइंस ड्यू टू योर फिक्स्ड कॉस्ट. और फिक्स्ड कॉस्ट के लिए वी हैव टू ट्राई टू फॉलो मार्जिनल कॉस्टिंग का अप्रोच. तो सम हैज टोल्ड अस. ठीक है, चलो तो एक एक करके हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं सेलिंग प्राइस वराइंस. बेटा सेलिंग प्राइस वराइंस कैसे कंप्यूट होगा? दिस अपॉन दिस विल गिव यू स्टैंडर्ड सेलिंग प्राइस. ठीक है, this upon this will give you actual selling price. So standard selling price minus actual selling price into actual quantity sold. तो अपना कैलसी लो, this upon this करना तो standard selling price, this upon this करना तो actual selling price into actual quantity sold. ठीक है, वो वाला चीज मैंने यहां पर compute करके वो रखा हुआ है. So I'll directly show that particular thing only. So in this case स्टैंडर्ड SP माइनस एक्चुअल SP इंटू एक्चुअल क्वांटिटी सोल्ड. सो इट वॉज 19,800 एडवर्स. तो आपका जो सेलिंग प्राइस वराइंस है 19,800 एडवर्स, मतलब कम प्राइस के ऊपर बेचा. जब भी कोई वराइंस लिखते हो ना, साथ में सोचा करो ये वाला चीज़ कि यार हम लोगों ने कम प्राइस के ऊपर बेचा, इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब देर मस्ट बी गुड अमाउंट ऑफ कॉम्पिटिशन एंड वी वर फोर्स टू रिड्यूस द प्राइसेज. ऐसा हो सकता है, राइट? अच्छा, फिर उसके बाद मैं पहले ना ये वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स्ड कॉस्ट वाला वराइंस करता हूँ, क्योंकि ये थोड़ा सा वो इजी है. अच्छा, जो वेरिएबल कॉस्ट वाला वराइंस है, वेरिएबल कॉस्ट वाला वराइंस कैसे कंप्यूट होता है? मेरे ख्याल से समथिंग लाइक दिस. वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट कितना होना चाहिए था? दिस फिगर माइनस दिस फिगर अपॉन दिस फिगर, दिस इज योर वेरिएबल कॉस्ट शुड हैव बीन दिस मच. वेरिएबल कॉस्ट इज डिपेंडेंट अपॉन आउटपुट ना यार. सो देयरफॉर दिस अपॉन दिस वेरिएबल कॉस्ट इतना होना चाहिए था, माइनस दिस अपॉन दिस वेरिएबल कॉस्ट इतना हो गया, मल्टीप्लाई बाय एक्चुअल क्वांटिटी ऑफ बर्गर्स दैट यू प्रोड्यूस, दैट इज 1,65,000. यही वाला चीज मैंने यहां पर वो करके रखा हुआ है. स्टैंडर्ड कॉस्ट पर यूनिट माइनस एक्चुअल कॉस्ट पर यूनिट इनटू एक्चुअल क्वांटिटी प्रोड्यूस्ड. तो बर्गर का कॉस्ट ये होना चाहिए था, बर्गर्स का कॉस्ट जो है ये हो गया. सो अल्टीमेटली इट वॉज 14,850. कॉस्ट जो है ज्यादा वो हो गया 14,850 एडवर्स. अच्छा, अगर कोई मेरे को ऐसा पूछेगा ना, सर इसका मतलब क्या है? ऑनेस्टली इसका मतलब सिर्फ इतना ही है कि आपका वेरिएबल कॉस्ट पर बर्गर जो है वो बढ़ गया. मैं आपको और ज़्यादा इससे ज़्यादा चीज़ें बोल ही नहीं सकता. सर क्यों नहीं बोल सकते? क्योंकि मेरे पास ना वेरिएबल कॉस्ट का ब्रेकअप नहीं है. देयर विल बी लाइक यू नो वेरिएबल कॉस्ट के अंदर तुम्हारा मटेरियल का कॉस्ट आएगा, तुम्हारी लेबर वगैरह का कॉस्ट आएगा, बाकी ओवरहेड्स का भी. लाइक यू नो यहाँ पे बर्गर्स के जो इंग्रेडिएंट्स वगैरह होते हैं, कुड बी दी आलू टिक्की, फिर उसके बाद जो पेट, फिर जो बंस वगैरह होते हैं, फिर जो वेजीज वगैरह होती है, वो सब का ब्रेकअप अपने पास नहीं है. सो दैट वी कैन मेंशन इफ वी आर आस्क्ड लेटर ऑन फॉर द कमेंट्स. ओनली थिंग दैट आई ट्राई टू बी सेइंग कि ये वाला जो खर्चा है वो ज़्यादा हुआ. ठीक है, फिर उसके बाद फिक्स्ड कॉस्ट के अंदर तो सिर्फ एक ही वराइंस आएगा, क्योंकि ये मार्जिनल कॉस्टिंग है, तो एक ही वराइंस आएगा, एक्सपेंडिचर वराइंस. इतना खर्चा होना चाहिए था, इतना खर्चा वो हो गया. इनफैक्ट दिस वराइंस विल बी स्टैंडिंग फॉर दैट ओनली यार. तो 7,500 एडवर्स. तो फिक्स्ड कॉस्ट भी अल्टीमेटली वो ज्यादा ही लगे. नाउ यूजुअली वी ट्राई टू बी सेइंग दिस, फिक्स्ड कॉस्ट ज्यादा चेंज नहीं होना चाहिए. इस केस के अंदर तो इनफैक्ट तुम्हारा जो लेवल ऑफ एक्टिविटी है ना वो कम हो गया. यू वर सपोज टू बी सेलिंग कितना यूनिट्स यार? 2 लाख. यू सोल्ड 1,65,000. आई एम नॉट सेइंग फिक्स्ड कॉस्ट इज प्रोपोर्शनल टू सेल्स, नो. लेकिन फिक्स्ड कॉस्ट विल बी से योर रेंटल, से योर सैलरीज वगैरह, तो यूजुअली डज नॉट वेरी विद द यूनिट. सो एटलीस्ट सेम तो रहना चाहिए था, बट देन इट हैज इंक्रीज्ड. ओके, सो दैट इज वन थिंग. अच्छा, मार्केट साइज वराइंस, तो बेटा क्वेश्चन के अंदर ही है ना हमारे पास मार्केट साइज वराइंस. तो क्वेश्चन के अंदर ही है 26062.5 एडवर्स. ठीक है, नाउ दिस थिंग ट्राइज टू टेल यू दैट लाइक यू नो मार्केट्स फॉर बर्गर्स इज श्रिंकिंग, मार्केट साइज इज एडवर्स. ओके, सो दिस इज यूजली अ अनकंट्रोलेबल थिंग, डिपेंड्स अपॉन द टेस्ट, द फैशन अप एंड सो ऑन. देयर माइट बी अ टाइम वेयर बाई पीपल डोंट वॉन्ट टू बी ईटिंग बर्गर्स बिकॉज यू ऑल थिंक दैट इट इज लाइक यू नो नॉट हेल्दी अप एंड सो ऑन. ओके, लेकिन सुनो, अभी ना ये वाला चीज तो हो गया. अभी मार्केट शेयर वराइंस कैसे कंप्यूट होता है? मार्केट शेयर वराइंस को कैसे कंप्यूट होता है?
कि चल मार्केट का साइज ये हो गया, तेरे को उसका इतना परसेंट तो कैप्चर वो करना चाहिए था, लेकिन मेरे पास एक्चुअल मार्केट साइज नहीं है इस क्वेश्चन के अंदर, तो मैं मार्केट शेयर वराइंस कंप्यूट नहीं कर सकता। तो सर फिर क्या करने का, तो फिर क्या करने का, एक सिंपल काम वो करते हैं, मार्केट साइज वराइंस से ना बैलेंसिंग फिगर निकालते हैं। कैसे, देख मार्केट साइज कितना होना चाहिए था, मार्केट साइज शुड हैव बीन 4 लाख बर्गर्स। देख वो दैट वॉज द लास्ट लाइन ऑफ द क्वेश्चन, मार्केट साइज शुड हैव बीन दिस मच। ठीक है, बजटेड डेटा के अंदर हम लोगों ने मार्केट साइज ये सोचा था, माइनस जो आपका मार्केट साइज है क्या हो गया, दैट आई एम नॉट अवेयर, दिस विल बी योर बैलेंसिंग फिगर। सो मार्केट साइज हैज चेंज बाय दिस मच, सॉरी, इनटू स्टैंडर्ड मार्केट शेयर, इनटू स्टैंडर्ड मार्केट शेयर, दिस थिंग आई विल बी एबल टू गेट फॉर यू। देखो हम लोगों ने सोचा था हम लोग कितने बर्गर्स बेचेंगे, 2 लाख, फिर उसके बाद मार्केट साइज शुड हैव बीन कितना बेटा, 4 लाख, सो देयरफॉर अपना जो शेयर है शुड हैव बीन कितना परसेंट यार, 50%। ठीक है, ये आ जाएगा मल्टीप्लाई बाय स्टैंडर्ड कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट, हम लोग ऐसे ही निकालते हैं। अच्छा, स्टैंडर्ड कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट तो कैसे मिल जाएगा, अपना कैलसी लो एक बार, स्टैंडर्ड कॉन्ट्रीब्यूशन तो बजटेड डेटा से निकालेंगे, सेल्स लो 10,50,000, माइनस वेरिएबल कॉस्ट लो माइनस 6,33,000, डिवाइडेड बाय 2 लाख, तो दिस थिंग इज 2.085, सो देयरफॉर दिस इज 2.085, ये वाला तुम्हारा ये वाला आंसर होएगा 260, एक सेकेंड ना, मार्केट साइज मैंने करेक्ट लिखा था ना, 260.62.5, मैंने वही लिखा है क्या यार, 260.62.5 बराबर है। सो देयरफॉर दिस वाज 260.62.5 एडवर्स। ठीक है, एडवर्स मतलब मार्केट साइज मस्ट हैव फॉलन, सो दिस नंबर मस्ट बी लोअर देन दिस पर्टिकुलर नंबर, तो 260.62.5 डिवाइडेड बाय 2.085, दिस नंबर विल बी 12,500 डिवाइडेड बाय 50%, सो दिस पर्टिकुलर फिगर विल बी 25,000, तो मतलब दिस नंबर इन दिस केस विल बी 3,75,000, तो आपका जो एक्चुअल मार्केट साइज है ना, दैट वॉज 3,75,000। अभी मार्केट शेयर वराइंस आपको कंप्यूट करके वो दे देता हूँ, मार्केट शेयर वराइंस कैसे कंप्यूट होता है, चल मार्केट का साइज 3,75,000 था ना, तो उसका 50% तो कैप्चर करना बेटा, सो देयरफॉर 3,75,000 इनटू 50%, तो आपको कितना यूनिट्स बेचना चाहिए था, 1,87,500, बट You have sold only कितना burgers, 1,65,000, so therefore minus 1,65,000, तो दोनों को वो subtract करो, तो this comes to 22,500, तो इतने burgers कम बेचे, into standard contribution per unit, so therefore 22,500 into standard contribution per unit, वो यहाँ पे भी था 2.085, तो कम units बेचे, so this variance in this case should be 4,69,12.5 एडवर्स। एक बार ये वाला चीज मैं चेक कर लेता हूँ, 22,500 इंटू 2.085, ठीक है, तो 4,69,12.5 एडवर्स। बस अपने आंसर के अंदर चेक कर लो, मैंने रिको स्टेटमेंट बिल्कुल यही वाला स्टेटमेंट बना के रखा हुआ, ठीक है, चलिए। सो दिस इज योर रिको स्टेटमेंट एज सच, ठीक है, मैंने यहां पे ऑल द वर्किंग्स आई हैव शो। सो अभी ये सारा वर्किंग्स दिखाने के बाद पार्ट वन इज ऑल टुगेदर डन, एक्सप्लेन पार्ट टू क्या है, एक्सप्लेन द इम्प्लीकेशंस ऑफ रिको स्टेटमेंट। देखो अभी रिको स्टेटमेंट के अंदर एक एक करके बात कर लेता हूं, द प्लानिंग वराइंस इज 260.62.5 एडवर्स। नाउ दिस वराइंस is usually uncontrollable. This variance can happen due to change in market trends. Most of that is not controllable by any company. This is first thing. Second, now company should be mainly responsible for this particular variance. Now this variance, if you try to be thinking, we have the details of it here. Kitna burgers kam becha? 22,500. I think this is a huge concern, especially that हम लोगों ने कम यूनिट्स बेचा, इवन द प्राइस एट विच वी ऑल सोल्ड वॉज क्वाइट लेस एज सच यार, सो देयरफॉर ओवरऑल द कंपनी हैज नॉट डन गुड, ओके, इट हैज सोल्ड एट अ लोअर प्राइस, शायद वो कंपटीशन वगैरह की वजह से,
अपार्ट फ्रॉम दैट हमारा सेल्स एफिशिएंसी हैज बीन वेरी पुअर. माइट बी द कॉम्पिटिटर्स आर टेकिंग अस ओवर. अपना जो मार्केट शेयर है वो कम होता जा रहा है. वी आर नॉट बीइंग एबल टू सेल इन अ प्रॉपर वे. द कस्टमर्स आर नॉट कमिंग टू अस. दिस इज अ ह्यूज वरी फॉर द फ्यूचर. ओके, सो दिस इज दैट पर्टिकुलर पार्ट. जब आपको ये बोलने का है कि दिस इज अ कंट्रोलेबल वराइज, यू शुड हैव टेकन केयर कि अगर साइज कम हो रहा है एटलीस्ट अपना शेयर जो है वो बढ़े. बट देन योर साइज हैज फॉलन, दैट्स ऑल ओके, वो अनकंट्रोलेबल पार्ट है. लेकिन एटलीस्ट शेयर यू ऑल शुड बी कंट्रोलिंग. नो एज सच द शेयर हैज फॉलन टू अ ग्रेट एक्सटेंट, सो देयरफॉर कंपनी शुड बी टेकिंग केयर ऑफ दैट. अपार्ट फ्रॉम दैट द कंपनी वॉज फोर्स्ड टू रिड्यूस द प्राइस एंड ड्यू टू दैट 19,800 रुपीज of your profit is further gone. The variable cost has shot up, but I do not have much breakup of this into the material, labor, the wages up and so on. So I cannot be commenting much. The only thing that I can be saying is that the variable cost is higher than whatever is the expected part. Fixed cost in this case again has increased. Now fixed cost, in fact, in terms of like, you know, apna jo business hai, wo kam ho gaya hai. We thought that we are going to be selling. Toh kitna units? 2 lakh. We have sold कितना burgers यार? 1,65,000. You should have controlled the expenses like variable cost and fixed cost, but then we have not controlled them. If I'll have the breakup of the fixed cost into the various types of expenses, I will be able to do a better thing. Okay, but as a breakup is not given in the question, I cannot be commenting much. Now this part also you have to be writing in exams that why the hell you all cannot be commenting, क्योंकि अपने पास question के अंदर fixed cost का breakup वगैरह नहीं है. Same way about the variable cost also, हम लोग को और एनालिसिस की जरूरत है ताकि वी कैन रियली ट्राइंग टू बी कमेंटिंग. तो ओवरऑल कंपनी हैज नॉट डन गुड. ऑन टॉप ऑफ दैट द मार्केट साइज इज ऑल्सो फॉलिंग ओनली, सो देयरफॉर बिजनेस डज नॉट लुक गुड. इन फैक्ट योर प्रॉफिट हैज ऑलमोस्ट श्रंक डाउन टू अराउंड 50% यार योर प्रॉफिट इन दिस केस. सो कंपनी शुड टेक स्टर्न एक्शन ऑफ ट्राइंग टू रिवाइव द बिजनेस इन फ्यूचर. ठीक है, ये हो गया तुम्हारा पार्ट टू. पार्ट थ्री, मैनेजमेंट इज वरीड अबाउट द कस्टमर्स फीडबैक, एडवाइज द मेजर्स टू इंप्रूव द डिलीवरी सर्विस टाइम. नाउ सी, अभी एक बंदे ने यहाँ पर वो एग्जांपल दिया था, 2:10 पर मैंने बर्गर वो ऑर्डर किया, 30 मिनट्स के बाद मैं वेटर को पूछा कि क्या हुआ ऑर्डर का. उसके बाद वो बोलता है कि मैं किचन में जाके वो पूछता हूँ, एंड ही गॉट द ऑर्डर आफ्टर 45 मिनट्स. नाउ दिस इज रियली बैड, especially in the times of the falling markets. No, agar suppose aapka share wagera kam ho raha hai, you should concentrate on service. One of the principles that company also has is that provide exceptional service. In this case you are providing to really bad service. Now the reasons for that could be many. First of all it could be that abhi वेटर ने किचन के अंदर ऑर्डर नहीं दिया. दैट कुड बी वन ऑफ द रीजन्स दैट आईसीए फॉरगॉट टू मेंशन. यू कैन ऑलवेज मेंशन दैट पर्टिकुलर थिंग. शायद देर इज नो प्रोसीजर फॉर टेकिंग द ऑर्डर्स. एक बंदा जो है अपने दिमाग में वो रखता है, उसने एक टेबल से ऑर्डर लिया, किचन को जाकर वो नहीं बोला, फिर उसने वो डायरेक्टली एक और टेबल पर वो चला गया, एंड देन ही थॉट कि वो दो टेबल्स का ऑर्डर इकट्ठा वो किचन में देगा. शायद वन ऑफ देम ही फॉरगॉट. सो देयरफॉर ट्राई टू हैव गुड प्रोसेस हाउ अ पर्सन कैन बी टेकन. यहाँ पर सम अमाउंट ऑफ ऑटोमेशन कैन हैपन इन द सेंस. आजकल तुम लोगों ने वो रेस्टोरेंट्स वगैरह के अंदर वो देखा होगा, दे टेक द ऑर्डर ऑन द टैबलेट्स. द मोमेंट दे टेक द ऑर्डर ऑन द टैबलेट्स इट डायरेक्टली गोज टू द किचन. और अगर सपोज उतना खर्चा नहीं कर सकते, हैव पेन एंड पेपर एंड टेल देम टू नोट डाउन द ऑर्डर. ठीक है, नाउ दैट इज वन थिंग अगर सपोज ऑर्डर टेकिंग के अंदर कुछ गलती हुआ तो. सेकेंड, बट देन आई थिंक द अदर मोर प्रॉबेबल रीजन कुड बी दैट जो अपना जो किचन वगैरह है, ओके, वहां पर देर आर डिलेज. इट कैन हैपन बिकॉज द स्टाफ इज नॉट ट्रेन प्रॉपरली, द स्टाफ इज नॉट हैप्पी विद द वर्किंग कंडीशन. दोज पर्टिकुलर थिंग्स कैन बी हैपनिंग. अपार्ट फ्रॉम दैट इट कैन ऑल्सो हैपन कि किचन के अंदर द रॉ मटेरियल इज नॉट देयर. दैट कुड बी वन ऑफ द बिगेस्ट रीजन्स इन एनी ऑफ द रेस्टोरेंट बिजनेस. या सो ट्राई टू फाइंड आउट दैट इन दिस केस अपना वो जो रॉ मटेरियल वगैरह है अपने पास बराबर से आता है कि नहीं. इन सच काइंड ऑफ अ बिजनेस यू हैव टू सप्लाई फास्ट. इट इज फास्ट फूड रेस्टोरेंट, सो देयरफॉर यू हैव टू बी वेरी क्विक इन दिस. इन दैट यू कैन नॉट बी हैविंग सच काइंड ऑफ अ लूपहोल कि अपने पास मटीरियल ही नहीं होएगा. वी वॉन्ट टू बी मेकिंग द बर्गर. अगर ब्रेड ही नहीं है देन इन दैट केस व्हाट द हेल यू आर गोइंग टू बी डूइंग हियर. सो देयर शुड बी अ प्रॉपर सिस्टम ऑफ रीऑर्डर लेवल्स. व्हेनेवर द स्टॉक लेवल विल रीच दैट पर्टिकुलर लेवल यू ट्राई टू ऑर्डर. वो वाली चीजें सेट करो इन दिस केस. और यहां पे प्लीज ये मत बोलना कि जस्ट इन टाइम करो. ओके, दिस इज नॉट अ फैक्ट्री. यहां पर यू हैव टू बी हैविंग द थिंग्स इन बल्क. यहां पे पुल सिस्टम नहीं हो सकता. यहां पे पुश सिस्टम ही रहेगा. तुम्हारे पास ज्यादा स्टॉक वो होना चाहिए बिकॉज द कस्टमर्स कैन बी कमिंग एट एनी मोमेंट ऑफ टाइम. ठीक है,
So try to ensure that your customers are happy. It should not happen that due to the non-engaging of your employees, they are not trying to deliver the product on time. Their efficiency can get impacted due to these things. Moreover, it can also be happening that we have outdated equipment to be producing the burgers वगैरह. Suppose अपना वो जो ovens वगैरह होता है, they are very old, so therefore they are not being able to cook as fast as possible. So try to find out the reasons as such. The reasons could be, as I told, material नहीं है. फिर उसके बाद material है तो employees are not efficient. Okay, employees are efficient तो equipments are not good. Okay, apart from that, the order taking is not efficient. So all these particular reasons you all can be writing. But this part now I would like to read कि institute ने क्या बोला है. उन लोगों ने यहाँ पर part 3 के अंदर क्या बोला है. Customers expect that their food order to be delivered quickly from customers feedback in the question. It is evident that fast food has a problem in food delivery due to which the customers go unsatisfied. The reasons of late delivery could be non-availability of the material on time or employees not working properly. The reason for employees not working could be job dissatisfaction, which might be due to improper working condition, low salary or no reward for overtime. ठीक है. इन ऑर्डर टू रिड्यूस द डिलीवरी टाइम रॉ मटेरियल शुड बी मेड अवेलेबल इन स्टॉक बेस्ड अपॉन द डेली रिक्वायरमेंट. एफ एफ मे फॉलो क्वांटिटेटिव अप्रोच टू इन्वेंट्री प्रॉब्लम्स विच लेज डाउन द क्लियर गाइडलाइंस वेन टू रीऑर्डर और अलर्ट द मैनेजमेंट इन एक्सेप्शनल सिचुएशन. सो देयर कुड बी अ रीऑर्डर लेवल. आप लोगों ने सी एंटर के लिए तो डेंजर लेवल्स वगैरह भी किया हुआ है. सो ट्राई टू बी हैविंग दोज थिंग्स. फास्ट फूड मस्ट एड्रेस द इश्यूज रिलेटिंग टू द एम्प्लॉयज एंड इन्वॉल्व देम इन द लूप. Fast food could improve the employee satisfaction with proper working conditions, better pay than training and growth opportunities. Okay, further, it is important that customers should be informed. This is one point that you all should write down, that customers should be informed about the approximate delivery time that will reduce consumers' anxiety and will proactively to reduce any complaints over the long waits for the delivery of food. In malls and all, those guys have started the infrared system also. You place the order, they'll give a small kind of a device to infrared ke upar kaam vagera karte. The moment your order is ready na, in that case, that device will start to buzz. So you'll come to know that your order is there. But na wo wala kaam karo jo wo McDonald's vagera wo karta hai. To screen ke upar your order number will be coming the moment your order is ready. So it'll be slightly better. Your apps like your Domino's या Pizza Hut वगैरह वहाँ पे तो real time you can be tracking what is the status of your order. कुछ ऐसा कर सकते हो, that will be quite good. If unexpected delays happen, it is important to communicate with the customers. Try to apologize for the delay and inform them about the new approximate delivery time. अगर फिर भी ये सब कुछ ये सारी चीज़ें वो करने के बाद कभी कभी लगता है दैट देयर विल बी अ डिले, ओके, फॉर सम रीजन, सपोज जो खाना है वो जल गया वगैरह, देन प्लीज इन्फॉर्म द कस्टमर दैट देयर विल बी अ डिले, ताकि द कंप्लेन्स एंड ऑल डू नॉट कम एज सच. एंड कैन इंट्रोड्यूस अ पेपर्स और इंस्टॉल द इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड्स डिस्प्लेइंग द टिकट नंबर और द सेल्फ सर्व कियोस्क allowing the customers to roam around or order in advance so that they do will not have long waiting time. तो जो order number वगैरह जो McDonald's वगैरह के अंदर वो जैसे होता है, try to be displaying those things. Last two points are important. Apart from that, order taking वाला part also आप लोग बोल सकते हो, जो ICA ने वो नहीं बोला है. ठीक है, चलिए, this question is done. This question I think is quite important. It can be coming in exams. Out of all the questions in RTP, this is slightly a newer kind of question, especially because of these 5 points that you have to be giving your opinion on. Okay, चलिए, this is done. चलिए गाइस, वी विल स्टार्ट अवे विद दिस क्वेश्चन. नाउ दिस क्वेश्चन इज ऑल अबाउट, इज अ कंपनी हु इज मैन्युफैक्चरिंग समथिंग, इट इज थिंकिंग टू बी परचेजिंग, सो इट्स आउटसोर्सिंग बेसिकली, वेदर यू वुड लाइक टू मैन्युफैक्चर और यू लाइक टू परचेज. सो लेट्स स्टार्ट, दिस इज क्वेश्चन नंबर 5. Capson Industries is an electronic company producing office equipments known for the printers which are cost effective and durable. In order to maintain and improve competitiveness, Capson focuses on strategic cost reduction through continuous improvement. Okay. You are a management accountant and practicing independently as a freelance consultant. Okay. You are hired as a consultant by the management of Capson and currently evaluating whether to outsource the production of drum item code D32. Used in their best selling laser printer or should continue to manufacture in-house in the upcoming year.
तो यहाँ पर कोई एक ड्रम वगैरह है जो उनके प्रिंटर के अंदर फिट होता है, तो करंटली हम लोग वो मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। वो लोग सोच रहे हैं दैट वी कैन स्टार्ट टू बी परचेजिंग इट ऑल्सो। ठीक है, द आउटसोर्स वेंडर कोटेड बिड प्राइस ऑफ 225 पर यूनिट ऑफ D32 फॉर द अपकमिंग ईयर। चलिए ठीक है, तो बाहर से प्राइस पता किया, अगर बाहर से वो खरीदेंगे तो दैट विल बी कॉस्टिंग अस इन दिस केस ये अपना 225। ठीक है, अभी कैप्सिन वो कंपनी का नाम है मेरे ख्याल से, D32 वो पार्ट का नाम है जो हम लोग वो सोच रहे हैं विद टू बी परचेजिंग और नॉट। द प्रोडक्ट इंजीनियर एक्सप्लेन टू यू दैट टोना कार्ट्रेज इज द कंटेनर दैट होल्ड्स द टोना पाउडर, वो जो अपने इंक कार्ट्रेज वगैरह बोलते, इट्स समथिंग लाइक दैट। द ड्रम यूनिट इज इलेक्ट्रिकली चार्ज सिलेंडर दैट फ्यूज इज द टोना पाउडर ऑन टू द पेपर टू क्रिएट टेक्स्ट एंड इमेजेस। ठीक है, जो अपना इंक वगैरह टाइप होता है, ओके, जो पेपर के ऊपर प्रिंट होता है, बेस्ड ऑन द एस्टिमेट्स ऑफ द मार्केटिंग डिपार्टमेंट रिगार्डिंग द नंबर ऑफ प्रिंटर्स टू बी सोल्ड इन द अपकमिंग ईयर। द प्रोडक्शन हेड एस्टिमेट्स कंजम्पशन ऑफ 40,000 यूनिट्स ऑफ D32 दिस इज इन द अपकमिंग ईयर। ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये अपकमिंग ईयर के बारे में है, अपना करंट साल जो है ऑलमोस्ट बीत चुका है, नेक्स्ट ईयर के लिए वी एस्टिमेट कि वी विल बी कंज्यूमिंग, क्योंकि दिस काइंड ऑफ द ड्रम नाइट गोज इन साइड द प्रिंटर, सो देयरफॉर इज एक्चुअली काइंड ऑफ अ मटीरियल दैट वी मैन्युफैक्चर। ठीक है, तो नेक्स्ट ईयर के अंदर अपने को 40,000 ऐसे ड्रम्स की जरूरत पड़ेगी। द कॉस्ट क्लर्क इन द अकाउंट्स डिपार्टमेंट प्रोवाइडेड यू विद द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन। अच्छा ठीक है, तो क्या इंफॉर्मेशन बेटा, एन्यूअल एक्चुअल टिल 24th of March एंड बजटेड फॉर द रिमेनिंग वीक। ठीक है, तो शायद आज इस क्वेश्चन के अंदर ना 24th of March है, तो अपने पास जो भी ये पूरा साल बीता है उसका एक्चुअल डेटा तो होगा, प्लस वी बजटेड द थिंग्स फॉर वन वीक। ठीक है, पर्टेनिंग टू D32 फॉर द ईयर जस्ट अबाउट टू एंड, तो ये वाला साल अभी खत्म होने वाला है, एक हफ्ते के अंदर खत्म हो ही जाएगा, ये एक्चुअल डेटा है, मोर ऑर लेस ये एक्चुअल डेटा है, एक हफ्ते का एस्टिमेटेड डेटा भी इसके अंदर इंक्लूड कर दिया गया है। ठीक है, प्रोडक्ट समरी कॉस्ट समरी। ठीक है, प्रोडक्ट लेजर ड्रम डायरेक्ट मटेरियल कंज्यूम रुपीज इन लैक्स 33.975 लैक्स, प्रोडक्ट आईडी D32 डायरेक्ट लेबर पेड इतना। ठीक है, HS कोड कुछ ना कुछ होएगा यार, प्रोडक्शन ओवरहेड्स अदर देन लीजेस 23.72 लैक्स, बिल्ट इन मैन्युफैक्चरिंग लीज स्पेस ऑफ ऑफिस प्लांट एंड इक्विपमेंट 15.6 लाख्स, प्रोडक्शन ड्यूरिंग द ईयर 36,000 यूनिट्स। तो करंट ईयर के अंदर हम लोग अभी तक जितना भी यूनिट्स बनाया प्लस एक हफ्ते और का एस्टिमेट विल बी मेकिंग 36,000 यूनिट्स। ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड्स अदर देन लीजिंग इज 6.32 लाख्स। चलो ठीक है, यू गैदर द इंफॉर्मेशन रेलिवेंट टू D32 विच सिग्निफाइड ड्यूरिंग द कमिंग अपकमिंग ईयर। ठीक है, तो ये वाला जो डेटा था ना बेटा, ये सारा का सारा जो भी डेटा था लास्ट ईयर का डेटा था, लेकिन मेरे को लास्ट ईयर तो बीत गया, उसके अंदर क्या आउटसोर्स करेगा, वो तो पुरानी बात हो गई। तो हम लोग नेक्स्ट ईयर के लिए सोच रहे हैं कि लाइक यू नो हम लोग वो बनाएं कि हम लोग बाहर से खरीद लें। यू ऑल्सो गैदर द इंफॉर्मेशन रेलिवेंट टू D32 विच सिग्निफाइड ड्यूरिंग द अपकमिंग ईयर। ठीक है, दोज वर्ड्स आर नॉट वेरी प्रॉपर, लेकिन ठीक है, तो नेक्स्ट ईयर के लिए दिस इज द डेटा। डायरेक्ट मटीरियल प्राइसेज एंड डायरेक्ट लेबर रेट्स आर एक्सपेक्टेड टू इंक्रीज बाय 6% 5% रिस्पेक्टिवली। याद रखना, डायरेक्ट मटीरियल और डायरेक्ट लेबर, कभी भी वो बोलेंगे ना कि वो बढ़ रहा है तो मतलब पर यूनिट बढ़ रहा है। ठीक है, तो एक सेकेंड, मैं एडवांस के अंदर ही बोल देता हूँ, 33.975 जो है वो लास्ट ईयर का खर्चा है बेटा। ठीक है, 33.975 वो लास्ट ईयर का खर्चा है, लेकिन लास्ट ईयर कितना यूनिट्स बनाया था, 36,000। इस साल तुम्हारा मटेरियल कॉस्ट कितने से बढ़ जाएगा, 6%, सो देयरफॉर 106%। ठीक है, लेकिन इस साल कितना यूनिट्स अपने को चाहिए बेटा, 40,000, दिस विल बी योर मटेरियल कॉस्ट फॉर दिस ईयर। ठीक है, आई थिंक लेबर के लिए भी एग्जैक्टली सेम काम ही करेंगे, 16.47 लैक्स ना, ओके, सो देयरफॉर 16.47 लैक्स डिवाइडेड बाई 36,000, नेक्स्ट ईयर 5% से बढ़ जाएगा, सो इंटू 105% या 1.05 भी करोगे, लेकिन इस साल 40,000 बनाएंगे। ठीक है, चलिए वो वाला भी काम हो ही जाएगा। लीजेस कैन बी टर्मिनेटेड बट द कॉस्ट ऑफ टर्मिनेशन विल बी इक्वल टू हाफ मंथ रेंटल। ठीक है, तो अगर सपोज मैं आउटसोर्स कर दिया तो फिर मेरे को फैक्ट्री स्पेस वगैरह की कोई जरूरत नहीं है, जहां पे प्लांट एंड इक्विपमेंट वगैरह वो रखा जाता है, तो मैं अपना लीज सरेंडर कर देगा, लेकिन सरेंडर करेगा ना तो फिर तेरे को हाफ मंथ का रेंटल जो है वो पे करना पड़ेगा। मैं क्या बोलता हूं, मतलब
अगर आपका फैक्ट्री चलता रहता है तो आपका 15.6 लाख का खर्चा आएगा, दैट विल बी अ रेलेवेंट कॉस्ट। ये नहीं है कि जो भी हो जाए, चाहे आप लाइक यू नो मैन्युफैक्चरिंग बंद भी कर दो तो आपको ये वाला खर्चा वो करना ही पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। यू हैव अ राइट टू सरेंडर, ओके, इफ यू हैव राइट टू वो सरेंडर, मतलब 15.6 इज अ अवॉइडेबल कॉस्ट, नो, तो मतलब ये वाला खर्चा तभी होएगा जब मैं मैन्युफैक्चर करेगा। सो देयरफॉर इफ आई कंटिन्यू टू मैन्युफैक्चर, 15,60,000 रुपीज का खर्चा विल गेट इनकर्ड, ठीक है। स्पेस एंड प्लांट हैव सफिशिएंट आइडल कैपेसिटी टू एब्जॉर्ब इंक्रीज इन प्रोडक्शन। पिछले साल कितने यूनिट्स बनाए थे? 36,000। इस साल कितने बनाओगे? 40। तो तुम्हारे पास कैपेसिटी है उतना कि लाइक यू नो तुमको और यहां पर जगह वगैरह की जरूरत नहीं पड़े, ठीक है। आगे 60% and 30% of the production overheads and administration overheads are variable in nature respectively. Rest is fixed and unavoidable. देखो, तो ये वाला जो बाकी fixed cost बच गया ना, देखो, production overheads के ना 60% is variable, admin के ना 30% is fixed, ठीक है। बाकी जो भी fixed cost है ना वो unavoidable है। Unavoidable का मतलब क्या होएगा? चाहे आप लोग manufacture करो या फिर आप लोग आउटसोर्स करो, बेटा ये वाला खर्चा तेरा होने वाला है, तो फिर दैट कॉस्ट विल बिकम इररिलेवेंट, उसके बारे में बात नहीं करेगा। टोटल वेरिएबल कॉस्ट आर डायरेक्टली एंड लीनियरली प्रोपोर्शनल टू द वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्शन, मतलब जिस रेट से तुम्हारा वॉल्यूम बढ़ेगा आपका ये वाला भी खर्चा उतना लग जाएगा। वेरिएबल ओवरहेड कॉस्ट आर एक्सपेक्टेड टू इंक्रीज बाय 3% ड्यू टू द इन्फ्लेशन इफेक्ट, ओके। सो इन दिस पर्टिकुलर केस ना, ये हो गया तेरा डायरेक्ट मटेरियल, ये हो गया तेरा डायरेक्ट लेबर, ये हो गया तेरा लीजेस वाला कॉस्ट, ठीक है। फिर उसके बाद वेरिएबल प्रोडक्शन ओवरहेड्स, अभी वेरिएबल प्रोडक्शन ओवरहेड्स जो है ना, इन दिस पर्टिकुलर केस यहां पर वेरिएबल प्रोडक्शन ओवरहेड 23.72 का था, 23.72, लेकिन इसके अंदर से हाउ मच इज वेरिएबल वाला पार्ट, यहां पे पॉइंट नंबर 3 के ना जरा चेक करो, 60%, बाकी जो 40% है ना वो इररिलेवेंट है। दिस इज अ कॉस्ट फॉर कितना यूनिट्स? 36,000, लेकिन ये वाला कॉस्ट 3% जो है वो बढ़ जाएगा, सो इनटू 103% हो जाएगा ना, ओके। लेकिन अभी कितने पेयर्स बनाओ, सॉरी कितने यूनिट्स बनाओगे? 40,000, सो देयरफॉर यू पुट दैट पर्टिकुलर थिंग। एग्जैक्टली सेम विल बी वेरिएबल एडमिन, आपका जो एडमिन वाला कॉस्ट है वो यहां पे जरा देखना, ये वाला फिगर बेटा कितने का है? 6.23 लाख, ठीक है। तो 6.23 लाख इंटू कितना परसेंट वॉज वेरिएबल बेटा? 30% ऑफ एडमिन, सो देयरफॉर इंटू 30% डिवाइडेड बाई 36,000, ठीक है, इंटू 103%, क्योंकि ये वाला कॉस्ट 3% से बढ़ जाएगा, इंटू 40,000 पे, सो देयरफॉर दिस विल बी योर कॉस्ट, ठीक है। तो अगर मैन्युफैक्चर वगैरह वो करेंगे, दीज विल बी योर कॉस्ट फॉर द अपकमिंग ईयर, ठीक है। अभी तक मैंने कुछ ज्यादा कंप्यूट वगैरह वो नहीं किया, बस इतना ही किया है, ठीक है। आई जस्ट थॉट कि ये वाला इन्फॉर्मेशन मैं पढ़ रहा हूं तो साथ साथ में कुछ ना कुछ कैलकुलेट करके भी दिखा देता हूं। अभी आगे सम अपना बहुत सारा बाकी है, अभी तक सम कुछ भी, वी डोंट इवन नो द रिक्वायर्ड पार्ट ऑल्सो। You are crunching the numbers to advise the management. In the meantime, come across VP Production, who indicates producing D32 in-house will become cheaper in the upcoming year because production cost is significantly reduced on the account of initiative proposed instead of an increase in it. अच्छा, एक बार ये वाला चीज ना मैं फिर से पढ़ता हूं। यू आर क्रंचिंग द नंबर्स टू एडवाइस टू द मैनेजमेंट, इन द मीन टाइम कम अक्रॉस वीपी प्रोडक्शन हु इंडिकेट्स दैट प्रोड्यूसिंग D32 इन हाउस विल बिकम चीपर इन द अपकमिंग ईयर बिकॉज ऑफ द प्रोडक्शन कॉस्ट विल रिड्यूस सिग्निफिकेंटली ऑन द अकाउंट ऑफ इनिशिएटिव प्रपोज्ड इंस्टेड ऑफ इंक्रीज इन इट। तो यहां पे ना एक वाइस प्रेसिडेंट ऑफ प्रोडक्शन है, वो क्या बोलता है सर कि ना इन हाउस ही बनाने का अपने को लगता है कि ना फ्यूचर के अंदर कॉस्ट कम होएगा। जो ऊपर वाले नंबर्स है ना वो बेकार नंबर्स हैं सर, वहां पे बोलते जा रहे हैं कि इंक्रीज वगैरह होएगा, लेकिन सच्ची के अंदर ये बोल रहा है कि सर वो डिक्रीज ही होएगा, ठीक है, एज क्वांटिफाइड बाय यू। सो आई थिंक यू आर, एक मिनट, अपन लोग कौन है यार, इधर पढ़ता है ना अपन लोग, तुम लोग कौन है? यू आर हायर्ड एज अ कंसल्टेंट बाय द मैनेजमेंट ऑफ कैप्सन, ठीक है। तो तुम लोगों ने ना ये सारा का सारा ये इंफॉर्मेशन ही गैदर किया था कि मटेरियल कॉस्ट जो है वो बढ़ जाएगा, जो लेबर कॉस्ट है वो बढ़ जाएगा, जो वेरिएबल प्रोडक्शन एंड एडमिन है वो बढ़ जाएगा, लेकिन ये जो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ प्रोडक्शन है ना वो क्या बोलता है कि ना कोई बढ़ेगा बढ़ेगा नहीं, वो कम हो ही जाएगा बिकॉज ऑफ वॉट एवर आर द इनिशिएटिव्स वगैरह, ठीक है। हेंस एडवाइजेज यू टू एनालाइज द डिसीजन
ignoring the increase in the cost of the production, rather advised to consider them at a lower level than the current level. तो वो जो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ प्रोडक्शन है ना, वो क्या बोलता है कि ना मैं कंसल्टेंट हूँ, वो मेरे पास आता है, वो बोलता है ये जो तूने इंक्रीज वगैरह के बारे में बात किया है ना, ये इंक्रीज के बारे में मत बात कर, बल्कि तू डिक्रीज कर दे. आगे देखो उन लोगों ने एक और चीज भी बोला है, बेसिकली हिज पेन इज समथिंग एल्स. ही डिटेस्ट टू सी स्कोप ऑफ हिज वर्क एट कैप्सन गेटिंग ड्विल्डर्ड एंड डोंट वॉन्ट द एप्पल ऑफ हिज आई टू बी लेड ऑफ. तो वो क्या बोलता है कि बेसिकली लाइक यू नो, उसको ऐसा लगता है कि ना अगर सपोज यहाँ पर हम लोगों ने आउटसोर्स कर दिया तो इस बंदे का जो काम वगैरह है वो कम हो ही जाएगा, और कई और लोग वगैरह जो हैं जो उसको बहुत प्यारे हैं, ऑल दोज पीपल विल हैव टू बी लेड ऑफ, क्योंकि कुछ काम ही नहीं बचेगा, क्योंकि वी विल स्टार्ट टू बी परचेसिंग. तो ये बंदे का ना एक इंटेंशन है विच इज नॉट वेरी गुड. ओके, ही वॉन्ट्स अ कंसल्टेंट टू जस्ट ट्राई टू टेल इन दिस केस कि लाइक यू नो इंक्रीज वगैरह नहीं होने वाला, इट इज बेटर यू मैन्युफैक्चर. वो अपने को झूठ बोलने के लिए बोल रहा है. ओके, रिक्वायर्ड एडवाइज द बोर्ड वेदर टू आउटसोर्स और टू प्रोड्यूस D32 इन हाउस. जब भी एडवाइस करोगे, मैंने लाखों बार क्लासरूम के अंदर वो बोल दिया है, यू एडवाइस फ्रॉम ऑल दी एंगल, सिर्फ फाइनेंशियली नहीं बोलने का. पहले फाइनेंशियली बात कर लो, फिर बाकी चीजें भी बोलो. ठीक है, चलो पहले ये वाला पार्ट स्टार्ट वो कर ही लेते हैं. देखो अगर मैन्युफैक्चर वो करेंगे तो मेरे ख्याल से ट्रूली कॉस्ट विल स्टार्ट टू बी इंक्रीजिंग यार, तो दिस विल बिकम योर टोटल कॉस्ट. आप लोग ये सब चीजें वो इवेल्युएट कर लो. मेरे ख्याल से दीज आर सेम नंबर्स जो मैंने यहां पर भी वो दिखाई होंगे. मटेरियल कॉस्ट ये पिछले साल का था, इंटू 1.06 डिवाइड बाय 40,000, सॉरी इंटू 40,000 डिवाइड बाय 36,000. सेम थिंग फॉर लेबर ऑल्सो. फिर उसके बाद लीज रेंटल ऑल्सो 15,60,000. प्रोडक्शन ओवरहेड्स वो जितना भी था, इंटू 60% इंटू 1.03, मतलब 103% इंटू 40/36,000. सेम थिंग फॉर एडमिन. तो अगर आप उन लोगों ने यहां पर मैन्युफैक्चर किया ना, दिस विल बी आर कॉस्ट. ठीक है, लेकिन अगर परचेज किया ना, तो जरा सोचो 40,000 विल बी परचेजिंग एट 225 जो आउटसोर्सिंग का प्राइस था, लेकिन फिर अपने को अपनी जो ये फैक्ट्री स्पेस वगैरह है ना, ऑल वो लीज के ऊपर थी ना, अपने को वो सरेंडर करनी पड़ेगी, तो अपना हाफ मंथ का खर्चा आ जाएगा. सो 15,60,000 इंटू 0.5 डिवाइडेड बाई 12, हाफ मंथ का कॉस्ट, तो 65,000. सो दिस टोटल कॉस्ट फॉर वन ईयर विल बी 90,65,000. दिस फिगर इज फार लेसर देन दिस ईयर. इफ इट इज फार लेसर देन दिस, तो अपने को आउटसोर्स ही करना चाहिए. सो देयरफॉर फाइनेंशियली इट इज बेटर टू आउटसोर्स, बट व्हेनेवर यू आउटसोर्स देयर आर फ्यू थिंग्स. ये चीज मैंने क्लासरूम के ना कितनी बार तो वो बोला होगा, यू आर गोइंग टू बी परचेजिंग फ्रॉम आउटसाइड, सो एंश्योर कि आपका जो वेंडर वगैरह है सप्लाईज गुड क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट. व्हेनेवर यू आर मैन्युफैक्चरिंग, यू विल यूजली बी मोर क्वालिटी कॉन्शियस, बट सप्लायर्स माइट नॉट, सो देयरफॉर बी केयरफुल. सेकेंड, विल दे सप्लाई ऑन टाइम और नॉट. अगर वो लोग अपने को ड्रम टाइम के ऊपर सप्लाई नहीं करते, माई प्रोडक्शन ऑफ प्रिंटर्स विल स्टार्ट विल स्टॉप नो एज सच. सो देयरफॉर दैट इज वन थिंग. एंड अबिलिटी टू सप्लाई एंटायर रिक्वायरमेंट. आई एम गोइंग टू बी परचेजिंग 40,000, प्लीज एंश्योर दैट योर सप्लायर कैन सप्लाई 40. क्योंकि अगर सपोज उसने सिर्फ 38,000 ही सप्लाई किया, बाकी 2,000 के लिए मेरे को अपना फैक्ट्री स्टार्ट वो करना पड़ेगा, या फिर आई हैव टू परचेज फ्रॉम सम अदर सप्लायर. तो यहाँ पे देर माइट बी डिफरेंस एंड इन क्वालिटी ऑल्सो. ओके, एंड द अदर सप्लायर्स माइट नॉट गिव एट द सेम रेट नो, एज दीज गाइज विल बी गिविंग ओनली फॉर द 2,000 यूनिट्स. तो दीज आर द फैक्टर्स विच यू शुड बी कंसिडरिंग जब भी आप लोग आउटसोर्स वगैरह करते हो. दीज फैक्टर्स हम लोगों ने कितने क्वेश्चन के ना वो बोले ही होंगे. अपार्ट फ्रॉम दैट कुछ और चीजें. फर्स्ट ऑफ ऑल इफेक्ट ऑन दी एम्प्लॉय, बिकॉज नाउ इफ यू विल बी क्लोजिंग मेनी वर्कर्स इन दिस पर्टिकुलर केस, लाइक यू नो यहां पर अपने को उनको वो निकालना पड़ेगा, शायद कॉम्पनसेशन वगैरह भी देना पड़े. इन एनी केस जो लोग को निकाला वो तो चलो ठीक है, उन लोगों को कॉम्पनसेशन देके आप लोग वो निकाल देंगे. जो यहाँ पर बच जाता है ना स्टाफ, इवन दोज गाइज ना विल स्टार्ट टू बी थिंकिंग यार दिस कंपनी ना इज नॉट वेरी गुड एज सच. ओके, बिकॉज ये स्टाफ को कभी भी निकाल देती है. सो देयरफॉर इवन दोज गाइज विल स्टार्ट टू सर्च फॉर दी अदर ऑप्शंस. अपार्ट फ्रॉम दैट इन दिस केस एक चीज जरा वो याद रखना, जब आप लोग कुछ भी परचेज करते हो, जो आप लोग पहले वो मैन्युफैक्चर वो करते थे, तो योर कंट्रोल ओवर द वैल्यू चेन माइट स्टार्ट टू बिकम लेस, क्योंकि आप लोग खुद ब खुद वो नहीं बना रहे हो. ठीक है, सो दैट इज वन थिंग जो आप लोग को हमेशा कर लेना चाहिए. येस, फाइनेंशियली अपने को हमेशा लाइक यू नो बात करना ही चाहिए. इन दिस केस इट इज बेटर. अगर तुमको ऐसा लगता है कि लाइक यू नो परचेजिंग फ्रॉम आउटसाइड विल नॉट अफेक्ट द क्वालिटी, अपार्ट फ्रॉम दैट लाइक यू नो ये वाला जो कॉम्पोनेंट है इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है, देन इन दैट केस इट इज अ डिफरेंट थिंग. देन यू माइट कंसिडर लाइक यू नो इट इज बेटर टू बी परचेजिंग फ्रॉम आउटसाइड. अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर सपोज आपका यहाँ पर कोई गेन शेयरिंग एग्रीमेंट्स वगैरह है, ओके, ये जो नया वाला वेंडर होगा अगर उसके साथ कोई गेन शेयरिंग एग्रीमेंट्स वगैरह है,
यू माइट हैव टू गिव हिम सम टेक्निकल थिंग्स कि आप लोग का वो जो ड्रम वगैरह था वो कैसे बनता था. सो योर कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन माइट गो आउट इन द रॉन्ग हैंड्स. ऐसा हो सकता है. इन केस यू वॉन्ट टू बी राइटिंग दैट यू कैन बी राइटिंग. ठीक है, ये हो गया तुम्हारा ये वाला पार्ट. ठीक है, पार्ट वन इज ऑल टूगेदर डन. पार्ट टू, you know that it is nearly impossible to attain the cost reduction as described by VP production in case of in-house production. आपको मालूम है कि cost reduction तो नहीं होने वाला बल्कि cost बढ़ने वाला है. But you are also dejected after thought of possible layoff, which largely depends upon your advice. वो लोग क्या बोलते हैं कि ना अपने को मालूम है that future के ना cost बढ़ने वाला है. हम लोगों ने फाइनेंशियली इवैल्यूएट किया तो अपने को पता चला यार इट इज़ फार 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 बेटर टू मैन्युफैक्चर सॉरी टू ट्राई टू बी परचेजिंग फ्रॉम आउटसाइड. तो अगर आप लोगों ने ये वाला एडवाइस दिया ना कि यार मार्केट से खरीद लो तो बहुत सारा स्टाफ जो है ना कंपनी उसको ले ऑफ वो कर ही देगा बिकॉज दैट डिपेंड्स अपॉन योर एडवाइस. हाउ डू यू रिस्पॉन्ड टू दिस डायलमा. दिस डायलमा का मतलब टू थिंग्स. फर्स्ट आपको एडवाइस भी देना है दैट इट इज बेटर टू परचेज फ्रॉम आउटसाइड बट यू डू नॉट वॉन्ट इन दिस पर्टिकुलर केस कि ना स्टाफ भी लेआउट हो वगैरह हो. हाउ डू यू रिस्पॉन्ड टू दिस. देखो एज अ कंसल्टेंट नो टू बी वेरी ऑनेस्ट योर ओपिनियन मैटर्स अलॉट बट देन यू शुड ऑलवेज बी ट्रू एंड फेयर. वेन एवर यू आर ट्राइंग टू गिव योर सर्विसेज टू द क्लाइंट यू शुड ऑलवेज बी ट्रू एंड फेयर. यू कैन ऑलवेज ट्राई टू एडवाइज द क्लाइंट लाइक यू नो कि इट इज बेटर टू बी आउटसोर्सिंग तो फाइनेंशियली ये वाला चीज अच्छा है बट प्लीज कंसिडर द अदर फैक्टर्स ऑल्सो लाइक द क्वालिटी लाइक द ऑन टाइम डिलीवरी ऑल दोज थिंग्स. बट यू शुड ऑल्सो ट्राई टू टेल इन दिस केस द कंपनी दैट इफ यू आर गोइंग टू बी डूइंग दिस लॉट अमाउंट ऑफ स्टाफ विल लाइक यू नो विल हैव टू बी रिमूव्ड. So it is your duty to tell to the company if there is an alternate kind of a job for them. You can try to put these displaced workers over there. But as a professional consultant, it is always better to be very honest. And it is always better to give them the correct data. Ki like, you know, future ke andar manufacturing cost will be higher only than the purchasing cost. So therefore, it is better to be purchasing. उसके बाद यू कैन ट्राई टू गाइड द मैनेजमेंट लाइक यू नो दैट व्हाट कुड बी द बेस्ट सॉल्यूशन कि जो स्टाफ को तुम लोग वो निकाल रहे हो कैन दे बी एब्जॉर्ब्ड इन हाउस इन सम पर्टिकुलर वे. ऑल दोस थिंग्स यू कैन ट्राई टू बी डन. ठीक है, लेकिन यू शुड ट्राई टू बी सेइंग द करेक्ट फैक्ट्स. जस्ट बिकॉज इन दिस केस तुम्हारी एडवाइस के ऊपर सम पीपल कैन बी गेटिंग रिमूव इट डज नॉट मीन दैट यू ट्राई टू बी गिविंग अ रॉन्ग एडवाइस. Since it is an ethical dilemma, hence the resolution can be best guided by fundamental principle for account professionals. Principle of integrity, objectivity, due diligence and professional behavior applies over here. Following the principles of integrity, management shall be informed and advised fairly. Further considering the objectivity, the biased advice, indications and descriptions of the VP production shall be ignored completely. वो जो अपने को बोला था ना कि गलत एडवाइस दे दो ये वो सब कुछ नहीं करना चाहिए. The recommendation to the management shall be purely based upon the facts and fair estimates which are collected and analyzed with due diligence. Maintaining professional behavior and independence, fair recommendation shall be submitted to the management at Capson, ignoring the personal dejection and verbal inducements of VP production. जो vice president जो production है वो बोला है कि एक advice दे दो ये दिखा देना अपनी advice के अंदर कि cost वगैरह कम होएगा. It is better to manufacture. काम वो नहीं करने का. डोंट ट्राई इन दिस केस टू बी सेइंग रॉन्ग थिंग्स. इन लॉन्ग रन पीपल विल नॉट ट्रस्ट योर कंसल्टेंसी यार. Recommendation to the management may include the possible impact and effects of the decision. Yes, in the recommendation, आप लोग वो सब कुछ बोल सकते हो कि staff will get laid off, so what can be done as such. ठीक है, चलिए. This question is altogether done. This is slightly an important question, especially in part 2, whereby like, you know, you have to try to respond to the dilemma. So therefore, you should be able to answer this thing. ठीक है, for that, just remember, as a professional consultant or as a professional, okay, you should always try to give correct reports. Don't try to manipulate them. Don't try to include your personal agendas or agendas of any other person who can try to influence you. That thing should not be happening. Okay, this is done. Let's start it off with this question. Now, if you are a regular batch student, you have already done this question.
It's not there in any of the RTPs or in your modules, but still in your regular book, we take care of content exhaustively. So anything that is, has a slightest chance of coming also is there in your regular book. Okay. So let's start it off. This question is all about internal pricing. Three departments are X transfers to Y, Y transfers to Z. Now you download these notes, please, from our Telegram group. Once you have done that, because there are some things that you will have to be writing over here, okay, to make your understanding quite good. Jo exams ke andar likhna hai, that I have printed separately. Lekin for your understanding, few things are required. This question is all about departments are fighting what should be the right transfer price. So you are asked to find out range of transfer price. Yaad rakhna, nobody would like to transfer below their variable cost. So from the transferer department's point of view, the minimum price is always your variable cost. Usse kam kyun quote karega yaar, apne ko loss ho jayega to negative contribution aega. Lekin maximum amount that the transferee department would like to be paying will be the market price. No, usse zyada wo kyun pay karega, isse acha wo market se na khareed le. Let's start it off. Tripod Limited has three divisions, X, Y, and Z, which make products X, Y, and Z. For division Y, the only material is product X, and for Z, the only material is product Y. Division X purchases all its requirements from outside. Of course, wo first division hai, mere khayal se wo to market se hi khareedne wala hai. Direct selling overheads, which represent the commission to external sales agents, are avoided on all internal transfers. Division Y additionally incurs rupees 10 per unit and rupees 8 per unit on all the units delivered to external customers and to Z respectively. Wo log kya bolte hai ki na, division Y additionally incurs rupees 10 and rupees 8 per unit on all the units delivered externally and to Z respectively. To jab division Y market ke andar goods bechta hai to 8 rupees sorry to 10 rupees ka uska delivery ka kharcha hota hai. Jab Z ko transfer karta hai, Z is a internal department, to shayad delivering cost will be less, to 8 rupees ka kharcha ho jata hai. Theek hai. Now this line is important. Y also incurs rupees 6 per unit picked up from X, okay, whereas X transfers, sorry, whereas external suppliers supply at Y's factory at stated price of 85. Ye 85 aap logo ko thodi der mein yahan par bhi dikh jayega. To ek second, wo log kya bolte hain, jab Y X se khareedta hai na, to X transfers to Y, Y transfers to Z. To whenever X will be transferring to Y, matlab Y must be purchasing no from X. Jab bhi Y X se khareedega, uska pickup cost kitne rupees ka lag jayega? 6 rupees. Theek hai. Additional information is as given below. Direct material, external supplier rate. Agar market se khareedenge to kitne ka padega? 40 ka, 85 ka, jo yahan par bhi likha hua tha, aur uske baad 135 ka. Theek hai. Direct labor 30, 50, 45. Sales agents commission 15, 15, 10. Theek hai. Uske baad ek second. Sales agents ke liye dekho ek line tha na. Direct selling overheads representing commission to external sales agents are avoided on all internal transfer. Jab bhi internal transfer hota hai na, tabhi sales commission nahi lagta hai. Theek hai, wo cheez sum ke andar hi diya hua hai. Aage, selling price in the external market. To X bhi market ke andar bech sakta hai, Y bhi bech sakta hai, Z bhi bech sakta hai. Theek hai. Aage yahan par kya data diya hua hai? Aage jo data hai, that is production capacity in units 20,000. ठीक है, तो X इतना यूनिट्स बना सकता है, मार्केट के अंदर कितना बेच सकता है, एक्सटर्नल डिमांड 14,000. सेम वे Y के लिए, सेम वे Z के लिए. ठीक है, यू आर रिक्वायर्ड टू, करना क्या है यार, डिस्कस द रेंज ऑफ नेगोशिएशन फॉर मैनेजर्स X, Y एंड Z एंड द नंबर ऑफ यूनिट्स फॉर द नंबर ऑफ यूनिट्स एंड ट्रांसफर प्राइस फॉर इंटरनल ट्रांसफर. ठीक है, यू हैव टू डिस्कस रेंज ऑफ नेगोशिएशन फॉर मैनेजर्स X, Y एंड Z. सुन, स्टार्ट करते हैं आप लोग, जो भी क्वेश्चन है तुम्हारे सामने है. ठीक है, तो यू हैव टू डिस्कस रेंज ऑफ ट्रांसफर प्राइस फॉर द नंबर ऑफ यूनिट्स. देख, एक्स का जो कैपेसिटी है दैट इज 20,000. ठीक है, उसके अंदर से एक्सटर्नल डिमांड इज कितना यार, 14,000. दिस इज एक्सटर्नल डिमांड, एक्सटर्नल डिमांड इज 14,000. सो फर्स्ट ऑफ ऑल एक्स विल हैव टू बी डिसाइडिंग, व्हाट ही हैज टू बी डिसाइडिंग, how many units it should sell in the market, how many units it should be selling to Y. I think decision should be based upon profit center results only. So profit center results matlab kitna profit kamaoge. Yahan pe fixed cost pure question ke andar hi nahi hai, so your decision will ultimately be based upon contribution. To hum log kya kar rahe hain,
एक्स के लिए दो ऑप्शन है, अगर मार्केट में बेचेगा तो निकाल लेना कितना कंट्रीब्यूशन कमाएगा, और अगर वाई को बेचेगा तो निकाल लेना कितना कंट्रीब्यूशन कमाएगा। लेकिन जब वाई को बेचेगा एट दैट टाइम ट्रांसफर प्राइस विल कम नो इनटू एग्जिस्टेंस, तो ट्रांसफर प्राइस क्या होएगा वो थोड़ी देर के बाद वी विल स्पीक। पहले ये सोच लेते हैं एक्स अगर मार्केट के अंदर बेचेगा तो कितना कमाएगा। तो इस टेबल के नीचे इन दिस केस ना यू हैव अ स्टेटमेंट लाइक दिस, ब्लैंक स्टेटमेंट, ठीक है। मैंने यहां पे क्या लिखा है, कैलकुलेशन ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट ऑफ एक्स एंड फिक्सिंग द रेंज ऑफ ट्रांसफर प्राइस बिटवीन एक्स एंड वाई। पहले ना ये वाला काम कर लेते हैं, अगर एक्स मार्केट के अंदर बेचता है तो कितना कमाएगा, ठीक है। तो मार्केट के अंदर बेचेगा तो यहां पर क्या आ जाएगा बेटा, सेलिंग प्राइस, तभी ट्रांसफर प्राइस नहीं आएगा। सो देयरफॉर ये वाला जो कॉलम है ना इज ऑल अबाउट सेल्स इन मार्केट, ठीक है, सेल्स इन द मार्केट, मार्केट के अंदर किस रेट के ऊपर बेचेगा, ठीक है। तो सुनो एक सेकंड, ये मैं बंद कर रहा हूं। सुन, तो मार्केट के अंदर जब बेचता है एक्स तभी यहां पर सेलिंग प्राइस कितने रुपीज का मिल जाएगा, 110। लेकिन अपने खर्चे भी तो हो ही जाएंगे ना बेटा, वन विल बी योर वेरिएबल कॉस्ट, सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट ही आएगा, लेकिन वेरिएबल कॉस्ट के ना काफी कॉस्ट आएंगे। कौन से कॉस्ट, डायरेक्ट मटेरियल, तो डायरेक्ट मटेरियल कितने रुपीज का लगेगा, 40, और लेबर कितने का लगेगा, 30। मार्केट के अंदर बेचता है तो कमीशन भी लग जाएगा और 15। सो देयरफॉर डायरेक्ट मटेरियल 40, डायरेक्ट लेबर 30, और यहां पे जो कमीशन है 15 रुपीज का, डायरेक्ट लेबर दिस इज कमीशन। तो अपना जो वेरिएबल कॉस्ट है कितने का हो जाएगा, 85। तो अगर मार्केट के अंदर बेचता है कितने रुपीज के अंदर, सॉरी, तो कितने का कॉन्ट्रीब्यूशन कमा लेगा, 25। दिस इज नथिंग बट योर कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट, ठीक है। So one thing, if it sells in a market, one thing for damn sure is going to be selling at what rate? Yeah, 110. 110 कहने से 85 rupees will be your variable cost. तो अपने को जो contribution मिलेगा वो 25 rupees का मिलेगा. First job is done. But then it might transfer to Y also. All these columns I have kept if you are going to be transferring to Y. लेकिन मैं सोचता हूँ जब भी Y को transfer करेंगे ना, that time transfer price क्या होगा? बेटा transfer price in this case, तो रेंज ऑफ ट्रांसफर प्राइस होगा, जरा सोचो वाई के एंगल से व्हाट इज अ मिनिमम प्राइस, सॉरी एक्स के एंगल से व्हाट इज अ मिनिमम प्राइस दैट इट वुड लाइक टू बी हैविंग। सर मिनिमम प्राइस शुड ऑलवेज बी आर वेरिएबल कॉस्ट, ठीक है। जब भी एक्स वाई को ट्रांसफर करेगा सोचो उसका वेरिएबल कॉस्ट क्या क्या लगेगा, 40 रुपीज का मटीरियल, 30 रुपीज का लेबर, ऑब्वियसली कौन सा कॉस्ट नहीं लगने वाला है, कमीशन वाला कॉस्ट। सो देयरफॉर एक्स और वाई जब भी मिलेंगे, एक्स के दिमाग में ना 70 रुपीज का खर्चा होगा, वो सोचता होगा जब भी वाई को ट्रांसफर करेंगे ना तभी 70 रुपीज का खर्चा होगा, तो 70 से कम एक्स नहीं मानेगा। अब जरा ये सोचो वाई मैक्सिमम प्राइस कितना दे सकता है, उससे ज्यादा तो मेरे ख्याल से ये वाला डिपार्टमेंट वो एग्री नहीं करेगा। तो मैक्सिमम प्राइस कितना दे सकता है, सर मैक्सिमम प्राइस शुड बी द एक्सटर्नल प्राइस दैट इज 85 रुपीज। यस, वाई मार्केट से खरीद सकता है कितने के अंदर, 85। लेकिन जब वो एक्स से खरीदता है ना उसका 6 रुपए का पिकअप कॉस्ट लगता है, तो जरा सोचो मैक्सिमम प्राइस दैट वाई विल बी रेडी टू पे टू एक्स नो विल बी 85 माइनस 6 रुपीज, बोले तो कितना, 79। 79 कैसे आया जरा सोचो ना, एक्स और वाई मिले, ठीक है, एक्स ने वाई को बोला देख मैं ना 80 रुपीज से कम तेरे को नहीं बेचने वाला, ठीक है। अगर इसने कभी ऐसा बोल दिया 80 से कम तो बात ही नहीं करना मेरे साथ, तो जरा सोचो अगर तुम लोग वाई है तो तुम लोग क्या सोचेगा, पहले मैं एक्स को 80 रुपीज दूं और फिर मैं गुड्स पिकअप करूं, मेरा पिकअप कॉस्ट का खर्चा कितने रुपीज का हो जाएगा, 6, 80 प्लस 6 विल बिकम 86। इससे अच्छा मैं सप्लायर से ना खरीद लूं, एट व्हाट रेट यार, 85। सो देयरफॉर मैक्सिमम प्राइस, मैक्सिमम प्राइस दैट वाई विल बी विलिंग टू पे टू एक्स इन दिस पर्टिकुलर केस विल बी 79। 79 से ज्यादा वाई एक्स को नहीं देने वाला, इज दैट ऑल ओके। तो एक्स के दिमाग में कौन सा प्राइस होएगा, मिनिमम प्राइस कितने रुपीज का, 70। लेकिन वाई के दिमाग में मैक्सिमम प्राइस होएगा कितना बेटा, 79। इससे ज्यादा वाई जो है वो नहीं पे करेगा, ठीक है। तो किधर ना किधर 70 to 79 के बीच में डील हो जाना चाहिए। तो मैंने क्या किया टाइम पास के लिए, यहां पे मैंने इतने सारे कॉलम्स बना के रखे हुए, 70 71 72 73 74 75 76 77 78 78। एग्जाम के ना जो प्रेजेंटेशन करने का है वो थोड़ी देर में तुम लोग को वो पता चल जाएगा, ठीक है। सुन जरा सोचो एक्स और वाई आपस में मिलेंगे, 70 to 79 के बीच में डील हो जाना चाहिए, ठीक है। नाउ
अज्यूमिंग इस प्राइस के ऊपर डील हुआ, इस प्राइस के ऊपर डील हुआ, इस प्राइस के ऊपर डील हुआ, ब्ला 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 ब्ला, ठीक है। तो जरा सोचो एक्स कितना कमाएगा। एक तो उसका हर जगह पर 40 रुपीज का खर्चा, हर जगह पे 30 रुपीज का खर्चा, कमीशन नहीं लगेगा उसको, ठीक है, क्योंकि इंटरनल ट्रांसफर है। बस आई थिंक हर जगह पे 40-30 40-30 हर जगह पर आ जाएगा। तुम लोग अगर एक्सेल के ऊपर सॉल्व कर रहे हो तो प्लीज ड्रैग इट टिल एंड, ठीक है। तो अगर यहां पे एक्स और वाई आपस में नेगोशिएट करने के लिए जाएंगे तो 70-79 के बीच में डील विल स्टार्ट टू बी हैपनिंग। ऑब्वियसली इन दैट एक्स कॉस्ट विल ओनली बी कितना, 70, ठीक है। तो जरा सोचो अगर 70 पर ही ट्रांसफर हो गया तो एक्स कितने रुपीज का कॉन्ट्रीब्यूशन कमाएगा, 0। 71 पे ट्रांसफर हुआ तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, तो मैक्सिमम कॉन्ट्रीब्यूशन एक्स कभी भी कितने रुपीज का कमा सकता है बेटा, 9 रुपीज का, और वो भी कब, जब भी ट्रांसफर प्राइस 79 होएगा। तो अब आई एम ट्राइंग टू कंक्लूड फ्यू थिंग्स। देख, अगर एक्स मार्केट के अंदर बेचता है ना, कितने रुपीज का कंट्रीब्यूशन कमा लेता है, 25। अगर एक्स मार्केट के अंदर बेचता है, पक्की बात है 25 वो कमा लेगा। लेकिन अगर एक्स वाई को बेचता है तो इट विल बी अर्निंग एनीथिंग बिटवीन 0-9। ओके, सो मैक्सिमम दैट इट कैन एवर बी गेटिंग इज रुपीज 9 ओनली ना, उससे ज्यादा तो नहीं मिलेगा यार। तो अगर उससे ज्यादा नहीं मिलेगा तो मेरे ख्याल से देन आई एम सेइंग वन थिंग जो आई थिंक यू ऑल विल एग्री ऑल्सो। देख, एक्स का कैपेसिटी कितने का था बेटा, 20,000। मार्केट के अंदर कितना बेच सकता था, 14। पहले एक काम जरा कर, 14,000 यूनिट्स बेचते, यू विल अर्न 25 रुपीज फ्रॉम द मार्केट, ठीक है, और बाकी 6,000 यूनिट के लिए तू वाई के साथ बैठ जा। जब एक्स और वाई आपस में बैठेंगे, एक्स वुड लाइक टू पुश टुवर्ड 79, वाई वुड लाइक टू पुश टुवर्ड 70, कितना किधर 70-79 के बीच में डील हो जाएगा, ठीक है। ये स्टोरी एक्स और वाई की पूरी वो खत्म कर दी और कुछ भी नहीं बचा, इट इज ऑल ओवर। बस इस चीज को पैराग्राफ्स के अंदर वो डालने का है, ठीक है। तो सर अभी क्या बचा, अभी वाई और जेड की स्टोरी, और वो कॉम्प्लिकेटेड होगी। क्यों? क्योंकि जरा सोचो, वाई एक्स की तरह दो जगह पर बेच सकता है, किधर, मार्केट के अंदर भी और जेड को भी। उसका कैपेसिटी कितने का है, 30,000। वो जेड को कितना यूनिट्स बेच सकता है, सॉरी, मार्केट के अंदर कितना यूनिट्स बेच सकता है, 26,000। तो पहले अपने को सोचना पड़ेगा यार, अगर वाई मार्केट के अंदर बेचता है तो वो कितना कमाएगा, जैसे हम लोगों ने एक्स के लिए भी किया था। फिर उसके बाद देखेंगे अगर Y Z को ट्रांसफर करेगा तो रेंज ऑफ ट्रांसफर प्राइस क्या होगा, ठीक है। पहले ये निकाल लेते हैं, अगर Y मार्केट के अंदर बेचेगा तो कितना कमाएगा। बट द प्रॉब्लम इज, Y मार्केट के अंदर तो बेचेगा वो तो पक्की बात है, वो रेवेन्यू वाली बात होगी, लेकिन कॉस्ट जो है वो कहां से आएगा। एक्स के लिए मटीरियल, सॉरी, वाई के लिए मटीरियल खरीदने के लिए दो ऑप्शन है। क्या दो ऑप्शन है? ईदर वाई कैन बाई फ्रॉम द मार्केट एट व्हाट रेट यार, 85, और वाई कैन बाई फ्रॉम एक्स ऑल्सो नो एज सच, वो जो 6,000 यूनिट वगैरह थे। ओके, तो अब देखो मैंने नेक्स्ट टेबल जो प्रिपेयर किया है उसका टाइटल मैंने क्या दिया, कैलकुलेशन ऑफ, ध्यान से जरा पढ़ना, कैलकुलेशन ऑफ पर यूनिट ऑफ वाई इफ वाई इज सोल्ड इन द मार्केट। अगर वाई मार्केट के अंदर प्रोडक्ट को बेचता है तो कितना कमाएगा। एक चीज पक्का है, मार्केट के अंदर बेचेगा तो सेलिंग प्राइस ही मिलने वाला है ना। हम लोग वाई जेड को भी बेच सकते हैं, वो नेक्स्ट टेबल के अंदर बात करेगा, अभी नहीं बात करेगा, ठीक है। लेकिन अगर वाई जो है इन दिस पर्टिकुलर केस मार्केट के अंदर बेचता है तो फिर वो कितना कमाएगा। तो एक मिनट, वाई मार्केट के अंदर बेचेगा एट व्हाट रेट यार, 170, ठीक है। सो देयरफॉर एवरीवेयर आई एम गोइंग टू बी राइटिंग 170। ये कॉलम्स क्यों, दो मिनट के बाद पता चल जाएगा। सो देयरफॉर 170 ओवर हियर, ठीक है, हर जगह पर 170। लेकिन अब जरा सोचो कॉस्ट के लिए, कॉस्ट के लिए क्या करना पड़ेगा। तो जरा सोचो, अभी ये वाला जो कॉलम है ना, मैंने ये वाला कॉलम किसके लिए बनाया, इफ वाई परचेजेस रॉ मटेरियल फ्रॉम द मार्केट, ठीक है, और ये वाला जो है वाई परचेजेस रॉ मटेरियल फ्रॉम एक्स, ठीक है। अभी ये जो कॉलम्स मैंने बनाए हैं ये समझाने के लिए बनाए हैं, एग्जाम के नो व्हाटएवर हैज टू बी डन एज आई टोल्ड वो थोड़ी देर के बाद, ठीक है। अब जरा सोचो अगर वाई ने मार्केट से खरीदा तो रॉ मटेरियल का कॉस्ट कितने रुपीस का पड़ जाएगा, 85 हम लोगों ने बात किया, मेरे ख्याल से वो तो क्वेश्चन के अंदर ही दिया हुआ है, 85। लेबर कॉस्ट कितने रुपीस का पड़ जाएगा, डायरेक्ट लेबर 50 रुपीस का। देख, वो बेच कमीशन, वो बेच रहा है इन द मार्केट तो बेटा कमीशन तो आ ही जाएगा ना, कितने रुपीस का, 15, ठीक है। और जरा याद करो, जब Y मार्केट के अंदर डिलीवर करता है ना, कितने रुपीस का डिलीवरी कॉस्ट लग जाता है, 10। सो देयरफॉर दिस विल बी नथिंग बट डिलीवरी कॉस्ट ओवर हियर, ठीक है। तो अब मैं यहां पर कैलसी ले रहा है, 170 माइनस 85 माइनस 50 माइनस 15
माइनस 10, तो यहां पर जो कॉन्ट्रीब्यूशन है कितने रुपीज का वो कमा लेगा, एक सेकेंड ना, 85 प्लस 50 प्लस 15 प्लस 10, 160 रुपीज का वेरिएबल कॉस्ट है, तो यहां पर वो जो कॉन्ट्रीब्यूशन है कितने रुपीज का कमा लेगा, 10. दिस पर्टिकुलर थिंग इज नथिंग बट योर कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट, 10 रुपए का कॉन्ट्रीब्यूशन वो कमा लेगा, ठीक है. लेकिन अब जरा सोचो, अगर वाई मार्केट से रॉ मटेरियल नहीं खरीदता, किससे खरीदता है, एक्स से, ठीक है, तो तभी ट्रांसफर प्राइसिंग मिल काम. बेटा ट्रांसफर प्राइस अपना ऊपर बात हुआ ना, ट्रांसफर प्राइस तो 70 टू 79 के बीच में डील होएगा, ठीक है. तो यहां पर आई एम राइटिंग 70 71 72 73 74 75 76 77 78 एंड 79 ओवर हियर, ठीक है. हर जगह पर तुम्हारा लेबर कॉस्ट तो लग ही जाएगा, 50 50 50 50 50 वगैरह, ठीक है. अपार्ट फ्रॉम दैट, इन दिस केस कमीशन कॉस्ट भी तो लग ही जाएगा, वो मार्केट के अंदर बेच रहा है बेटा, तो यहां पे कमीशन कॉस्ट तो लग ही जाएगा. हर जगह पर जरा सोच, तुम्हारा डिलीवरी कॉस्ट भी लग ही जाएगा, हम लोग मार्केट के अंदर वो बेच रहे हैं तो 10 रुपए का डिलीवरी कॉस्ट तो लगेगा. लेकिन अगर वाई ने एक्स से खरीदा ना, उसका एक और खर्चा भी लगता है. मैं यहां पे रेड के अंदर आई एम राइटिंग पिकअप कॉस्ट, कितने रुपीज का बेटा, 6 बस. नाउ दिस इज योर सेलिंग प्राइस, दीज आर ऑल योर कॉस्ट. तो आप लोग ना यहां पे निकाल लो आंसर्स, ठीक है. मेरे ख्याल से दिस माइनस ऑल दी थिंग्स से 10 आ जाएगा. अभी उसके बाद एक एक रुपए से वो बढ़ाता रहता हूं, 14 15 16 17 18 19. तो सुन, अगर कभी वाई ने प्रोडक्ट मार्केट के अंदर बेचा, वो मार्केट के अंदर कितने यूनिट्स बेच सकता है, 26,000. पक्की बात है वो कॉन्ट्रीब्यूशन 10 रुपए का तो कमा ही लेगा, चाहे मटेरियल किधर से भी खरीदे. लेकिन अगर वाई ने रॉ मटेरियल एक्स से खरीदा, ठीक है, और अगर डील हुआ 70 रुपीज के अंदर ही, तो इट कैन अर्न एज हाई एज 19 रुपीज. लेकिन जो भी है, चलो 10 रुपए से 19 रुपीज के बीच में कुछ ना कुछ कॉन्ट्रीब्यूशन वाई कमा लेगा, अगर वो प्रोडक्ट मार्केट के अंदर बेचेगा तो, ठीक. लेकिन एक और ऑप्शन भी तो है सर, क्या ऑप्शन है, Y कैन ऑल्सो ट्रांसफर टू Z. नो, जब Y विल बी ट्रांसफरिंग टू Z ना, तो जरा सोचो Y के दिमाग में मिनिमम ट्रांसफर प्राइस आएगा, तो अपने को मिनिमम ट्रांसफर प्राइस तो कंप्यूट करना पड़ेगा. मिनिमम ट्रांसफर प्राइस इज ऑलवेज योर वेरिएबल कॉस्ट. तो अब देखो मैंने यहां पे वो टाइटल क्या दिया है, जो टाइटल है वो क्या है, कैलकुलेशन ऑफ वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट ऑफ Y If product wise transfer to Z, this will also mark the minimum transfer price. बेटा minimum transfer price हमेशा transferer department के दिमाग में होता है, हमेशा transferer department के दिमाग में होता है कि इससे कम के ऊपर मैं नहीं बेचेगा यार, मेरे को loss होएगा. तो I am just trying to find out that particular thing. मैं बस variable cost निकाल रहा हूँ if Y will be transferring to Z. लेकिन whenever Y will be transferring to Z, तो अपने को variable cost चाहिए. Variable cost के अंदर raw material X का भी तो cost आएगा. X can either be purchased from the market. So therefore, raw material purchased from the market. And this is raw material purchased from division X. From division X. ठीक है? तो सबसे पहले चलो रॉ मटेरियल का एक कॉस्ट करता हूं, 85 आ जाएगा. और यहां पे डील कैन हैपन 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79, ठीक है. उसके बाद डायरेक्ट लेबर भी तो लग जाएगा, कितने रुपीस का, 50 रुपीस, अपने को ये वाला खर्चा होता है 50 रुपीस का. फिर उसके बाद यहां पे मेरे को जरा बोलो कमीशन कॉस्ट लगेगा क्या, नहीं, क्योंकि वाई इज नॉट सेलिंग इन द मार्केट, वी आर ट्राइंग टू बी थिंकिंग वाई इज ट्रांसफरिंग टू जेड, तो कमीशन कॉस्ट तो नहीं आएगा इधर, तो छोड़ दो. डिलीवरी कॉस्ट लगेगा लेकिन 8 रुपीस का, 10 नहीं. क्वेश्चन के अंदर इंस्ट्रक्शन था मेरे ख्याल से, जब भी यहां पर वाई जो है Z को डिलीवर करता है तो 8 पर यूनिट का खर्चा होता है. लास्टली अगर Y X से रॉ मटेरियल खरीदेगा तो उसको गुड्स पिकअप करने पड़ेंगे, तो तभी यहां पर कौन सा कॉस्ट आ जाएगा बेटा, पिकअप कॉस्ट. पिकअप कॉस्ट जो है यहां पर आएगा 6666666 ऑल दीज थिंग्स, ठीक है. अब इसका टोटल जरा कर लेता हूं, 85 प्लस 50 प्लस 8, यह आ जाएगा 143. मेरे ख्याल से ये भी फिर 143 आ जाएगा, ये 142 141 140 139 138 137 136 135 134, ठीक है. सुन, तो Y के लिए दिस इज द वेरिएबल कॉस्ट, इससे कम के अंदर वो सेटल नहीं करेगा, फिर तो उसको लॉस हो ही जाएगा. अब जरा सोचो Z मैक्सिमम कितना प्राइस दे सकता है,
बेटा द मैक्सिमम प्राइस दैट जेड विल बी विलिंग टू पे इज 135 ओनली, उससे ज्यादा जेड क्यों देगा, वो तो मार्केट से खरीद सकता है दिस पर्टिकुलर रेट नो. सो मैक्सिमम प्राइस दैट जेड विल बी विलिंग टू पे टू बाय इज कितना 135. तो मैं क्या बोलता हूं, कई ऑप्शंस ना जो मैं हाईलाइट कर रहा हूं वो वायबल ही नहीं है बेटा. ऑल दीज ऑप्शंस विल लीड टू नॉन नेगोशिएशन. जरा सोचो, अगर कभी वाई ने रॉ मटेरियल मार्केट से खरीदा तो उसके लिए कॉस्ट ही कितना हो जाएगा 143. तो उसके दिमाग में बेस प्राइस कितना रहेगा 143 रहेगा. लेकिन Z कैन बाय फ्रॉम द मार्केट एट अ चीपर प्राइस नो 135. सो देयरफॉर Y विल इन दिस केस Y और Z के बीच में फिर तो डील कभी हो ही नहीं पाएगा, क्योंकि Z के दिमाग में मैक्सिमम प्राइस वो कितना रहेगा 135, लेकिन Y के दिमाग में मिनिमम प्राइस वो कितना होगा 143. तो Y 143 पकड़ के वो सोचेगा मेरे को 143 चाहिए, इतना तो मिनिमम चाहिए या उससे ज्यादा. लेकिन Z क्या सोचेगा, ज्यादा से ज्यादा आई कैन प्ले कितना, आई कैन पे कितना रुपीज यार 135, क्योंकि मार्केट के अंदर उतने के अंदर मिलता है. तो ये सारे के सारे ऑप्शंस विल गेट रिजेक्टेड फॉर द सेम रीजन ओनली. ठीक है, तो याद रखना आउट ऑफ ऑल द ऑप्शंस ओनली दीज टू ऑप्शंस आर वायबल ऑप्शंस, इसके अलावा और कोई ऑप्शन वायबल ही नहीं है. तो एक सेकेंड, Y और Z के बीच में, Y और Z के बीच में नेगोशिएशन तभी हो सकता है जब भी Y का कॉस्ट 134 हो या Y का कॉस्ट 135 हो. ठीक है, अब जरा सोचो अगर ये वाला सिचुएशन है, अगर Y का कॉस्ट 134 है तो ट्रांसफर प्राइस के लिए तुम्हारे पास दो ऑप्शन होंगे. क्या दो ऑप्शन होंगे, Y can either keep transfer price as 134 only, or Y can have transfer price as rupees 135. सोचो अगर कभी transfer price 134 हो गया तो. ठीक है, आप लोग ये वाला चीज सोचना. देख ये वाला चीज मतलब मैं ना अभी सिर्फ इस कॉलम का बात कर रहा हूं, इस कॉलम का. ठीक है, अगर Y के लिए कॉस्ट 134 हुआ तो, अगर Y के लिए वेरिएबल कॉस्ट 134 हुआ तो ट्रांसफर प्राइस के लिए दो ऑप्शन है तुम्हारे पास. आई एम ओनली ट्राइंग टू टॉक ऑफ होल नंबर्स, आई एम नॉट ट्राइंग टू टॉक ऑफ सर 134.5 वगैरह भी तो हो सकता है बट आई एम नॉट ट्राइंग टू टॉक ऑफ दैट. ठीक, तो इन दैट केस अगर Y का कॉस्ट 134 हुआ तो ट्रांसफर प्राइस के लिए दो ऑप्शन है, या ट्रांसफर प्राइस 134 ही रहेगा या वो बढ़ के 135 भी कर सकता है. अगर 134 किया तो जरा सोचो Y के लिए ट्रांसफर प्राइस 134, ये ट्रांसफर प्राइस है, उसका कॉस्ट कितने का था 134, तो Y कितने का कंट्रीब्यूशन कमाएगा, जीरो. लेकिन जरा सोचो Z विल हैव सेविंग्स ऑफ रुपी वन. सर हाउ, एक मिनट, अगर Z मार्केट से खरीदता तो कितने का खरीदता 135, लेकिन अगर Y से खरीद रहा है तो कितने का खरीद रहा है 134. तो Z विल हैव मोटिवेशन ऑफ रुपी वन, बट एट दिस प्राइस Y विल नॉट हैव एनी मोटिवेशन, क्योंकि उसका ट्रांसफर प्राइस भी 134 है, उसका कॉस्ट भी 134 है. लेकिन अगर कभी ट्रांसफर प्राइस 135 हो गया तो जरा सोचो Y विल ट्रांसफर टू Z एट 135, लेकिन उसका कॉस्ट कितना होगा 134, तो Y विल अर्न कितना रुपीज बेटा 1, लेकिन Z के लिए मोटिवेशन विल बी 0, क्योंकि Z मार्केट से भी खरीदता एट व्हाट रेट 135, अभी Y से भी खरीदेगा एट व्हाट प्राइस है 135. ठीक है, सो देयर विल बी नो मोटिवेशन एज सच. ठीक है, अच्छा एक और चीज, अगर कभी ये वाला सिचुएशन हुआ, ये वाला, तो Y का कॉस्ट कितने का होएगा 135, तो जरा सोचो फिर ट्रांसफर प्राइस के लिए तो एक ही ऑप्शन है. सब लोग एक बार जरा सोच के बोलो क्या ऑप्शन है बेटा, 135. ठीक है, और 135 पे तुमको इतना समझ में आएगा Y को भी कोई मोटिवेशन नहीं है, क्योंकि Y का भी कॉस्ट कितना है 135, इट इज ट्रांसफरिंग एट व्हाट रेट 135, और Z को भी कोई मोटिवेशन नहीं है, क्यों, क्योंकि Z can buy from the market at what rate यार 135. ठीक है, एक स्टोरी बच गई, इसे पिछली वाली स्टोरी, इसलिए मैंने इधर वो जगह रखी थी. देख अभी Y का कॉस्ट 134 कब होएगा, जरा ये वाला सिचुएशन देखो ना, Y का कॉस्ट 134 कभी होएगा, जब भी X उसको 70 में ट्रांसफर करता है. तो यहां पे एक और लाइन लिखता हूं, इफ X विल ट्रांसफर टू Y एट 70, देन Y's कॉस्ट विल बी 134. ठीक है, फिर ट्रांसफर प्राइस के लिए दो ऑप्शन है 134 135. एट 134 Y को कोई मोटिवेशन नहीं है, Z को कितने रुपीज का मोटिवेशन है 1 रुपी, ऑल दो X को वैसे भी 0 रुपीज का मोटिवेशन है. सर कैसे, X का वेरिएबल कॉस्ट कितने का था 70, इट इज ट्रांसफरिंग टू Y एट व्हाट रेट 70, सो देयरफॉर X विल हैव मोटिवेशन ऑफ 0 रुपीज. तुमको समझाए वाला चीज, ठीक है, आगे यहां पर अगर सपोज ट्रांसफर प्राइस
135 हुआ तो ठीक है, वाई विल हैव मोटिवेशन ऑफ रुपी वन, जेड को कोई मोटिवेशन नहीं होगा, जो मैंने पहले भी बोला, इन एनी केस एक्स को जीरो रुपीज का मोटिवेशन ही होगा क्योंकि ट्रांसफर प्राइस यहां पे कितने रुपीज का है, 70, ठीक है। लास्ट जरा सोचो वाई का कॉस्ट 135 कब होएगा, वाई का कॉस्ट 135 होएगा जब ही एक्स विल बी ट्रांसफरिंग टू वाई एट व्हाट रेट यार, 71। जरा सोचो अगर y का कॉस्ट 135 हो गया, वो तब होएगा जब भी x will transfer to y at 71, तो फिर ट्रांसफर प्राइस के लिए एक ही ऑप्शन है 135, मतलब y और z के बीच में फिर जो ट्रांसफर प्राइस तय हो सकता है that is 135 only. 135 पे y को कोई मोटिवेशन नहीं है क्योंकि उसका कॉस्ट भी 135 है, z को भी कोई मोटिवेशन नहीं है, क्यों z को कोई मोटिवेशन नहीं क्योंकि वो तो मार्केट से भी खरीद सकता था एट व्हाट रेट यार, 135। लेकिन x को मोटिवेशन है कितने रुपीस का, 1, क्योंकि x का वेरिएबल कॉस्ट कितने का था बेटा, 70, बट इट विल बी ट्रांसफरिंग टू y एट व्हाट रेट यार, 71। सो देयरफॉर x विल स्टिल हैव मोटिवेशन ऑफ रुपी 1। बस दिस विल कंक्लूड माय डिस्कशन अबाउट दिस एंटायर क्वेश्चन, ठीक है। लेकिन जब आप इस आंसर का प्रेजेंटेशन करोगे ना, वो चीज मैंने यहां पे वो लिखा है, वो आप लोग पैराग्राफ फॉर्म के अंदर करना, ठीक है। और पैराग्राफ फॉर्म के अंदर भी ना आप लोग एंड पॉइंट्स लेकर बात कर लेना, एग्जांपल ये बड़ा बड़ा टेबल बनाने की कोई जरूरत नहीं है बेटा, यहां पर तो चलो 70 to 79 ही था, मैंने वो बना दिया, दैट इज ऑल ओके। लेकिन आप लोग ना एंड पॉइंट्स पकड़ पकड़ के जो कैलकुलेशन है कर सकते हो, एक 70 पर, एक 79 पर, एंड देन यू कैन ट्राई टू बी राइटिंग कॉन्ट्रीब्यूशन विल बी रेंजिंग फ्रॉम 0 to 9, सो ऑन एंड सो फोर्थ, ठीक है। ऑल दोस थिंग्स आई हैव प्रिंटेड बिहाइंड, मेरा काम था टू मेक यू ऑल वो अंडरस्टैंड दैट आई हैव ट्राई to do this from this kind of a excel format or something, theek hai chal. This question is done in regular course also, I say this is a very important question. कोई मेरे को पूछता है कि आपको कैसे पता चलता है, क्योंकि ये वाला question modules वगैरह के अंदर तो नहीं है, okay, वो experience की चीज है, अपने को कई questions लगता है कि IC ने वो नहीं भी डाले, but then those guys they try to put such questions from somewhere, okay. So this question is important in case you all have not done it before. तो आराम से एक बार नीचे जो मैंने सोल्यूशन लिखा है वो वाला चीज जो है वो देखना, और ये वाला जो चीज है ना बेस्ड अपॉन द डिस्कशन दैट आई डिड, ये वाले जो नोट्स वगैरह हैं वो आप लोग किधर लिखना ताकि द आंसर गेट्स रजिस्टर्ड इन योर माइंड, ठीक है। चलो दिस क्वेश्चन इज ऑल ओवर, वी आर स्टार्टिंग अवे विद दिस क्वेश्चन। नाउ दिस क्वेश्चन इज ऑन TQM, TQM टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। Now, in case you want to make quality goods, there are a lot of advantages of it. You want to be known in the market, we always say produce great quality. Lekin great quality does not come cheap. In case you do not have great quality, you will incur two types of cost. Together we call them as cost of bad quality or cost of non-conformance. Cost of non-conformance, internal failure cost, something that happens inside the factory. And external failure cost, something that happens once the goods are sold. You want to reduce these costs, no? Okay, then incur cost of good quality, also called as cost of conformance. In that you have appraisal cost and prevention cost. Prevention costs help you to prevent losses or prevent bad quality. Appraisal cost are those costs that test that whether the cost or whether the goods that you have produced are of great quality or not. Obviously, in this case, companies who want to become quality conscious, who want to make great quality products, will have to be spending towards the quality year. That's what we are trying to be saying right now. So, padhte hain. Star Automobile Group is among top 20 business houses in India. It has been founded in the year 1940 at the height of India's movement of independence from British. The group has illustrious history. Star footprint stretches over wide range of industries, spanning the automobiles, two-wheeler manufacturer and three-wheeler manufacturer. Star's headquarters is located at Hyderabad. Bikes production is one of the segments of Star's group. Management of Star wants to analyze the following actual information for April. Chalo, theek hai. Theek hai. Cost data, rupees. कस्टमर कंप्लेन सेंटर कॉस्ट 35 पर आर, ठीक है। कस्टमर कंप्लेन्स, दे विल बी कंप्लेनिंग वंस दे हैव परचेज द गुड्स, नो, एंड दे विल बी कंप्लेनिंग अबाउट बैड क्वालिटी, सो दिस विल बी कॉल्ड एज एक्सटर्नल फेलियर कॉस्ट। आगे
Equipment testing cost. You test once the products are made. This is appraisal cost. Appraisal cost are all those costs that are incurred once the activity is over. Product ban jata hai, we want to be finding out. In this case, product barabar bana ke nahi. So these equipments test the quality. Okay. Quality usi ka test karenge jo ban chuka hai na. Warranty repair cost. Warranty repair cost should be external failure cost. Warranty will be coming once the goods are sold. मैन्युफैक्चरिंग रीवर्क. बेटा रीवर्क तो फैक्ट्री के अंदर ही होएगा. गुड्स बनाया बराबर क्वालिटी का नहीं था तो हम लोगों ने उसके ऊपर फिर से काम किया. दैट इज इंटरनल फेलियर कॉस्ट. ठीक है. वॉल्यूम एंड एक्टिविटी डेटा. बाइक्स रिक्वायरिंग मैन्युफैक्चरिंग रीवर्क 3200 बाइक्स और पर बाइक कॉस्ट कितना लग जाता है 228. तो ये दोनों को मल्टीप्लाई कर लेना. ठीक है. दिस विल गिव यू टोटल मैन्युफैक्चरिंग रीवर्क कॉस्ट. ये नंबर ऑफ बाइक्स था ऊपर कॉस्ट पर बाइक है. बाइक्स रिक्वायरिंग वारंटी रिपेयर. तो आई गेस ये दोनों को मल्टीप्लाई वो कर लेना. दिस विल बी 2600 बाइक्स इंटू 1560 अपना वारंटी रिपेयर कॉस्ट आता है. आगे प्रोडक्शन लाइन इक्विपमेंट टेस्टिंग टाइम 1600 आवर्स ऑब्वियसली मल्टीप्लाई बाय दीज कॉस्ट पर आर. दैट इज 18 पर आर. तो इतना आपका टेस्टिंग टाइम हो जाएगा. कस्टमर कंप्लेंट सेंटर टाइम 2000 आवर्स लोगों ने कंप्लेंट किया. इतना कॉल सेंटर के टाइम लगा टू लिसन टू द कंप्लेंट्स मल्टीप्लाइड बाय ₹35 पर आर. ओके सो देयरफॉर आई गेस आप लोगों को टोटल कॉस्ट मिल जाएगा. आगे ड्यू टू क्वालिटी इश्यूज इन द लास्ट मंथ The bike production line experienced unproductive downtime. Downtime unproductive ही होता है. मशीन खराब हो गया या फिर सपोज machines are overheated, all those particular things. 7,70,000. बेटा ये वाला cost internal failure cost होता है. मशीन खराब हो गया वो सब कुछ तो फैक्ट्री के अंदर ही होगा. Star carried out review of existing suppliers to enhance the quality levels during the month. At cost of 1,25,000. These are supplier reviews. Supplier reviews in this particular case will ensure that The quality that we all will be getting will be top notch. अपने को जो materials मिलेगा वो अच्छी quality का ही रहेगा. So all these things prevent losses. So this particular cost will be nothing but prevention cost. ठीक है. तो appraisal cost मिल गया एक ही है. Prevention cost मिल गया एक ही है. External failure cost दो हैं. Internal failure cost यहां पर दो हैं. ठीक है. तो required part क्या है जरा देखो एक बार. Prepare a statement of total quality cost. तो total quality cost का statement आप लोग जब भी बनाते हो just add up all the cost. No, but categorize them into these four heads. Which four heads बेटा? Appraisal cost, prevention cost, internal failure, external failure. ठीक है? ये हो गया तुम्हारा एक चीज. ठीक है? लेकिन इसके अंदर ना हमेशा for comments ना एक काम वो किया करो. सुनो, मैंने यहाँ पे statement बनाकर वो रखा हुआ है. प्रिवेंशन कॉस्ट के ना सप्लायर रिव्यू आ जाएगा. अप्रेजल कॉस्ट इक्विपमेंट टेस्टिंग वो आ जाएगा. वो कैसे निकालने का दैट आई थिंक आई हैव टोल्ड. इंटरनल फेलियर कॉस्ट के ना एक डाउन टाइम आ जाएगा. एक मैन्युफैक्चरिंग रिवर्क आ जाएगा. एक्सटर्नल फेलियर कॉस्ट इसका टोटल मार लो. अगर क्वेश्चन के अंदर सेल्स का डेटा है ना, अगर सपोज डेटा इस क्वेश्चन के अंदर तो नहीं है लेकिन अगर डेटा है तो ऑल दीज थिंग्स यू कैन एक्सप्रेस एज अ परसेंटेज ऑफ सेल्स ऑल्सो. वो चलेगा. अगर वो वाला डेटा वो नहीं है या फिर अगर वो वाला डेटा है भी तो आप लोग इसका टोटल कर लो एंड फाइंड आउट परसेंटेज ऑफ ऑल द कॉस्ट एज सच. ओके कि इसका ब्रेकअप जो है उसके अंदर प्रिवेंशन कॉस्ट कितना है, अप्रेजल कॉस्ट कितना है, इट्स बेटर. ठीक है. अब जरा सोचो, ये हो गया तुम्हारा पार्ट फर्स्ट ऑफ द क्वेश्चन. उन लोगों ने बस यही बोला था कि मेक द स्टेटमेंट शोइंग टोटल क्वालिटी कॉस्ट. आगे कुछ भी कमेंट्स वगैरह नहीं पूछा. एडवाइस एनी टू मेजर्स टू रिड्यूस नॉन कन्फॉर्मेंस कॉस्ट. नॉन कन्फॉर्मेंस कॉस्ट बोले तो कॉस्ट ऑफ बैड क्वालिटी. कॉस्ट ऑफ बैड क्वालिटी. सो दीज आर इन दिस पर्टिकुलर केस कॉस्ट ऑफ बैड क्वालिटी. उन लोगों ने क्या पूछा कि दो सजेशन दो ताकि ये वाले जो अपने कॉस्ट है ना वो कम हो सके. ठीक है. अभी ये वाले कॉस्ट अगर कम करने के हैं ना, यू हैव टू बी लर्निंग टू बी स्पेंडिंग ऑन कॉस्ट ऑफ गुड क्वालिटी. आप लोग ये वाले जो कॉस्ट हैं आप इनके ऊपर खर्चा करो. जब तक यू डू नॉट इनकर मनी ऑन प्रिवेंशन कॉस्ट एंड अप्रेजल कॉस्ट, आपके ये वाले कॉस्ट कम नहीं होंगे. यू शुड टेस्ट योर प्रोडक्ट्स वेदर दे आर ऑफ गुड क्वालिटी और नॉट, ताकि कस्टमर के पास बेकार क्वालिटी वाले प्रोडक्ट्स कभी जाए ना. उसकी वजह से तुम्हारे अप्रेजल कॉस्ट जो है शायद बढ़ जाएंगे लेकिन तुम्हारा शायद वारंटी रिपेयर कॉस्ट ऑल दीज थिंग्स विल स्टार्ट टू बी रिड्यूसिंग. कस्टमर कंप्लेंट्स विल आल्सो स्टार्ट टू बी फॉलिंग. व्हाई? क्योंकि बेकार क्वालिटी वाले प्रोडक्ट्स कस्टमर तक पहुंचेंगे नहीं. दैट्स व्हाट वी आर ट्राइंग टू बी सेइंग एज सच. देखो अगर ये वाला डेटा वो एनालाइज भी करते हो ना, यू विल स्टार्ट टू बी थिंकिंग सर कंपनी कॉस्ट ऑफ गुड क्वालिटी के ऊपर तो कोई खर्चा ही नहीं करता. आउट ऑफ 100
only 2.66% is incurred on cost of good quality. तुम लोग supplier review के ऊपर सिर्फ इतना खर्चा ही कर रहे हो, तुम लोग equipment testing के ऊपर इतना ही खर्चा कर रहे हो। क्यों बोलते सर अच्छी बात है ना कम खर्चा कर रहे हैं, अरे कम खर्चा कर रहे हैं उसका कोई use नहीं हो रहा। These are investments that you all make to improve your quality यार, so therefore at that time learn to be spending on them। तुम्हारा 97.34% that is 100 minus 2.6 इतना खर्चा is getting incurred on cost of good on cost of bad quality यार, and that is way too much as such। अभी अपने को part 2 के अंदर क्या पूछा कि ना advise any two measures to reduce the non-conformant cost। Now ये वाला चीज हम लोगों ने classroom के अंदर भी किया हुआ, in fact ये वाला question regular course के अंदर मेरे ख्याल से it is there as part of your homework section, you must have done it। In case you have done it then move ahead, okay, in case you have not done it so then you all can be continuing to be watching it। ये वाला जो question है आपके module के अंदर भी है, हम लोगों ने crash course के अंदर भी करवाया हुआ है, सुनो मेरी बात। अभी in case you want to be improving or you want to be reducing in this case these costs, then two suggestions that always you all can be giving, sir concentrate on total quality management, TQM implement करो। जब तक TQM implement नहीं करोगे till that particular time you are not going to be achieving the quality। It is a management's philosophy whereby everybody is involved in improving the quality of the goods। अपने को कुछ भी ऐसा काम नहीं करने का है जिससे अपना क्वालिटी वो बुरा रहे। इट इज अ मेंटालिटी दैट हैज टू बी फ्लोइंग अक्रॉस द एंटायर ऑर्गेनाइजेशन। अपने सारे प्रोसेसेस वो ठीक करो, बेकार जो रॉ मटेरियल वगैरह है बेकार लोगों से वो खरीदने का ही नहीं। सो स्टार्ट टू बी इंप्लीमेंटिंग दिस। करंटली आई स्टिल ट्राई टू बी थिंकिंग ये कंपनी TQM के नाम पे कुछ करता ही नहीं है बिकॉज इट इज नॉट स्पेंडिंग ऑन दीज पर्टिकुलर थिंग्स यार। अगर कंपनी TQM के ऊपर स्पेंड करेगा तो यार ये वाले खर्चे काफी ज्यादा होंगे और ये वाले खर्चे काफी कम होंगे। आउट ऑफ 100 ओनली 2.66% यू आर स्पेंडिंग ऑन मेकिंग योर क्वालिटी बेटर, दैट इज सो यूजलेस। इन दैट ऑल्सो प्रिवेंशन कॉस्ट के नाम पे तो तुम लोग कुछ खर्चा करते ही नहीं हो। अप्रेजल कॉस्ट के नाम पे इन दिस पर्टिकुलर केस तुम लोग कुछ खर्चा को करते नहीं हो। दीज फिगर्स आर सो लेस एज सच। इफ यू आर रियली क्वालिटी कॉन्शियस यू विल स्पेंड मोर ऑन प्रिवेंशन कॉस्ट, यू विल स्पेंड मोर ऑन अप्रेजल कॉस्ट, ऑटोमेटिकली द क्वालिटी विल स्टार्ट टू बी इंक्रीजिंग, ओके विल स्टार्ट टू बी इंप्रूविंग। सो एंश्योर दैट यू स्पेंड ऑन दिस। सो देयरफॉर अडॉप्ट योर TQM। सेकेंड अडॉप्ट TPM टोटल प्रोडक्टिव मेंटेनेंस। इक्विपमेंट को ऐसी कंडीशन पे रखो ताकि देर आर नो अनशेड्यूल्ड स्टॉप्स एंड द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट दैट इज मेड बाय द इक्विपमेंट इज अ टॉप नॉच क्वालिटी। शायद अगर TPM हम लोग मेंटेन करते तो TPM मेंटेन करते मतलब देर विल बी शेड्यूल चेकअप्स ऑफ द मशीन्स। एग्जाम्पल एवरी वीक वी ट्राई टू डू अ मेंटेनेंस ऑफ द मशीन्स, ठीक है। अगर शायद हम लोग वो वाले खर्चे करते तो तुम्हारा डाउन टाइम वाला कॉस्ट दैट इज 13.32% वैसे ही कम हो जाता। अपार्ट फ्रॉम दैट प्रोडक्ट के पुअर मेंटेनेंस की वजह से क्वालिटी लॉसेज जो है वो नहीं होते यार। इफ यू मेंटेन द इक्विपमेंट इन अ प्रॉपर वे द इक्विपमेंट्स विल गिव यू द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट दैट यू हैड परचेज द प्रोडक्ट फॉर दैट यू हैड परचेज द इक्विपमेंट फॉर। सो इट इज वेरी नेसेसरी दैट यू ट्राई टू हैव अ प्रिवेंटिव मेंटेनेंस प्रोग्राम इन शेड्यूल दैट इज कॉल्ड एज टोटल प्रोडक्टिव मेंटेनेंस। और उसको ट्रैक करने के लिए KPI होता है OEE। सो यू कैन ट्राई टू बी फिगरिंग आउट आप लोग का जो OEE है वो कितना है टू ट्राई टू ट्रैक कि तुम्हारा जो TPM प्रोग्राम है बराबर से काम कर रहा है कि नहीं। अगर शायद तुम लोग TPM प्रोग्राम फॉलो करोगे बराबर से तो क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट्स जो बनेगा अच्छा ही बनेगा क्योंकि इक्विपमेंट के फेलियर की वजह से कुछ लॉसेस वगैरह वो नहीं होंगे। ऑटोमेटिकली तुम्हारा ये वाले कॉस्ट विल ऑल्सो स्टार्ट टू बी कमिंग डाउन होनी क्योंकि प्रोडक्ट्स ही अच्छे बनेंगे। रीवर्क वगैरह भी कम हो ही जाएगा क्योंकि द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट्स दैट विल बी प्रोड्यूस्ड विल बी वेरी गुड। सो आवर सेकंड सजेशन वो विल बी कि ट्राई टू इंप्लीमेंट योर TPM वाला प्रोग्राम, ठीक है। दिस क्वेश्चन अगेन ये वाला क्वेश्चन एग्जाम्स के अंदर नहीं आया सो देयरफॉर स्टिल क्वाइट इंपॉर्टेंट ऑल्दो वन ऑफ द इजीएस्ट क्वेश्चंस दैट इज देयर। आई थिंक ये वाला क्वेश्चन शायद एक बार एग्जाम के अंदर भी आ चुका है, आई एम नॉट वेरी श्योर एज सच, ओके यू ऑल कैन ट्राई टू चेक इट अप इन ब्लास्ट फ्रॉम द पास्ट, ओके दैट इज द पास्ट पेपर्स दैट आर देयर, ओके चलो। सो दिस क्वेश्चन इज ऑल टुगेदर डन। Let's start off with this question. ये वाला जो question है, it is on relevant costing. इसका जो numerical part है, that is too easy. Honestly, वहाँ पे कुछ करने वाला ही नहीं है. Most of the things are given to you right in the question itself. Okay, जो बाकी considerations हैं, those are the things जो अपने को बात करना पड़ेगा. So let's start. Fire safety is a manufacturer and supplier of firefighting and safety equipment for the industrial use, and it follows international quality standards and using high grade raw material. चलिए, ठीक है. Again.
It is a fast growing brand that protects millions of people across the world, across India every single day. FS has been offered a bid on a prospective export contract for 30,000 commercial fire extinguishers with following specifications from Australian buyer, and delivery terms is FOB. So we'll be making the fire extinguisher in India and we'll place that on the Indian docks. ठीक है, आगे जो भी खर्चे वगैरह होंगे वो तुम्हारे हो जाएंगे, जो भी वो शिपिंग चार्जेस या फिर इन दिस केस तुम्हारा ये अपना जो कस्टम ड्यूटी वगैरह होता है ऑल दोस थिंग्स. ठीक है, आगे 2 gallon सिलेंडर होल्डिंग 10 pounds ऑफ मल्टीपर्पज ड्राई केमिकल एट 380 PSI. ठीक है, FS is exporting first time. ये 9 बहुत important है. The price computation per fire extinguisher is as follows. ठीक है, direct material ये सारी की सारी चीजें हैं, in all 2250. direct labor, leak testing, उसके बाद variable overheads, export clearance on FOB terms. ठीक है, ये सब कुछ दिया, उसके बाद उन लोगों ने ये फिक्स्ड कॉस्ट भी दे दिया. चलो अभी तो हम लोगों ने बहुत बार कर लिया है, कभी भी फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट दिया रहेगा, पर आर दिया रहेगा, तो वह एब्जॉर्प्शन रेट हो जाता है. तो ये जो 150 है ये एब्जॉर्प्शन रेट है. ओके, तो उन लोगों ने फिक्स्ड कॉस्ट भी इंक्लूड किया, टोटल आ गया, मार्कअप 20% का लिया, प्राइस जो है ₹3,564. ओके, ऑस्ट्रेलियन टू INR वाला जो अपना फॉरेन करेंसी का कन्वर्जन रेट है, ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स टू इंडियन रुपीस 54.5 है, तो डिवाइड करके प्राइस आ गया 65.39. चलिए ठीक है, आगे आफ्टर द कोटेशन ऑफ ऑस्ट्रेलियन डॉलर 65.39 द बायर इज नेगोशिएटिंग एंड इज रेडी टू पे ओनली 52.50. चलो, तो बायर जो बोलता है वो क्या बोलता है, भाई 52.5 ही देगा. मैंने कितने का कोटेशन उसको दिया था, 65.39, वो बोलता है 52.5 ही देगा. रिक्वायर्ड एडवाइस वेदर इट इज वर्थ एक्सेप्टिंग 52.5 कंसिडरिंग अदर फैक्टर्स ऑल्सो. चलो ठीक है, अदर फैक्टर्स तो हम लोग बात कर लेंगे, लेकिन सुनो, मेरे ख्याल से अपने को ना ये वाला पार्ट नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये तो फिक्स्ड कॉस्ट का एब्जॉर्प्शन रेट है. तुम लोग ये वाला ऑर्डर लो या ना लो, जो भी तुम्हारी कंपनी के फिक्स्ड कॉस्ट वगैरह हैं वो तो सेम ही रहने वाले ना यार. ठीक है, तो मैं क्या करता हूं, 2970 में लेता है, 2970 उसके अंदर से 150 सब्ट्रैक्ट कर देता हूं, सो 150. ठीक है, तो आंसर आ गया 2820. उसको डिवाइड करता हूं करेंसी रेट से. ठीक है, दिस विल 54.5. देख, मैं ना रेलेवेंट कॉस्ट निकालने का ट्राई कर रहा हूं. ठीक है, तो रेलेवेंट कॉस्ट विल बी ऑल योर वेरिएबल कॉस्ट प्लस स्पेसिफिक फिक्स्ड कॉस्ट. नाउ देयर इज नो स्पेसिफिक फिक्स्ड कॉस्ट इन दिस क्वेश्चन, तो आप लोग भूल जाओ उसको. ठीक है, तो जो भी है वो वेरिएबल कॉस्ट है. सो 2970 माइनस 150 किया तो टोटल आ गया 2970 माइनस 150, ये आ जाता है 2820. 2820 इज योर रेलेवेंट कॉस्ट, अगर ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स के अंदर कन्वर्ट करने का है, डिवाइड बाय 54.5, तो ये आ गया 51.74. ठीक है, 51.7. यहां हर चीज को ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स के अंदर कन्वर्ट कर लेना, या हर एक चीज को इंडियन रुपीज के अंदर, दैट्स ऑल ओके. सामने ऐसा कुछ नहीं बोला, ऑल द थिंग्स शुड बी एक्सप्रेस्ड इन रुपीज ओनली, तो तुम्हारी मर्जी है. तो तुम्हारा जो कॉस्ट होएगा 51.74 होएगा. ऑस्ट्रेलियन जो बंदा है अपने को, अपने को कितना देने के लिए तैयार है, 52.5. सो रेलेवेंट कॉस्टिंग के हिसाब से प्रपोजल शुड बी एक्सेप्टेड. ठीक है, अच्छा एक सेकेंड, 51.74 अपने कैलसी पे आया था, वो पूरा का पूरा मैंने लिया, माइनस 52.5, दिस विल बी द प्रॉफिट पर सिलेंडर. ओके, इन टू 30,000 था ना मेरे ख्याल से. ओके, तो अपने को ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स इतना प्रॉफिट हो जाएगा, 22706 डॉलर्स. ठीक है, अगर रुपीज कहना चाहिए, मल्टीप्लाई पे 54.5. ठीक है, तो ये वाला चीज मैंने यहां पर लिखा होगा, तो वही चीज है मेरे ख्याल से. मेरा आंसर 22706 है, बिकॉज आई टुक दैट एंटायर थिंग. ओके, सो इनकेस वो राउंड ऑफ वगैरह करोगे थोड़ा सा फर्क वगैरह आ जाता है. ठीक, चलिए, तुम्हारा ये वाला जो पार्ट है, देयर इज ऑल टुगेदर डन. ठीक है, तो फाइनेंशियली तो प्रपोजल एक्सेप्ट अपने को करना ही चाहिए, लेकिन देयर आर अदर फैक्टर्स आल्सो, और जो आप लोगों ने किया ना अभी तक, उसके लिए बहुत ज्यादा कोई मार्क्स वगैरह नहीं होने वाला. द अदर थिंग्स लाइक दिस ऑलवेज कैरी मोर मार्क्स. मैं आपके कोर्स के ना बोल बोल के थक गया. दिस सब्जेक्ट इज ऑल अबाउट ट्राइंग टू थिंक अबाउट बिजनेस. बिजनेस के ना एक फाइनेंशियल पार्ट होता है, लेकिन बाकी चीजें भी तो आती ही है ना यार. सो फर्स्ट थिंग जो आईसी ने लिखा, गुड पॉइंट, की स्टैट्यूटरी कंप्लाइंसेस, तो याद रखना
यू आर एक्सपोर्टिंग फॉर द फर्स्ट टाइम, शायद आप लोगों को स्टैट्यूटरी कंप्लाइंसेस वगैरह नहीं मालूम हो, यू आर इन अ फायर सेफ्टी बिजनेस, यू मेक द फायर एक्सटिंग्विशर्स अप एंड सो ऑन, नाउ इन दैट केस कुछ ना कुछ यहाँ पे रेगुलेटरी कंप्लाइंसेस हो सकते हैं विच यू हैव टू बी डूइंग. इट कुड बी से इट शुड बी पैक्ड इन अ सर्टन वे, वहाँ पे एक्सपायरी डेट वगैरह वो लिखा होना चाहिए. अपार्ट फ्रॉम दैट, आप लोग जहाँ पर भी गुड्स वगैरह वो बनाते हो, मतलब वो इंडिया के अंदर, दे शुड नॉट बी एनी चाइल्ड लेबर, दे शुड बी इंस्पेक्शन काइंड ऑफ अ सर्टिफिकेट दैट इज देयर कि लाइक यू नो प्रोडक्ट एक्चुअली वर्क्स. सो सम काइंड ऑफ स्टैट्यूटरी कंप्लाइंसेज माइट बी देयर. तो ये वाले कंप्लाइंसेज अगर नहीं होंगे, योर गुड्स माइट बी हेल्ड अप बाय द कस्टम्स इन ऑस्ट्रेलिया. ओके, सो देयरफॉर इट इज नेसेसरी दैट ऑल दीज कंप्लाइंसेज आर टेकन केयर ऑफ. बायर क्रेडिट वर्थीनेस, देखो यू आर गोइंग टू बी सेलिंग टू द ऑस्ट्रेलियन गाय फॉर द फर्स्ट टाइम एंड इज अ एक्सपोर्ट ट्रांजेक्शन वेरी फार अवे. तुम लोग रोज उसके घर पर जाके बोल नहीं सकते कि पैसा दे, कोई बाजू में होएगा वो अलग बात है, लेकिन दीज पीपल आर गोइंग टू बी आउटसाइड योर कंट्री. सो देयरफॉर देन कुछ ना कुछ वो LC वगैरह जो लेटर ऑफ क्रेडिट्स वगैरह होती हैं, या फिर वो एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक वगैरह वो होता है, तो दे हैव द टाइप्स इन द फॉरेन कंट्रीज ताकि वी कैन ट्राई टू हैव द क्रेडिट रेटिंग ऑफ द अदर पर्टिकुलर पर्सन कि दूसरा बंदा पैसा देगा कि नहीं देगा. ओके, सो दैट इज वन थिंग दैट यू ऑल शुड ट्राई टू बी डूइंग. थर्ड जो है इन दिस केस इंडस्ट्री एनालिसिस. यू शुड ऑलवेज ट्राई इन दिस केस टू स्टडी द इंडस्ट्री ऑफ ऑस्ट्रेलिया कि वहाँ पर अपना जो कंपटीशन वगैरह है वो कितना है, वहाँ पर जो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स हैं इन सच काइंड ऑफ प्रोडक्ट्स वो क्या है. अपार्ट फ्रॉम दैट वहाँ पर जो क्रेडिट वगैरह है वो कितना दिया जाता है. सपोज ये वाला जो ऑस्ट्रेलियन बंदा है ना, उसने मेरे को बोला आई वॉन्ट अ क्रेडिट ऑफ 90 डेज. ओके, नाउ हम लोगों ने सोचा कि वहाँ पे शायद ऑस्ट्रेलिया के अंदर यही वाला नॉर्म होएगा. बाद में पता चला कि वहाँ पे लोग 30 डेज के ना पे करते हैं. सो इट वॉज योर फॉल्ट, यू डिड नॉट ट्राई टू डू द रिसर्च प्रॉपरली. ओके, एंड क्या होता है, यू माइट बी एक्सपोर्टिंग फॉर द फर्स्ट टाइम, ऑब्वियसली थिंकिंग कि ना फ्यूचर के अंदर दिस माइट बिकम अ गुड सोर्स ऑफ रेवेन्यू. ओके, सो देयरफॉर आप लोगों को ना इंडस्ट्री स्टडी करनी चाहिए. देखो वन टाइम एक्सपोर्ट करके कोई यूज नहीं है, कुछ मॉनिटरी गेन वगैरह हो जाएगा लेकिन दिमाग अपना ज्यादा वो खर्च होएगा फॉर ऑल द प्रोसीजर्स अप एंड सो ऑन. ओके, सो इन दैट केस वी ऑलवेज से दिस पर्टिकुलर थिंग की लाइक यू नो ट्राई टू स्टडी द इंडस्ट्री इन अ प्रॉपर वे. उसके अंदर चैप्टर नंबर 1 ऑफ योर थ्योरी के अंदर हम लोग ने माइकल पोर्टर्स 5 फोर्सेस किया हुआ है. इफ यू रिमेंबर योर बार्गेनिंग पावर ऑफ बायर्स, बार्गेनिंग पावर ऑफ सेलर्स, उसके बाद थ्रेट ऑफ द सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट्स, उसके बाद जो कॉम्पिटिशन वगैरह है, फिर उसके बाद हु ऑल कैन एंटर द मार्केट्स. ओके, ऑल दोज पर्टिकुलर थिंग्स. तो आप लोग वो वाला एक मॉडल यूज कर सकते हो टू फाइंड आउट कि वहां की इंडस्ट्री के अंदर अपने को प्रॉफिट होएगा कि नहीं होएगा. ठीक है, वरना तो ऐसे ने ये वाला चीज लिखा इनकेस यू वॉन्ट टू बी डूइंग दिस थिंग, आप लोग कर सकते हो. शायद इन योर SM in CA इंटर आप लोगों ने पेस्ट एनालिसिस भी किया रहेगा. ट्राई टू स्टडी द इंडस्ट्री थ्रू द पॉलिटिकल रीजंस, द इकोनॉमिक, द सोशल एंड टेक्नोलॉजिकल रीजंस ऑल्सो, एंड SWOT एनालिसिस ऑल्सो, दैट इज स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी एंड थ्रेट. दीज आर बेसिकली वेज एंड मीन्स टू आइडेंटिफाई लाइक यू नो वॉट विल बी द एक्सटेंट ऑफ द कॉम्पिटिशन, हाउ मच प्रॉफिट वी विल बी एबल टू गेट इन ऑस्ट्रेलिया एंड सो ऑन वगैरह. तो वो सब चीजें आप लोग एक बार करो ताकि आपको पता चल जाए दैट इज इट गोइंग टू बी अ गुड बिजनेस टू एक्सपोर्ट इन फ्यूचर ऑल्सो नॉट. ये वाली चीज बहुत जरूरी है. यू आर एक्सपोर्टिंग फॉर द फर्स्ट टाइम, आपको ऑस्ट्रेलिया की मार्केट के बारे में कुछ पता नहीं होगा. सो गिवन अ चॉइस ट्राई टू बी डूइंग दैट. उसके बाद फोर्थ, एडिशनल टर्म्स. एडिशनल टर्म्स इंश्योर दैट ऑल द टर्म्स आर क्लियर एंड सूट द बिजनेस पर्पस. फॉर इंस्टेंट डिलीवरी टर्म्स शुड प्रोवाइड द डेट ऑफ द शिपमेंट एंड द मीन्स ऑफ डिटर्मिनिंग द डेट. इन सम सर्कमस्टांसिस अ लेट डिलीवरी पेनल्टी मे बी इनकर्ड वेयर गुड्स आर नॉट सप्लाइड बाय अ स्पेसिफिक काइंड ऑफ अ डिलीवरी डेट. देखो एक्सपोर्ट के ना दीज थिंग्स मैटर अ लॉट. अभी तुम लोगों ने एक डेट वगैरह वो कमिट किया, ठीक है, लेकिन अगर उस डेट तक गुड्स वो नहीं पहुंचता, डज द बायर हैव अ राइट टू रिजेक्ट दैट काइंड ऑफ अ कंसाइनमेंट. ऑल दीज टर्म्स शुड बी वेरी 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 क्लियर. क्या कुछ पेनल्टीज वगैरह होगा, ऑल दीज थिंग्स शुड बी देयर. प्लस यहाँ पे व्हेनेवर सपोज अपना वो जो बायर्स वगैरह हैं, ओके, दे विल बी मेकिंग अस अ पेमेंट, इट विल बी रूटेड थ्रू द फॉरेन एक्सचेंज बैंक्स, तो वहां पे कुछ पैसा वगैरह वो कटेगा कि नहीं कटेगा, ऑल दीज थिंग्स डू मैटर यार एज सच. ओके, सो ये सब चीजें कंसिडर करने के बाद ही यू शुड बी मेकिंग द कॉल. अगर कुछ और पॉइंट भी आता है यू कैन ऑलवेज मैसेज अस, यू कैन ऑलवेज ट्राई टू मैसेज अस ऑन आर टेलीग्राम आईडी टू ट्राई टू आस्क मी कि सर इज दिस पॉइंट वैलिड और नॉट. कोई भी और पॉइंट है जो दिमाग में वो आता है, इफ यू थिंक इट शुड बी रिटर्न और नॉट, यू कैन बी आस्किंग दोज थिंग्स. ठीक है, चलिए, सो दिस थिंग इज ऑल टुगेदर डन.
Now, this question we all are starting. Now, I'm tired of doing actually this particular question. So, again and again, in so many RTPs, it comes in module, it is there. Okay. Lekin chalo theek hai, if it has been asked, we will try to be doing it. Okay. Padhi. Hotel Nikko Zealand, an affordable leisure hotel resort, is an ideal retreat to escape, unwind, enjoy peace of mind. Set amid expansive tropical greenery in enclave of Zealand, Hotel Nikko is designed for pleasure. Where the services reign supreme, an Italian style architecture of its 25 classic rooms harmonize with nature. Okay. Hotel Nikko Zealand is a beachfront resort that features a good choice of swimmer, pool bar, gym and variety of restaurants. A wide array of water sports activities like surfing, sailing, then jet skiing are available from beach operations at a walking distance. Okay. The hotel is synonymous with enjoyment, value for money and large choice of very attractive all-inclusive packages. So basically it is a beach resort. Okay. Further, Nikko charges ZD, wo wahan ki currency hoegi, 2700 per room night, irrespective of single or double occupancy. The variable cost per ZD is 900 per occupied room per night. Okay. Nikko is available throughout 365 days and has 75% budgeted capacity or budgeted occupancy rate. Fixed costs for ZD are 9 million and are evenly incurred throughout the year. Chalo, theek hai, suno. Main na ek cheez ke liye wait karta hoon. Whatever those guys have told me right now, na, this thing I am trying to document. Theek hai? Ye wala jo paragraph hai with 25 rooms wala jo data hai over here. Dekho, agar koi mere ko bolta ki aap ZD ka na current profit nikal ke do, theek hai? To fees ya fir fees word nahi dikhna chahiye. Chalo charges, theek hai? So therefore charges per room night ya fir room day bolo, wo baat wahi ho jati hai. 2700, okay. उसके अंदर से अपना जो वेरिएबल कॉस्ट है वो कितने का है 900, तो अपना जो कंट्रीब्यूशन पर रूम डे आ जाता है वो कितने का आ जाता है 1800, ओके, इनटू नंबर ऑफ रूम डेज. अच्छा, जो नंबर ऑफ रूम डेज है ना, इन दिस केस नंबर ऑफ रूम डेज कैसे मिलेगा? व्हाट इज वन रूम डे? वन रूम इज ऑक्यूपाइड फॉर वन डे, दैट इज कॉल्ड एज वन रूम डे. सो आई गेस 25 रूम्स, 365 days and occupancy 75%. So therefore 25 into 365 into 75%. Okay, ये वाला जो data है मैं यहाँ पे compute कर रहा हूँ. So 25 into 365 into 75%. तो ये आ जाता है, मैं round off करके लिख लेता है, 6844. 6844 into 1800. This figure is 1231920. ठीक है, दिस विल बी टोटल कॉन्ट्रीब्यूशन. लेकिन इस टोटल कॉन्ट्रीब्यूशन के अगेंस्ट फिक्स कॉस्ट कुछ 9 मिलियन था जो अभी अभी पड़ा. 9 मिलियन शुड बी 90 लैक्स ना आई गेस. सो देयरफॉर 90 लैक्स यहां पे सबट्रैक्ट कर देता हूं. सो लेस 90 लैक्स. तो अपना करंटली जो प्रॉफिट एक्सपेक्टेड है इन द एंटायर ईयर वो यहां पे कितने का है 3319200. ठीक है, 33,19,200. ये करंट डेटा है जस्ट फॉर योर रेफरेंस. ठीक है, तो यहां तक आई हैव रेड राइट नाउ. ठीक है, ये करंट स्टेटस है. लेकिन आगे जरा देखो इनका कुछ यहां पे वो चल रहा है. पढ़ो, ड्यूरिंग द सेकेंड क्वार्टर ऑफ Q2 और ड्यूरिंग द सेकेंड क्वार्टर मतलब Q2 ऑफ द ईयर, usually the room occupancy rates remain substantially below the levels expected at the other quarters for the year. Nikko is expecting to sell 900 occupied room nights during Q2. Theek hai. Management is considering strategy to improve profitability, including closing the Nikko for the duration of Q2 or adopting one possible option as follows. वो लोग क्या बोलते हैं कि ना क्वार्टर टू के अंदर अपना जो ऑक्यूपेंसी होता है ना, दैट इज ओनली 900 रूम नाइट्स. एक छोटा सा चीज सुनो, ये जो 6844 है ना, दिस इज द ऑक्यूपेंसी फॉर द एंटायर ईयर. 6844 डिवाइडेड बाय अगर मैं 4 करता है ना, दिस विल बी द एवरेज ऑक्यूपेंसी पर क्वार्टर. लेकिन ना सेकेंड क्वार्टर के अंदर अपनी बहुत वाट लगी रहती है एंड ऑक्यूपेंसी इज ओनली कितना यार 900. तो ये लोग जो निको है ना, वो लोग क्या सोचता है, हम लोग ना सेकेंड क्वार्टर के अंदर सोच रहा है कि बंद कर देगा. देखो यहां पे टू इंप्रूव द प्रॉफिटेबिलिटी, आई विल रीड दिस सेंटेंस वंस मोर.
Management is considering the strategy to improve the profitability, including closing down Nikko for the duration of quarter two or adopting one of the possible options as follows. So, वो लोग सोच रहे हैं quarter two के अंदर बंद कर देगा, ठीक है? Now, अभी ना ICA ने ये वाला जो चीज है ना बराबर से address नहीं किया in the answer, ठीक है? I will be addressing this after some time, ठीक है? तो एक option जो वो लोग सोच रहे हैं कि ना बंद कर दो during the quarter two. Okay, so this is kind of whatever we all did in our regular course in chapter number 2, temporary shutdown. You are not trying to shut down forever, only for one quarter in middle when the occupancy will be low, we are thinking to shut down. Okay. There is a scope to extend Nikko by creating enough space to run a rustic chic Italian style restaurant to serve his guests. वो लोग क्या बोलता है? हम लोग एक और plan भी सोच रहे हैं कि ना एक यहाँ पे Italian style एक restaurant वगैरह वो खोलेगा. Annual revenues, cost and sales volume for the combined operations are given below. बेटा combined operation मतलब अपना एक होटल था वो तो था ही, अभी एक रेस्टोरेंट भी खोलेंगे. उन लोगों ने ये वाला डेटा कंबाइन करके तुमको यहाँ पे ग्राफ दिया है. Now graph is part of the question. It is not whatever you will be making. ये वाला जो graph है question का ही part है, ठीक है? अभी इस graph के अंदर अपने को क्या क्या देके रखा हुआ है कुछ ऐसा. This is number of occupied rooms. Number of occupied rooms. 1500, 3000, 4500, 6000, 7500. अगर देखोगे यहाँ पे ना एक एक बॉक्स है बीच में तो हर दो बॉक्स के बाद 1500 लिखा हुआ है. तो एक सेकेंड, 7500 जो है वो इधर है बेटा, उसके बाद एक ही बॉक्स है तो ये वाला जो चीज होगा ना ये 8250 होगा, क्योंकि 1500 इज फॉर टू बॉक्सेस. तो वन बॉक्स का 8250 होगा, ठीक है? दिस यू ऑल राइट इन द ग्राफ प्लीज. अगर आपके पास ये डाउनलोडेड है आप लिखना इधर 8250, वरना आगे जाके समझ में नहीं आएगा. ये चीज मेरे को कहां से पता चला? उन लोगों ने स्केल लिखा हुआ है 1500 फॉर एवरी टू बॉक्सेस यार, सो देयरफॉर वन बॉक्स विल बी 750, ठीक है? और यहां पे क्या है, ZD इन मिलियंस, ठीक है? तो ZD मस्ट बी द करेंसी यार. अच्छा, एक सेल्स का लाइन हो गया, एक टोटल कॉस्ट का लाइन हो गया, ठीक है? और यहां पे क्या डेटा दिया हुआ है देख, वेर एवर सेल्स एंड कॉस्ट लाइन मीट दैट विल बी नथिंग बट ब्रेक इवन पॉइंट. तो ब्रेक इवन पॉइंट यहां पे कितना है, 5425. याद रखना दिस इज द ब्रेक इवन पॉइंट ऑफ द कंबाइंड ऑपरेशन. एक काम टाइम पास के लिए करता हूं, पहले वाला ब्रेक इवन पॉइंट भी निकाल लेता हूं, क्योंकि उन लोगों ने यहां पर भी ब्रेक इवन पॉइंट तो दिया ना मेरे को. ब्रेक इवन पॉइंट कैसे कंप्यूट होता है बेटा? फिक्स्ड कॉस्ट डिवाइडेड बाय कंट्रीब्यूशन पर यूनिट. सो देयरफॉर 90 लाख डिवाइडेड बाय 1800. सो देयरफॉर पहले वाला अपना जो ब्रेक इवन पॉइंट था वो 5000 रूम डेज था, ठीक है? ये पहले वाली बात हो गई, ठीक है? जस्ट लाइक दैट आई हैव डन, ठीक है? नोट, Zealand होम करेंसी ZD, अपने को उतना समझ में आ गया. एनालाइज द प्रॉफिट इंप्रूवमेंट प्लान. वो लोग क्या बोलते हैं, ये वाला काम करने का कि नहीं करने का, ठीक है? तो एनालाइज द प्रॉफिट इंप्रूवमेंट प्लान, तो आप देखो कि आपका प्रॉफिट बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा, पहले वो वाला चीज तो देखो. सर अगर वो वाला चीज देखने का है तो मैं ना ऐसा ही इनकम स्टेटमेंट एग्जैक्टली फिर से बनाएगा अभी, ठीक है? सो दैट्स वॉट आई एम अबाउट टू बी डूइंग राइट नाउ. लिसन टू मी, ये थोड़ा सा छोटा वो कर देता हूं तो ध्यान से भी जरा सुनना. ये हो गया करंट, ठीक है? अच्छा, नाउ बिफोर आई ट्राई टू टॉक ऑफ दैट ग्राफ ना, प्रॉफिट इंप्रूवमेंट प्लान के अंदर उन लोगों ने क्या सोचा था, क्वार्टर टू के अंदर शटडाउन कर देंगे. उन लोगों ने वो ऐसा सोचा था, ठीक है? अगर उन लोगों ने ऐसा सोचा था तो एक काम जरा करता हूं मैं ना, यहां पर अभी अभी सिर्फ क्वार्टर टू का ही बात करता हूं, ठीक है? सिर्फ क्वार्टर टू का और किसी का नहीं, ठीक है? सो देयरफॉर ओनली क्वार्टर टू एंड नथिंग एल्स ओवर हियर. ओके, लिसन, देखो इन दिस केस ना, यहां पर क्वार्टर टू देखो, अगर ये वाला जो रेस्टोरेंट है हम लोग नहीं भी स्टार्ट करते तो 2700 मिलेगा, 900 विल बी दिस 1800. क्वार्टर टू के अंदर रूम डेज कितना होता है, 900. सो 1800 इंटू 900 ये वाला फिगर आ जाता है 1620,000. फिक्स्ड कॉस्ट बाय डिफॉल्ट, जरा सोचो ना, अगर क्वार्टर टू के अंदर बंद कर भी देंगे तो भी बाय डिफॉल्ट फिक्स्ड कॉस्ट बंद नहीं होएगा यार.
तुम लोग को जो रेंटल्स वगैरह पे करना पड़ेगा वो तो करना ही पड़ेगा, तुम लोग स्टाफ को एक क्वार्टर के लिए बस कैसे वो निकालोगे, उसके बाद वाले क्वार्टर के लिए यू विल रिक्वायर द स्टाफ ना। सो बाय डिफॉल्ट इफ नथिंग इज टोल्ड फिक्स्ड कॉस्ट विल स्टिल गेट इनकर्ड। अगर सम के अंदर ऐसा लिखा होता कि सम फिक्स्ड कॉस्ट विल गेट अवॉइडेड तो मैं यहां पे सिर्फ उतना ही फिक्स्ड कॉस्ट लिखता, लेकिन अगर कुछ नहीं बोला फिक्स्ड कॉस्ट विल स्टिल गेट इनकर्ड तो यहां पे फिक्स्ड कॉस्ट अपना कुछ बचने नहीं वाला। देयर इज नो स्पेसिफिक फिक्स्ड कॉस्ट ओनली फॉर क्वार्टर टू। सो 16,20,000 तो मेरे हिसाब से तो अपने को शटडाउन के बारे में सोचना ही चाहिए। क्यों? क्योंकि क्वार्टर टू के अंदर कंटिन्यू करते हैं फिर भी अपने को इतना तो एक्स्ट्रा मिल ही जाता ना यार, अगर शटडाउन करेगा इतना अमाउंट विल बी लॉस नो। सो देयरफॉर क्वार्टर टू के बारे में अपने को बात नहीं करने का है, क्वार्टर टू के बारे में अपने को बात नहीं करने का है। ठीक है, ये हो गया ये वाली चीज, तो क्वार्टर टू के बारे में बिल्कुल भी बात मत करो। चलो अब मेरी बात जरा सुनो, देखो तो क्वार्टर टू शटडाउन नहीं करने का, ओके, इन क्वार्टर टू डू नॉट इवन ट्राई टू थिंक दैट वी विल ट्राई टू शटडाउन, क्योंकि अपना 16,20,000 रुपीज विल बी डायरेक्टली लॉस। ठीक है, तो अभी एक अपना प्लान क्या था कि रेस्टोरेंट तो चल रहा है तो एक काम, सॉरी अपना वो होटल तो चल रहा है उसके साथ ओपन अ रेस्टोरेंट ऑल्सो, ओके, और कंबाइंड ऑपरेशंस करके अपने को ये वाला ग्राफ दिया हुआ है। अभी ये ग्राफ से ना तुम लोग डेटा निकालो, यहां पर डेटा निकालो। अच्छा, उन लोगों ने ना तेरे को ब्रेक इवन पॉइंट दिया हुआ था, जरा ये वाला नंबर घूर के देखो, ब्रेक इवन पॉइंट इज गिवन एज 5425, तो मैं ना यहां पे लिख देता हूं ब्रेक इवन पॉइंट 5425, थोड़ी देर में तुम्हारे लिए निकाल भी देगा कि 5425 भी ब्रेक इवन पॉइंट आएगा। ठीक है, लेकिन वो थोड़ी देर के बाद करता हूं, वो अभी नहीं करूंगा। ठीक है, अच्छा यहां पे ना मार्जिन ऑफ सेफ्टी दिया हुआ है, मार्जिन ऑफ सेफ्टी इज डिफाइंड एज सेल्स अबव ब्रेक इवन सेल्स। तो मेरे ख्याल से ही देखो ये पोर्शन मार्जिन ऑफ सेफ्टी है, ये लाइन और इस लाइन के बीच में। ठीक है, अगर ये लाइन और इस लाइन के बीच में है ना इन दिस पर्टिकुलर केस, तो मतलब मेरा अभी इतना यहां पर रूम डेज का ऑक्यूपेंसी होगा। ओके, मार्जिन ऑफ सेफ्टी इज डिफाइंड एज सेल्स माइनस ब्रेक इवन सेल्स। तो जब आप रेस्टोरेंट वगैरह वो खोलोगे ना तब आपको जो भी यहां पे रेवेन्यूज वगैरह रेस्टोरेंट से भी मिलेंगे, एवरीथिंग हैज बीन कंबाइंड विद द होटल पार्ट ओनली। ठीक है, एंड देयर विल बी ऑक्यूपेंसी लेवल ऑफ 7310, तो आई एम राइटिंग नंबर ऑफ रूम डेज विल बी 7310, तो एक एडवांटेज तुम्हारा ऑक्यूपेंसी जो है वो बढ़ जाएगा। ठीक है, अच्छा फिर उसके बाद जरा वो सोचो, अभी अपने को रेस्टोरेंट्स वगैरह से भी तो वो रेवेन्यू वगैरह आना स्टार्ट हो ही जाएगा। सर अपने को पर रूम डे अभी कितना मिलेगा वो चीज आप ग्राफ से निकालो। देखो ये वाला जो फिगर है ना ये सेल्स वाला लाइन है, यहां पर 30 मिलियन का सेल्स है, 30 मिलियन इज अ सेल्स फॉर 8250 रूम डेज। ऑल्दो आई एम नॉट सेइंग 8250 को ऑक्यूपेंसी होगा, लेकिन अब मेरे को यहां से अपना जो डेटा है वो मिल जाएगा, तो डेटा मतलब आई विल बी एबल टू गेट सेल्स पर रूम डे, मतलब चार्जेस पर रूम डे। तो आई एम टेकिंग कैलसी के ऊपर 30 मिलियन मतलब 300 lakhs ना डिवाइडेड बाय 8250, सो देयरफॉर दिस विल बी 3636.36। बेटा ये वाला डेटा मेरे को ग्राफ से मिला है, तो कैसे मिला है देखो, अगर ग्राफ है ना, अगर आप लोगों के पास माइक्रोस्कोप वगैरह कुछ भी है ना, ये सेम आंसर आएगा फ्रॉम एवरीवेयर। तो एवरीवेयर मतलब एग्जांपल अगर तेरे को चाहिए तो तू 3000 वाला डेटा ले ले, ठीक है, और क्या कर, यहां पर तेरा सेल्स इतना होएगा, तो जैसे ही सेल्स लाइन को मिलता है ये वाला पॉइंट भी वो ले लेना, वो एग्जैक्ट पॉइंट लेना, वो एग्जैक्ट पॉइंट लेना, और फिर क्या करना, यहां पर जो एग्जैक्ट पॉइंट आया डिवाइडेड बाय इतना नंबर ऑफ रूम डेज, तेरा वहां से भी आंसर 3636.36 ही आएगा। बेटा तुमको इतना मेरे ख्याल से समझ में आएगा, सेल्स लाइन इज अ स्ट्रेट लाइन यार, तुम लोग जिधर से भी डेटा निकालेगा वो वही आने वाला है। ठीक है, दैट इज वन थिंग। सेकेंड, अभी वेरिएबल कॉस्ट भी तो चाहिए। सर वेरिएबल कॉस्ट मैं कहां से निकालूं, देख टोटल कॉस्ट 8250 पर ऑलरेडी मेरे पास है 23.75। अच्छा, लेकिन 23.75 तो टोटल कॉस्ट है बेटा, उसके अंदर तेरा फिक्स्ड कॉस्ट वगैरह भी तो होएगा। सो देयरफॉर 23.75 माइनस योर फिक्स्ड कॉस्ट ऑफ 12, दिस इज ऑल इन मिलियन, सो देयरफॉर ये 23.75 ही है ना, हाँ, तो 23.75 मिलियन, सो देयरफॉर इनटू मैं 10 लाख कर रहा हूं, माइनस 12 मिलियन मतलब 120 lakhs डिवाइडेड बाई, आई गेस दिस इज द डेटा एट 8250 ना, डिवाइड बाई 8250, सो देयरफॉर दिस इज 1424.24, दिस विल बी योर वेरिएबल कॉस्ट पर रूम डे, और तुम्हारा जो
फिक्स कॉस्ट है दैट इज 12 मिलियन. 12 मिलियन विल बी 120 लैक्स. ओके, तो 3636.36 माइनस 1424.24 तो ये आ जाता है 2212.12 ले लेता हूँ इंटू 7310. मेरे पास वो एग्जैक्ट फिगर है ऑन द कैलसी बेटा, तो ये आ जाएगा 1617580 के आसपास, वो कुछ ना कुछ अगर राउंड ऑफ करोगे तो इन दैट केस वो थोड़ा सा आंसर वगैरह का फर्क आएगा. ठीक है, माइनस 120 लाख्स. तो ये कुछ आ जाता है 441,70,579. कुछ ना कुछ फर्क हो सकता है अगर ये आप लोगों ने वो टू डेसिमल तक वगैरह लिया. मेरे ख्याल से मैंने आंसर के अंदर क्या किया हुआ, आई जस्ट ट्राई टू बी सीइंग दैट यार. मैंने मेरे ख्याल से वो राउंड ऑफ करके ही लिया, इसलिए थोड़ा सा वो फर्क वगैरह वो आ जाएगा. सो दैट्स ऑल ओके. ठीक है, वो चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता. देख, तो अगर तूने ये वाला इटालियन स्टाइल रेस्टोरेंट खोला, दिस विल बी योर प्रॉफिटेबिलिटी. अगर आपको वो अभी चाहिए, आप लोग ब्रेक इवन पॉइंट टेस्ट कर लो. ब्रेक इवन पॉइंट कैसे मिलता है बेटा? फिक्स्ड कॉस्ट डिवाइडेड बाय दिस थिंग. सो देयरफॉर 120 लाख्स डिवाइडेड बाय 2212.12, ठीक है, वो अप्रॉक्सीमेटली 5425 वो आ जाएगा ऑन कैलसी. ठीक है, तो इन दिस केस ना, फर्स्ट तुम्हारा प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ रहा है, दैट इज गुड. ओके, सो दिस प्लान शुड बी डन. नाउ लेकिन याद रखना, अगर रिटर्न्स बढ़ रहा है ना, यू शुड ट्राई टू मेजर द रिस्क ऑल्सो. सर रिस्क कैसे मेजर करें? यू कैन ट्राई टू मेजर रिस्क बाय ब्रेक इवन पॉइंट. मेरे दिमाग में आया क्योंकि सबने भी ब्रेक इवन पॉइंट निकाल के दिया हुआ है, लेकिन मेरे ख्याल से ना ब्रेक इवन पॉइंट इतने ज्यादा से नहीं बढ़ रहा है बेटा, क्योंकि यू आर एक्सपेक्टिंग, जरा सोचो ना, यू आर एक्सपेक्टिंग इन दिस केस 7310 का ऑक्यूपेंसी. मेरे ख्याल से 5425 तो हो ही जाएगा ना. ब्रेक इवन पॉइंट, व्हाट डू यू मीन बाय ब्रेक इवन पॉइंट? इज दैट लेवल एट विच यू गेट जीरो प्रॉफिट. ओके, तो मेरे ख्याल से 7310 के अंदर से इतना ऑक्यूपेंसी तो हो ही जाएगा ना. सो दैट इज नॉट अ वेरी बिग डील यार, आई थिंक. ओके, सो कंसिडरिंग दिस एंटायर थिंग, आई थिंक इन दिस पर्टिकुलर केस ये वाला जो प्लान है अपने को एग्जीक्यूट करना चाहिए, क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल अपना प्रॉफिट काफी ज्यादा से बढ़ रहा है, थोड़ा सा रिस्क बढ़ रहा है. आई डू अंडरस्टैंड दैट पर्टिकुलर थिंग, लेकिन रिस्क इतना ज्यादा भी नहीं बढ़ रहा है बेटा. दो जो ब्रेक इवन पॉइंट है वो यहाँ पे 425 से बढ़ रहा है, बट थिंकिंग दैट वी विल डू अ सेल्स ऑफ 7310, तो आई थिंक इतना सेल्स हम लोग यार वो कर ही देंगे. सो दिस प्लान शुड बी एग्जीक्यूटेड. ठीक है, चल. सो दिस क्वेश्चन ऑल ओवर. ये वाला क्वेश्चन शायद आप लोगों ने तो पहले भी बहुत बार तो वो किया ही होगा, हमारे वो रेगुलर बुक्स वगैरह के अंदर भी है, वो मॉड्यूल के अंदर भी है, पास्ट आरटीपीस के अंदर भी था. चलिए डन. चलिए गाइस, वी विल स्टार्ट वे विद दिस केस स्टडी. नाउ दिस इज ऑन बैलेंस स्कोर कार्ड, टेक्निकली नॉट अ केस स्टडी, से अ केस सिनेरियो और समथिंग. A company is using balance scorecard to measure its performance. We have to be doing one small thing, try to classify that which things will be coming where. If you'll remember, under balance scorecard, there are four perspectives that are there. You have a financial perspective that deals with the financial part. You have a customer perspective, how good you are doing from customer's angle. Third, you have an internal perspective. Internal perspective is all about your quality, your downtime, your waste, all those things. And then you have your learning, growth and future perspective. That is all about the training of the staff up and so on. So therefore, you're ready for the future. So this question is all about that thing only, nothing else. So let's start. This is one question which is there in the modules also. It has been asked in past RTPs also. But again, the institute is asking. So like, you know, it becomes quite important. So let's do that. Many of the questions actually this time have been a repetition of the previous RTPs. As I had said in the beginning, this is again one among them. But Z Seals is a leading manufacturer of flat and long products and has state-of-art plants. These plants manufacture value-added products covering entire steel value chain, right from coal mining to manufacturing. Okay. Pig iron, billets, HR coils, black pipe, then GI pipe, tapes, etc., conforming to international standards. The rock solid foundation combined with non-stop upgradation and innovation has enabled Z Steels to surpass its goals constantly. Okay, so it is basically into steels up and so on and manufactures all these things that these guys are saying. Its vision and value for sustainable growth is balancing
economic prosperity and social equality while caring for the product, while caring for the planet. Economic prosperity, if I can just try to go a bit into the future, this is coming in triple bottom line as your first part, that is profit. Social equality is basically dealt in triple bottom line in form of people. And caring for the planet is also dealt in triple bottom line in form of planet. So these three things are also there in triple bottom line. Although to start off this question, it is in reference to balance scorecard only. It has identified the following objectives for the four perspectives. Okay. It has identified the following specific objectives for the four perspectives. Now, four perspectives are there in balance scorecard, yeah. So, improve post-sale service. Okay. Second, improve employee morale. Okay. Third, improve employees' job satisfaction. Increase gross margin, increase number of customers, increase the profitability of core product line, means the main products. Increase plant safety, increase customer retention. Chali, theek hai. Z-Seals has collected KPIs to measure the progress towards achieving its specific objectives. The KPIs and the corresponding data collected for 2020-21 are as follows. KPIs, goal actual. Average replacement time, number of days, gross margin growth percentage. Okay, this was a goal, this was whatever was whatever we all achieved, that was your actual data. Number of customers, okay, number of plant accidents, percentage of repeat customers, core product line profit as a percentage of core product line sales, okay, employee turnover, that is number of employees leaving divided by average number of total employees, 2%, 3%, employee satisfactory rating 1 to 5, 1 being most satisfied. For the preparation of the balance scorecard, the following format has been developed, okay, Z-Steel's balance scorecard report for the year ended 31st of March 22. So you have to mention objective, okay. You have to mention KPI, fine. You have to mention goal. You have to mention actual data. Achieved, yes or no. Okay, required. Prepare a balanced scorecard using the above mentioned format. Place the objective under the appropriate perspective. Heading in the report. Select a KPI from the list of the KPIs that would be appropriate to measure the performance towards each objective. Chali, theek hai. So we all will start. Dekho. Abhi kya kar lenge? Yahan par in this case na, there are 8 things that we are measuring. Theek hai? These are 8 objectives. Objectives you all can call as CSF also, critical success factors. Ye wala jo table hai below, this is your KPI. All objectives, all KPI will be put under 4 perspective. Which 4 perspective? Financial, uske baad customer, उसके बाद in this case internal perspective और उसके बाद learning development growth perspective. उसको आप लोग वो innovation या future angle भी बोल सकते हो, कई लोग इसको तो human angle भी बोलते हैं because it measures the training of the staff up and so on. ठीक है, तो पहले एक काम जरा वो कर लेते हैं, ये 8 things ना, let's try to put them under 4 perspective. Improve post sales performance, this is trying to improve the quality. So therefore, this will be coming in internal perspective. Okay. Your internal perspective is all about quality only. Improve employee morale. This should be coming in learning and growth as it pertains to your employees. Improve employee job satisfaction. Again, learning and growth honi beta. Increase gross margin. I guess this should be your financial perspective. Increase number of customers. This should be your customer perspective, I guess. Increase the profitability of core product line. This has to be your financial data, yaar. So therefore, this is financial. Okay.
increase the plant safety. This has to be internal perspective. It pertains to, like, you know, the quality. It pertains to how internally your business is doing. Okay, so TQM, TPM, just in time, all those things come under the internal perspective only. Increase customer retention. So I guess this should be coming in customer perspective. ठीक है, तो ये एक काम था अपने को करने का था, that we have done. अभी these objectives, whether you are achieving or not, ये measure कैसे होगा? These will be measured by KPIs. Okay, so therefore, in this case ना, यहाँ पर just a sec, it is lost. Yeah. So there are KPIs over here. So therefore, there are 8 KPIs. I'll just make this thing slightly smaller. Okay, just a sec. Become too small. So in this case, now what I will be doing? Let me try to be seeing that these objectives are measured by which KPI. So therefore, there are 8 points above, there are 8 points down. Okay. So which thing will be coming where? Listen, improve post sale service. I guess this first point will be coming over here only. Here, average replacement time. Average replacement time of what? Suppose in this case, customer purchased the product, it was faulty. In how much time we try to, like, you know, replace the product or rectify the product up and so on. Okay, that will measure we are doing this good job or not. So therefore, ye wala jo cheez hai, improve post sale service, ye measure kaise hoga? By average replacement time. Everything might not match one below the other. So just be careful. Achha, ye wala jo goal hai, we should have replaced the products in 2 days. We replaced in 1.5 days. So therefore, have we achieved this objective? Yes. So therefore, this will be our first part over here. Okay, this is one. Yes. Further. Improve employee morale. How will this get measured? Improve employee morale. Okay. See the third one also. Improve employee job satisfaction. I guess for job satisfaction, we are trying to be taking rating from the customer. Our last point over here. Okay. So therefore, in this particular case, if we are doing that, just a sec. If we are doing that, I guess this last point will be coming over there. So therefore, employee satisfaction rating. So therefore, this will be in this case, point number 3, that is job satisfaction. Now, why I told that thing first, improve employee morale. I think that should be measured by this. That is employee turnover rate. If employees' morale is good, they will be leaving the organization less. Okay. So automatically, if you want to measure employees' morale is good or not, you try to measure it by employees' turnover rate. Okay. In your CNTR, you should be calling that thing as labor turnover rate, I guess. Okay. So therefore, point number 2 will get measured by this. Point number 3 will get measured by this. Achha, employees' turnover rate. It was supposed to be 2%. It was 3%. Have you achieved it? No. More number of people are leaving here. Employee satisfaction, it was supposed to be 1. It was 1.2. I guess that's bad here. So therefore, this is also not achieved as such. Okay, further. So this is also done. Increase gross margin. So check now where there is gross margin data. I guess this data is gross margin data. 15%, it was supposed to be 16%. Have we achieved it? Yes. Increase number of customers. So then you see number of customers here. So therefore, I guess number of customers is right over here only. 15,000, 15,600. We have achieved this objective. Okay, further. Increase profitability of core product line. So you try to be seeing where is core product profit. Okay, this is, I guess, core product profit. It was supposed to be 5%. It was 4.4. Have you achieved it? No. Further. Increase plant safety. I guess that can be measured by number of plant accidents here. So therefore, this is 7. There was supposed to be no accident. There were 2 accidents. Have you achieved this? No. Further, increase customer retention. I guess this will be measured by percentage of repeat customers here. So therefore, this will be 8. 83%, 81%. So therefore, this is also not achieved as such. But I think with that, your job is done. You just try to put all these things that I told under this format. So therefore, that is one thing that I've done over here. So financial perspective, then in this case, you have your customer perspective, then internal your business perspective, then the learning and growth perspective. Okay. And accordingly, in this case, we have all the things over here. Okay. With that, I guess this part is altogether done. Okay. This is your first part. Okay. Then the second part. The second part is what?
Zed Steel's desires to integrate sustainability and CSR related KPIs in their balanced scorecard to adhere to vision and values. I told you that particular thing right in the beginning also. Okay, that like, you know, their focus is on the people and the planet also. Advise Zed Steels using triple bottom line framework. Okay, so here you discuss all the things about triple bottom line. Triple bottom line says what? It says that whenever we try to be reporting, all our traditional frameworks like your IFRS, like your Ind AS, like your accounting standard, they focus on only one part. And what is that part? That is profit. So we try to report all the things of profit. That in any case, every company has to be doing. It is a mandatory thing, right? But then we start to be thinking, yeah, apart from this, companies have to look forward for sustainability, for sustained development. For that, triple bottom line concept had come. Triple bottom line says, I would like to measure or I would like to report the things under three heads. First of all, obviously your profit. This is your economic part. Okay, how good you are doing financially. Your stakeholders need to be knowing this thing. Okay, your profitability is core to your business. No profit organization can survive without profit for a very long period, right? But then we also say, like, you know, that there is another part also, and that is what people. And then we say there is another part also that is called as planet. Let's talk of say this first and then this thing. Okay, planet. We often say this thing that you are trying to use natural resources of the planet, and you have to be accountable for that. Companies have to find out the ways and means to produce their products, do their activities in a more environmentally conscious way, whereby the pollutions are less, whereby they try to grow trees, they try to make products more environmental friendly. As I've told in past also, say when S22 Ultra came out with for the first time, so like Samsung was one company that told this thing, and that was that we are using plastic that is dissolved in the oceans of the world, and we are trying to use that plastic for making our phones. What does that thing try to tell you about the mindset of the company? These things try to tell us that company is environmentally a conscious company. When Tim Cook in 2020 removed the chargers from the phones, everybody has started to criticize that you can't bloody give a charger also. But then he tried to be explaining that everybody, most of the people, not everybody, but most of the people who purchase iPhone, they already have a charger. Why should we try to supply the chargers again? This saves so much amount of electronic waste in this world. Apart from the electronic waste, it saves the amount of paper also that is used in those boxes in which the phones are supplied. So here we can try to be reporting all the things which are related to planet. If you all are good, if you try to remember your chapters, you all have done a part called as EME, I think in chapter number 4. That is environmental management accounting. Try to report how much electricity you use, how much water you use, how much the natural resources you all use. Okay, then what is your transportation cost? In transportation cost, how much of the transportation cost is incurred for the fuel-based products? Try to be doing that. So whenever you will try to report these particular things, automatically you will start to be conscious of such things because you have to be reporting them. Like Infosys was one of the first companies in the world to adopt a GRI framework, that is Global Reporting Initiative framework, whereby they mention these things, like, you know, that how they are taking care of the natural resources and so on. This is one part that you will have to be writing. Then people part. We always say that every business is operating in a society and you have a responsibility towards the society. That is corporate social responsibility. From your 12th standard, you are, I think, like, you know that particular funda. Try to generate employment, try to do some philanthropic work, like, you know, try to have trust. Like one of the people, say Cyrus Mistry, okay, who expired recently. Now, he was known for one thing. When Tata's had contacted him in 2010 to become the chairman of Tata Trust, of the Tata company, Tata and Sons. Now, he had written an email to Tata, like, you know, that what is his vision. In that vision, it was clear cut explained that Tata should be a company that has always been known for the philanthropic work, like the Tata Trust, the Tata Cancer Hospital. In future, he would always be a person who would like to encourage such things.
That speaks a lot about culture of that person and also the culture of Tata's asset. So everybody has to be taking care. Produce those products which are not harmful for the people. Generate employment. Apart from that, have good work culture. Your employees should be satisfied. Do not try to exploit them. Ensure that your staff is trained every now and then. So therefore, those guys know about, like, you know, the new technologies up and so on. Whatever is a social work that you have to be doing, try to be doing that. All these things get reported in this part over here of people. So you'll have to mention ki triple bottom line jo hai, wo kiska hai. Now, triple bottom line, agar kuch add karne ka, it was a plan that was made by a person called as John Elkington. Name, I think, is not mentioned in the module, but in case you all want to be writing, you all can. Okay. You all can go through the answer, jo yahan par wo likha hua hai. It is almost the same thing that I've told also. Theek hai? Chal. So, this question is altogether done. In all such questions, no, please don't try to be thinking, sir, itna point yaad rakhne ka jo aapne bola hai, hum log kuch yaad nahi rakhta. Whatever comes, if you will read newspapers, if you will think about the sustainability, most of these points will automatically start to strike you. Okay, this is over. Chale guys, our last question we are starting. This is pricing policy with learning curve. Easy question hai, bahut easy question hai, to be very honest. Aise shayad bahut sare questions we might have done. Sun. The gifts company makes mementos for offering chief guests and other dignitaries at functions. A customer wants four identical pieces, identical word underline karna, of handcrafted gifts for four dignitaries invited to the function. Okay. For this product, the gifts company estimates the following cost for the, ye underline karo, first unit of the product. Theek hai. Particulars of cost. Rupees per unit. Direct variable cost excluding labor 2000. Direct labor 20 hours at the rate of 50 per hour. Agar learning ke curve ke hisab se baat karun, kyunki yahan pe learning curve hai, this will be A. A matlab hours required for the first unit. Aage. 90% learning curve will apply and one laborer works for one customer's order. Theek hai. Woro kya bolta hai? Jo ek customer ek order deta hai. Isi customer ne apne ko 4 unit ka order diya tha. तो एक वर्कर ही ये वाले चार यूनिट वो बनाने वाला है. ठीक है. तो वेन एवर यू आर गोइंग टू बी डूइंग मोर प्रोडक्शन, लर्निंग कर्व विल अप्लाई. नो रिक्वायर्ड. फर्स्ट कैलकुलेट द प्राइस पर यूनिट टू बी कोटेड फॉर दिस कस्टमर इफ द टारगेट कॉन्ट्रीब्यूशन इज 1500 पर यूनिट. ठीक है. वो क्या बोलते हैं, अगर अपने को 1500 का कॉन्ट्रीब्यूशन चाहिए तो भाई सेलिंग प्राइस कितना कोट करने का. तो मैं क्या बोलता हूं, सेलिंग प्राइस इज इक्वल टू, सेलिंग प्राइस कैसे कंप्यूट होता है, सेलिंग प्राइस इज इक्वल टू variable cost plus your contribution. This is how we all compute na. So variable cost nikal lenge, contribution nikal lenge, our job should be done with that. Theek hai. To sir variable cost wo nikalna start karte hain. Suno, to main 4 units ka cost sheet bana raha hu. 2000 into 8, 4 units ka order aaya na, 8000. Theek hai. लेकिन लेबर कॉस्ट, लेबर कॉस्ट को तो लर्निंग कर्व अप्लाइज. अगर लर्निंग कर्व किसी को भूल गया है तो समथिंग्स आई एम सेइंग विच आर टू सिंपल. पहले यहां पे कॉलम बनाते थे नंबर ऑफ यूनिट्स. ठीक है. फिर उसके बाद कॉलम बनाते थे एवरेज आर्स पर यूनिट. फिर उसके बाद एक और बना लेते थे टोटल आर्स. ठीक है. ऐसा वन डबल कर दो, टू डबल कर दो, फोर. ठीक है. फोर से ज्यादा अपने को जरूरत नहीं पड़ेगी. तो फर्स्ट यूनिट के लिए बेटा कितना आवर्स लगता है, 20 आवर्स. ठीक है. सो देयरफॉर इन दिस पर्टिकुलर केस तो 20 आवर्स यहां पर आ जाएगा. उसके बाद 90% लर्निंग कर्व विल अप्लाई ना. सो 20 इंटू 90% सो एवरेज आवर्स इन दिस केस विल बी 18. अगेन वेन एवर द प्रोडक्शन विल डबल योर लर्निंग कर्व विल अप्लाई. तो लर्निंग कर्व तो वैसे ही काम करता है, इंटू 90%. ठीक है. तो ये कितना आ जाएगा, 16.2. 16.2 आर द एवरेज आर्स पर यूनिट इंटू कितना यूनिट्स बेटा, 4. तो टोटल आर्स कितने आ जाएंगे, 64.8. ठीक है. वर्कर लोगों को आप लोग वेज रेट कितने का पे करोगे, 50 पर आर. सो 64.8 आर्स इंटू 50 तो यहां पे कितना आ जाएगा, 3240. मैंने भी इधर 3240 ही लिखा है, ऑल दो मैंने अपने मेथड के हिसाब से लिखा है. तो अपना मेथड मतलब ये तुम्हारा लेबर कॉस्ट है फॉर द फर्स्ट यूनिट, मैंने इधर कॉपी वो कर लिया,
उसके बाद 1 से 2 तक जाएगा तो 90% करेगा, 2 से 4 तक जाएगा तो 90% करेगा. तो इफ यू आर गोइंग टू बी डूइंग दिस, दिस विल गिव यू एवरेज लेबर कॉस्ट फॉर द 4 यूनिट्स एंड देन मल्टीप्लाई बाय 4 टू अराइव एट द आंसर 3 to 4 0. आप लोगों को जैसे भी कर लो, ठीक है. अच्छा, अपने को हर यूनिट के ऊपर कॉन्ट्रीब्यूशन कितने का चाहिए? 15. तो 4 यूनिट के ऊपर कितने का चाहिए? 6000. तो दिस इज योर वेरिएबल कॉस्ट, दिस इज योर वेरिएबल कॉस्ट, दिस इज योर कॉन्ट्रीब्यूशन, एड अप करके सेल्स मिल जाएगा, डिवाइड बाय नंबर ऑफ यूनिट्स, अपने को ये वाला आंसर मिल गया. ठीक है, ऑल इजी स्टफ यार. आगे, इफ 4 डिफरेंट लेबरर्स मेड 4 प्रोडक्ट साइमल्टेनियसली टू एंश्योर फास्टर डिलीवरी टू द कस्टमर, कैन द प्राइस एट 1 अबव बी कोटेड? ऑब्वियसली नॉट, क्योंकि देन लर्निंग कर्व विल नॉट अप्लाई ओनली, नो, क्योंकि लर्निंग कर्व विल ओनली अप्लाई इफ द सेम वर्कर इज गोइंग टू बी डूइंग द जॉब. अगर 4 वर्कर एक एक यूनिट बनाएंगे तो लर्निंग कर्व कैसे अप्लाई होगा? फिर तो हर एक बंदा कितने आवर्स वो लेगा यार, 20 आवर्स. उन लोगों ने बस ये वाला चीज वो पूछा है, कैन द अबव प्राइस बी कोटेड? वी विल बी सेइंग नो. अगर ये भी पूछा होता ना उसके बाद, तो बताओ फिर अभी क्या प्राइस होएगा? तो अभी वाला प्राइस विल बी वेरी सिंपल यार. इनफैक्ट तब मैं तुम लोगों को आंसर तो ओरली भी बोल सकता हूं, दैट टाइम लर्निंग कर्व विल नॉट अप्लाई. ठीक है, इफ लर्निंग कर्व विल नॉट अप्लाई, तुम लोग डायरेक्टली कर लो, 2000 रुपीज का वेरिएबल कॉस्ट, 1000 रुपीज का लेबर कॉस्ट, तो टोटल कितना आ जाएगा? 3000, 3000 प्लस 1500. ओके, बस. So, 3000 प्लस 1500, तभी तुम्हारा जो सेलिंग प्राइस है 4500 का आ जाएगा, क्योंकि वहां पे लर्निंग कर्व विल नॉट अप्लाई. हर एक बंदा जो भी यूनिट बनाएगा फर्स्ट यूनिट, उसके लिए तो वो फर्स्ट यूनिट ही होएगा ना, वो 20 आर सी लेगा एट द रेट ऑफ 50 पर, तो कॉस्ट यही वाला चीज रहेगा. तो तभी शायद काम थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा, लेकिन अपना वहां पे कोटेशन विल बी हायर. ठीक है, बस यहां पे ना वो मैंने ये वाला चीज लिख दिया, ऑल्दो उन लोगों ने ये नहीं पूछा कि आप नया वाला प्राइस कंप्यूट करो. अगर वो पूछ लेते अपने को तो आंसर विल बी 4500, क्योंकि देन लर्निंग कर्व विल नॉट कम ओनली. नो, द कंपनी कैन नॉट कोट दिस प्राइस फॉर वेरिंग प्रोडक्ट्स बिकॉज लर्निंग कर्व रेशियो डज नॉट अप्लाई टू नॉन रिपीटेड जॉब्स. ईच प्रोडक्ट विल कैरी अ डिफरेंट प्राइस अकॉर्डिंग टू द डायरेक्ट लेबर आवर्स. उन लोगों ने बस वहां पे क्या लिखा है, फिर आप क्या कर लो, ये देख लेना कि हर एक वर्कर कितना आर्स लेता है, उसके हिसाब से यू विल बी डूइंग द थिंग्स. ठीक है, ये वाला चीज लिखने के लिए लिख सकते हो, दैट इज ऑल ओके, बट आई स्टिल ट्राई टू बी थिंकिंग, अगर 4 वर्कर लोग फर्स्ट यूनिट बनाएगा तो देन इन दैट केस एवरी वर्कर बाय डिफॉल्ट विल बी टेकिंग 20 आवर्स ओनली. ठीक है, तो तभी यही वाला कॉस्ट रहेगा. तो अगर तुमको वो वाला चीज नहीं भी लिखने का जो आईसी ने वो लिखा है, एट दैट टाइम यू कैन सिंपली बी सेइंग लर्निंग कर्व विल नॉट बी एप्लीकेबल बिकॉज वर्कर्स विल नॉट बी प्रोड्यूसिंग द रिपीटेड जॉब्स ओनली, क्योंकि हर वर्कर एक एक यूनिट ही बनाएगा. सो इन दैट पर्टिकुलर केस दिस विल बी योर लेबर कॉस्ट. सो 2000 प्लस 1000 प्लस इन दिस केस 1500. सो अल्टीमेटली आपका जो आंसर है इन दिस पर्टिकुलर केस विल बी 4500. दैट इज योर वेरिएबल कॉस्ट ऑफ 3000 प्लस इन दिस केस योर कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ 1500. ठीक है, चलिए, दिस इज ऑल टूगेदर डन. दिस आरटीपी वॉज 1 आरटीपी जहां पे बहुत सारे क्वेश्चन मॉड्यूल के थे, बहुत सारे क्वेश्चन अपने जो रेगुलर कोर्स है वो उसके अंदर भी थे, एक दो न्यू क्वेश्चन थे, ओके, लेकिन दोज वर नॉट तो टोटली तो अलूफ क्वेश्चन और समथिंग. ऐसे क्वेश्चन हैव बीन देयर इन क्लास ऑल्सो, वी ऑल हैव डिस्कस दोज पर्टिकुलर थिंग्स. सो यू डू दिस आरटीपी, आई डोंट सी लाइक यू नो कि बहुत ज्यादा चांस है कि इसके ऐसे बहुत ज्यादा क्वेश्चन आएंगे, लेकिन 2-3 क्वेश्चन आई से पिकअप कर सकता है. एस्पेशली जैसे वो जो ग्राफ वाला क्वेश्चन था वो इतनी बार आ चुका है, तो मेरे को लगता है इतनी बार आरटीपी के अंदर आया, इतनी बार वो मॉड्यूल के अंदर आया, अभी पूछ लो, लेकिन वो लोगों ने नहीं पूछा. फिर जो बैलेंस स्कोर कार्ड वाला भी जो क्वेश्चन है वो पुराने वाले आरटीपीज के अंदर भी है, मॉड्यूल के अंदर भी है, अभी इतनी बार वो डाला है तो पूछ लो फिर से, लेकिन दोस गाइस हैव नॉट आस्क्ड इट नाउ. सो इन एनी केस यू डू दिस थिंग, इट्स क्वाइट ईजी, होप सो दैट समथिंग आउट ऑफ दिस शुड बी कमिंग इन योर एग्जाम्स. ओके, ऑल द बेस्ट. And do join our Telegram group. वहाँ पे we only try to be putting the content which is useful to you. No unnecessary trying to like you know put all the things in the world. And we don't try to unnecessary give you something each and every day for you to be thinking. No. Apart from this subject, you have the other subjects also. So let's try like you know to be giving you only the relevant content. Okay. I'll see you next time.